الحمد لله الحمد لله الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك، الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، والحمد لله الحمد لله خالق الوجود من العدم وجاعل النور من الظلم ومخرج الصبر من الألم، ونشكره على مصائب كما نشكره على النعم، ونصلي على رسوله الأكرم وصلى الله عليه وسلم. ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا، وصلى الله عليه وسلم تسليما. الحمد لله الذي وكفى، والصلاه والسلام على عباده الذين اصطفى، خصوصا على افضلهم وخاتم النبيين محمد الامين وعلى اله وصحبه اجمعين. اما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقده من لساني يفقهوا قولي. اللهم الهمنا رشدنا وعزنا من شرور انفسنا ومن سيئات وعزنا من شرور انفسنا. اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم ارحمنا بالقران العظيم واجعله لنا اماما ونورا وهدى ورحمه. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته اناء الليل واناء النهار، واجعله لنا حجة يا رب العالمين. اللهم فقهنا في الدين، اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع، ومن قلب لا يخشع، ومن نفس لا تشبع، ومن دعوة لا يستجاب لها. آمين يا رب العالمين. ربي يسر ولا تعسر وتمم بالخير. कोई चीज आसान नहीं, मगर वो चीज आसान है जिसे अल्लाह रब्बुल इज्जत आसान कर दे, तो अल्लाह रब्बुल इज्जत हमारे लिए आसानी करें। हम जनाब तफसीर कर रहे हैं, तर्जुमा कर रहे हैं पांचवें पारे का, सूरत निसा आयत नंबर खोल लीजिए 88, जो के है आठवें रुकू के बाद, नवा रुकू जहां से शुरू हो रहा है। सूरह निसा पांचवा पारा आयत 88। अऊज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। فما لكم في المنافقين فئتين والله أركسهم بما كسبوا أتريدون أن تهدوا من أضل الله ومن يضلل الله فلن تجد له سبيلا. فما لكم, تو کیا ہے تمہارے لیے, سوال پوچھا جا رہا ہے. ہم کہتے ہیں واٹس دا میٹر ود یو, واٹس پرابلم ود یو, تمہارا کیا مسئلہ ہے اس طرح سے ایک تو یہ نو جو ہے وہ والا نو نہیں ہے, یہ ایک طرح سے استفہام ہے, کوسچن ٹائپ کا ہے کہ تمہارے لیے کیا ہے. کس سے سوال ہو رہا ہے؟ مومنین سے سوال ہو رہا ہے, مسلمانوں سے سوال ہو رہا ہے کہ تمہارے لیے کیا ہے کہ منافقوں کے بارے میں تمہارے گروہ بن گئے. واللہ ارکسہم بما کسبوا, اور اللہ نے انہیں الٹا پھیر دیا باوجہ ان کے جو انہوں نے کمائی کی. دیکھیے یہ کون سے منافق مراد ہیں؟ مخاطب تو ہیں اس میں جن سے بات کی جا رہی ہے, وہ ہے ایمان والے صحابہ کرام. بدر جب ہوئی تھی تو آپ کو پتا عبداللہ بن ابئی جو منافق تھا, بلکہ منافقوں کا سردار تھا, وہ اپنے 300 بندے لے کے احد کے پاس سے واپس پلٹا تھا, کیونکہ اس نے کہا کہ میں چاہتا تھا کہ مدینہ میں رہ کے مدافعتی جنگ لڑی جائے, اور آپ لوگ میری رائے کے خلاف باہر نکل کر آ گئے مدینے سے, تو جب ہماری بات نہیں مانی گئی تو ہم کیوں جنگ کریں گے. تو اب مسلمانوں میں, کیونکہ یہ مدنی جو دور تھا تبلیغ کا, اس میں یہ بہت بڑا فتنہ تھا منافق کا, جس سے مسلمان یقیناً اسے فیس کر رہے تھے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم اسے فیس کر رہے تھے, تو رائے ہوتی تھی آپس میں, تو مسلمانوں میں دو رائے بن گئی کہ ہمیں ان منافقین سے بھی قتال کرنا چاہیے, یہ ہمارے لیے مشکل کا سبب بنے ہوئے. اور ایک رائے یہ وجود میں ہے کہ نہیں جناب, ابھی مصلحت کے تحت یہ بات درست نہیں ہے, ابھی جو جن سے لڑنا ہے جو ہے ہمارے لیے اصل پرابلم یا بڑا مسئلہ جو ہے اس طرف جائیں. تو یہاں دو رائے کے حوالے سے جو آ رہا ہے نا, کہ تمہاری دو گروہ کیوں بن گئے, جبکہ اللہ نے ان کو پھیر دیا, الٹا پھیر دیا ان کی کمائی کی وجہ سے. تو اللہ نے انہیں اتنی بڑی سعادت سے محروم نہیں کیا تھا کہ وہ بھی جنگ کرتے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ, لیکن بوجہ ان کے اپنے اعمال کی وجہ سے. اتریدون, کیا تم چاہتے ہو کہ تم اس کو ہدایت دو جس کو اللہ نے گمراہ کر دیا, اور جس کو اللہ رب العزت گمراہ کر دے تو تم اس کے لیے کوئی راستہ نہیں پاؤ گے. آیت نمبر 89, ودو لو تکفرون کما کفروا, وہ چاہتے ہیں کہ تم بھی کفر کرو جیسا کہ انہوں نے کفر کیا. اب یہ لوگ کون ہیں؟ یہ بھی منافقین کا ایک گروہ ہے. یہ کون سے ہیں؟ یہ کچھ قبیلے تھے جو مدینے کے ارد گرد رہتے تھے, کہتے تھے خود کو مسلمان, لیکن ان کے دل میں کیا تھی؟ مسلمانوں کے خلاف نفرت تھی یا عداوت تھی یا بغض تھی. تو یہ کہتے ہیں کہ ہم بھی کافر ہیں, مطلب ہمارے دلوں میں پکا ایمان نہیں ہے. تو یہ جو صحابہ کرام ہیں, مدینے کے لوگ ہیں, ایمان لا رہے ہیں, طاقت بن رہی تھی نا. اصل میں منافق پیسے کا بندہ ہوتا ہے, اس کا پرسنل مفاد ہوتا ہے دنیا. تو یہ تو مدینہ ایک اسٹیٹ بنتی جا رہی ہے, اور یہ تو جنگیں لڑ رہے ہیں, بدر جیت چکے تھے آپ کو پتا ہے.
तो ये तो कोई ताकत बन के उभरेंगे, तो वो उनका बुरा चाहते थे उनके साथ। तो ये क्या कहते थे कि हम भी कुफर करते हैं, तो ये भी फतकूनु सवाआ, तो तुम सब भी हो जाओ बराबर। तो अल्लाह रब्बुल इज्जत फरमा रहे हैं कि इनके दिलों में भी कुफर है, तो तुम्हें भी ये काफिर बनाना चाहते हैं। फला तत्तखिदु मिनहुम औलिया, तो ना तुम बनाओ इनमें से किसी को दोस्त, हत्ता युहाजिरु फी सबीलिल्लाह, यहाँ तक कि वो हिजरत करके अल्लाह की राह में हिजरत कर लें। फ इन तवल्लो, हिजरत कर लें यानी मदीने के गेट से निकल कर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आया करें, यहाँ गैदरिंग्स में बैठा करें, इस्लाम सीखे सिखाएं। मुनाफिकत का इलाज होता है इल्म। जब हमसे किसी चीज पर इल्म नहीं हो रहा होता, किसी चीज से मुराद अल्लाह के कोई हुक्म पर इल्म नहीं, अमल नहीं हो रहा होता है, सॉरी, तो इसका मतलब ये होता है कि हमारा ईमान जो है ना उसमें शक की मिलावट है, और शक मुनाफिकत को जन्म देती है। तो दूर कैसे होता शक? मुझे किसी चीज के बारे में कंफ्यूजन है, मैं जाके पूछूंगी ना किसी से, तो शक को दूर करने के लिए कुरान से जुड़ते हैं। कुरान ही तो है मेन किताब। तो मजहब के मामले में जितने भी शकूक और शुभात हैं, जब हम इल्म हासिल करते हैं, कुरान से जुड़ते हैं, कुरान वालों में बैठते हैं, तो हमारा ईमान पक्का होता है, तो मुनाफिकत दूर जाती है। तो यही पे, यहाँ पे इसी हवाले से बात हो रही है। फिर तवल्लो, फिर अगर वो मुंह मोड़ जाए, किससे नहीं, हिजरत से मुंह मोड़ लें, मुसलमानों से मुंह मोड़ लें, मुसलमानों से आकर ना मिले, फखजूहुम, तो पकड़ो इनको, वक्तुलूहुम, और कत्ल करो इनको जहां कहीं भी तुम पाओ इनको। तो मुराद ये नहीं है कि उनके घरों में जाके कत्ल किया जाए, यानी जंग की हालत में अगर सामने सामने हैं तो आप ये सोचकर ना रुकेंगे भाई ये तो कलमा गो हैं, आप पर इनकी मुनाफिकत जो शरायत पीछे बताई गई वो शरायत को पूरा नहीं कर रहे, तो अगर आपको जंग की हालत में मिलते हैं तो आप भी इनका कत्ल करें। वला तत्तखिज़ु मिनहुम वलियम वला नसीरा, और ना तुम बनाओ इनमें से कोई दोस्त और ना कोई मददगार, इल्ल लदीना यस्तरीलून इला कौमिन बैनकुम व बैनहुम मीसाक। अब एक और ग्रो आ रहा है, मुनाफिक भी हो सकते हैं और आम लोग भी हो सकते हैं। कुछ लोग ऐसे हैं मगर वो लोग जो पनाह ले एक कौम की तरफ, और उस कौम के दरमियान और तुम्हारे कौम के दरमियान कोई अहद हो, ठीक है, दो पीस ट्रीटी हुई है दो कौमों के दरमियान। अब सामने वाली कौम में कुछ लोग ऐसे हैं जिनकी बात हो रही है, और जाअकुम हसिरत सुदूरहुम, अब वो कौम क्या करती है, या ये कंडीशन है कि कोई कौम उनको लेकर आ गई आपके खिलाफ लड़ने के लिए, और वो मुनाफिक हैं, या कोई ऐसे ही नॉर्मल ग्रो है, और उनके दिल तंग है, वो मुसलमानों के खिलाफ जंग नहीं करना चाहते लेकिन उनको जबरदस्ती लाया गया है। अयुकातिलुकुम, कि उनके सीने तंग के तंग हैं कि वो आपसे जंग करें, और युकातिलु कौमहुम, या वो जंग करें अपनी कौम से, यानी वो अमन में रहना चाहते हैं, वो चाहते हैं हम इस लड़ाई झगड़े का हिस्सा नहीं बनना चाहते, तो फिर उन लोगों के साथ मुसलमान क्या करेंगे। वलो शाह अल्लाह फला फला कातलुकुम, अगर अल्लाह चाहता अलबत्ता मुसल्लत कर देता तुम पर इनको, यानी अल्लाह ने उनके लिए मामला रखा कि वो अमन पसंदी है उनके दिल में, फाइन तजलूकुम फलम युकातिलुकुम, तो फिर अगर ये ग्रो क्या करे, अलग हो जाए, एतजाल कर लें, साइड हो जाए, तो तुमने फिर इनसे जंग नहीं की। वह अलको, और दूसरी कंडीशन क्या है, वह अलको, और वो डालने तुम्हारी तरफ क्या चीज, सलामती, यानी अब उन्होंने सलामती का पैगाम दे दिया कि ना हम आप मुसलमानों की तरफ, कि ना हम आपके दुश्मनों की मदद कर रहे हैं, ना हम आपके खिलाफ लड़ रहे हैं, हम सलामती में रहना चाहते हैं। तो अगर इस तरह कोई ग्रो होगा, क्योंकि इसकी तफसीर मुनाफिकीन के हवाले से भी है, तो मैं आपको दूसरा पहलू भी बता रही हूँ, हो सकता है आपको दूसरी तफसीर भी मिल जाए। जैसे कोई मुल्क है, दो मुसलमान मुल्कों में झगड़ा हो रहा है, और कोई मुल्क है वो न्यूट्रल रहना चाहता है, तो फिर क्या कंडीशन होगी, ये नहीं कि मुसलमान जाके उन पर टूट पड़े कि तुम हमारी मदद क्यों नहीं कर रहे, ऐसा नहीं है। अगर वो सलामती का पैगाम डालते हैं तो फमा जअलल्लाहु लकुम अलैहिम सबीला, अल्लाह रब्बुल इज्जत ने तुम्हारे लिए इनके खिलाफ कोई रास्ता नहीं बनाया, तुम उनके लिए खिलाफ तलवार नहीं उठा सकते। आयत नंबर 91, सतजिदुना आखरीन युरीदुना अन यामनूकुम औ यामनू कौमहुम, फिर एक और ग्रोह आ जाता है जिसकी बात हो रही है, एक ग्रोह अनकरीब तुम पाओगे कुछ दूसरे लोगों को, वो चाहते हैं कि वो तुमसे भी अमन में रहें और अपनी कौम से भी अमन में रहें। कुल्लमा रुद्दू इलल फितनति, जब कभी वो लौटाए जाते हैं फितने की तरफ, उरकिसू फीहा, उल्टे लौटा दिए जाते हैं, सलामा, और फिर अगर वो छोड़ दें तुमको, तुम्हारी तरफ कोई सलामती का पैगाम नहीं दे और ना रोके अपने हाथों को, तो इनको पकड़ो और इनको कत्ल करो जहां इनको पाओ। तो अब ये कौन सा मुल्क है या कौन से मुनाफिकीन है, दोनों कंडीशन से देख लें कि आमतौर पर तो अमन की हालत में रह रहे हैं, लेकिन मुसलमानों के लिए इनके दिलों में इस तरह की फीलिंग्स है कि जैसे कोई मौका बनता है मुसलमानों के अगेंस्ट आके खड़े हो जाते हैं। तो फिर ऐसे लोगों के खिलाफ, अब वो चाहे कलमा गो है, और अगर ऐसा कर रहा है तो मुनाफिक के जमरे में आ गया, या कोई दूसरी कंडीशन है, तो फिर ऐसे लोगों के खिलाफ जंग उठानी, तलवार उठानी होगी। आप देखिए ना, इस वक्त जो फलस्तीन और इसराइल का मामला चल रहा है, तो उसमें आप देखिए बहुत सारे मुल्क हैं जो फलस्तीन को सपोर्ट कर रहे हैं, बहुत सारे मुल्क हैं कि स्टिल, मतलब इसराइल के अगेंस्ट होने के लिए सिर्फ आपका ह्यूमन होना काफी है, इंसान होना काफी है, फलस्तीन को सपोर्ट करने के लिए किसी मजहब की जरूरत नहीं है, इंसानियत ही काफी है, अगर आप में इंसानियत है तो आप फलस्तीन को ही सपोर्ट करेंगे। लेकिन अभी भी कुछ मुल्क हैं जो इसराइल के हक में खड़े हैं, रैलियां वगैरह निकाल रहे हैं, हमारे पड़ोसी मुल्क उसमें शामिल है, तो फिर क्या करेगा बंदा इस तरह के लोग के लिए, जब ये जंग में हमारे सामने आएंगे तो फिर हम इन पे तलवार उठाएंगे।
इन पे तो वैसे ही उठाएंगे, लेकिन एक यहाँ पे क्योंकि मुनाफिकीन के हवाले से भी बात है ना कि मोमिन ठहरे रुकेंगे डरेंगे कि तो कलमा गोया हम इन पे ऐसे क्यों तलवार उठा लें, तो मुसलमान मुल्क है मिसाल के तौर पर, तो इस कंडीशन में मुसलमान मुल्क का ख्याल नहीं करें आप, वो आपके खिलाफ आए हैं उनके दिल में था आप तलवार उठाएं, वो इनफैक्ट मुनाफिक है मोमिन नहीं है। वअलाइकुम जअलना लकुम अलैहिम सुल्ताना सुल्ताना मुबीना, और यही लोग बनाया हमने तुम्हारे लिए इनके खिलाफ हुज्जत, यानी जंग कर सकते हो, खुली हुज्जत तुम्हें दे दी, ऐसे लोगों के खिलाफ जंग करो। आयत नंबर 92, वमा काना लिमुमिनिन अन यक्तुला मुमिनन इल्ला खता, कत्ल खता की बात हो रही है, नहीं है किसी मोमिन के लिए कि वो कत्ल कर दे किसी दूसरे मोमिन को मगर बाय एक्सीडेंट, ठीक है गाड़ी से एक्सीडेंट हो गया, वैसे आपने गोली चलाई थी शिकार कर रहे थे आप लग गई किसी मोमिन को, तो ये पॉसिबिलिटी है ही नहीं कि कोई मुसलमान कोई मोमिन मोमिन का कत्ल करे, इल्ला ये कि बाय एक्सीडेंट हो जाए, तो फिर क्या करना है, उसकी सजा क्या है, फतहरीरु रकबा, तो एक गर्दन आजाद करना है, अब ये इसको कुफारा है, कौन सी गर्दन, मोमिन की, किसी मोमिन को आप उसकी गर्दन आजाद करेंगे, उस वक्त गुलाम आजाद किया करते थे, अब बहुत सारे कैदी होते हैं जो जेलों में पड़े हैं जिनसे जिनका फिदिया मुकर्रर होता है, जैसे कुछ अर्से पहले तक यहाँ पे 100 ऊँट था फिदिया, तो 100 ऊँट आप दे देंगे उस बंदे को जिसका हक है उस कैदी के ऊपर, तो वो एक तरह से सजा माफ हो जाएगी या कंपनसेट हो जाएगा, वो बंदा जेल से निकल जाएगा, बहुत सारे पाकिस्तानी इंडियन जेलों में बंद पड़े हैं किसी कोई ना कोई उन पर इस तरह का सिलसिला है, तो दूसरे मुल्कों में जाते हैं फंस जाते हैं, लेकिन ये फतहरीरु रकबा एक गर्दन आजाद करना है, ठीक है पूरा एक बंदे का जो कत्ल हो जाता है फिर उसके बदले जो दीद देनी होती है मुराद वो है, तो उतने पैसे आप उस कैदी के लिए देंगे तो वो उसकी दीद हो जाएगी एक तरह से, या फिर आप अपने उसी जो आपसे कत्ल हो गया आप खुद अपनी दीद दे दें अपनी गर्दन आजाद कर दें, तो वो दूसरा ऑप्शन है फतहरीरु रकबा, तो एक गर्दन आजाद करवाएगा वो, वदियतु मुसल्लमतुन इला अहलिहा, और दीद देगा खून बहा देगा इसके घर वालों की तरफ, ठीक है तो वो जितनी भी फिक्स है जिस इलाके में, इल्ला अन यसद्दकू मगर ये कि वो जिसका बंदा कत्ल हुआ है वो सदका कर दे माफ कर दे, ठीक हो गया। फइन काना मिन कौमिन अदुविल्लकुम, फिर अगर हो ऐसी कौम में से जो तुम्हारी दुश्मन है, कोई मुसलमान है मिसाल के तौर पर दुश्मन कौम में मुल्क में रह रहा है और उससे उसका कत्ल हो गया आपसे, वह हुआ मोमिन और वो मोमिन भी है जिसका कत्ल हुआ है, फतहरीरु रकबा मोमिना, तो सिर्फ एक गर्दन आजाद करना है, अब आप दीद के पैसे नहीं देंगे, क्यों नहीं देंगे, क्योंकि वो जो दीद आप देंगे वो दूसरे दुश्मन मुल्क के पास जा रही है, अब उस वक्त के हवाले से अगर आप देखें जब मदनी माहौल में ये आयात आ रही है तो आप उनको पैसे दे रहे हैं या इतने ऊंट दे रहे हैं तो फिर आप देखें वो आपके खिलाफ ही इस्तेमाल करेंगे ना, क्योंकि दुश्मन कौम है, तो फतहरीरु रकबा तो है वो गुलाम तो आजाद कर देगा लेकिन वो फाइनेंशियली कुछ नहीं देगा वहां पे क्योंकि कत्ले खता था ये, वही कहा ना कौमी बहनों को बहनों मिसाक, तीसरी कंडीशन ये कि जो शख्स आपसे कत्ल हो जाता है वो जिस कौम में है और आपकी जो कौम है दोनों के दरमियान मिसाक है, यानी कोई मुआहदा हुआ हुआ है कोई पीस ट्रीटी है, फदियतुन मुसल्लमतुन इला अहलिहा व तहरीरु रकबतिन मोमिना, तो एक मोमिन गर्दन आपको छुड़ानी होगी और दीद भी देनी होगी, ठीक है क्योंकि यहाँ पे पीस ट्रीटी है, आपको कोई खदशा नहीं है कि आप जितने पैसे उनको देंगे वो आपके खिलाफ यूज करेंगे, तो यहाँ पे भी दोनों चीजें, आपने गर्दन भी छुड़ानी है और आपने कैश भी उनको देना है, ये जो भी माल फिक्स है एक जान के बदले, फमल्लम यजिद, अब कोई गरीब है जो पैसे दे ही नहीं सकता ना गर्दन छुड़ा सकता, उससे एक बाय एक्सीडेंट किसी मोमिन का कत्ल हो गया तो क्या करेगा, तो जो कोई नहीं पाए पैसे वगैरह, फसियाम शहराइन मुतताबियाइन, तो 2 माह के रोजे रखने हैं मुसलसल, यानी 60 रोजे रखने होंगे या जो भी चांद का महीना जैसे बनेगा सिलसिला, एक रोजा भी मिस हो जाएगा तो वो दोबारा फिर दोबारा से 60 की गिनती शुरू होगी, तो ऐसा शख्स फिर 60 रोजे रखेगा, तौबतन मिन अल्लाह अल्लाह की तरफ से, तो मेहरबानी है अल्लाह की तरफ से, वकान अल्लाह अलीमन हकीमा और अल्लाह रब्बुल इज्जत इल्म वाले और हिकमत वाले हैं। आयत नंबर 93, वमन और जो कोई कत्ल कर दे किसी मोमिन को मुतअम्मिदा जानबूझकर, वो कत्ले खता था और ये कत्ले क्या है जानबूझकर जो करते हैं कत्ल, उसके लिए क्या है कोई दीद है कोई कफारा है जनाब, कुछ भी नहीं है, फजजाउहु जहन्नम खालिदन फीह, उसकी बदला है जहन्नुम जिसमें वो हमेशा रहेगा, एक सजा, वगदिबल्लाहु अलैहि अल्लाह रब्बुल इज्जत उस पर गजबनाक हुए, दूसरी सजा, वलाना और इस पर लानत की, तीसरी सजा, वअद्दा लहू अदाबन अजीमा और इसके लिए अजाब बड़ा अजाब अद्दा तैयार कर रखा है, 4 सजाएं दी जा रही हैं, और आप ये देखें कत्ल करना आज के दौर में कितना आसान है, 30-40 हजार रुपए के मोबाइल के पीछे कत्ल कर देते हैं, और आप यहाँ सजा देखें जानबूझकर कत्ल करने की, जहन्नमु खालिदन फीहा हमेशा हमेशा के लिए रहेगा उसमें, और अजाबुन अजीम बड़ा अजाब, अस्तग़फिरुल्लाह माअज़ल्लाह, या ये लजीना आमनु आयत नंबर 94 है, वो लोगों जो ईमान लाए हो जब तुम सफर करो अल्लाह के रास्ते में तो तहकीक कर लिया करो, यानी अल्लाह के रास्ते का सफर तहकीक करके करो, वैसे भी जब निकले कहीं
किसी काम के लिए निकले तो पहले इन्फॉर्मेशन ले लेनी चाहिए, ये ना हो कि हॉस्पिटल पहुंच के अपॉइंटमेंट लिया नहीं था, 2 घंटे बैठ के पता चला डॉक्टर बहुत बिजी है। हर हवाले से, या तो खास सिनेरियो में बात हो रही है, लेकिन मेरे आपके लिए जनरली भी है, जो भी प्लान करें, वेकेशन प्लान करते हैं, कहीं जाना प्लान करते हैं, आजकल सब कुछ लैपटॉप पे यूट्यूब पे अवेलेबल है, उसको देख लें, अपना पूरा ट्रिप प्लान कर लें, इससे हकीकतन बहुत वक्त बचता है और एनर्जी बहुत बचती है और इंजॉय बंदा ज्यादा करता है, या किसी मकसद से लिए निकले तो अच्छे टारगेट अचीव हो जाते हैं। तो जब अल्लाह के रास्ते में सफर का इरादा करो, यानी कुछ जिहाद का प्लान बन रहा है, वैसे तो फतह भई है, नू तहकीक कर लिया करो, और ना तुम कहो वास्ते इसके जो डाले तुम्हारी तरफ सलामती को कि ये मोमिन नहीं है। इस हवाले से एक शान नजूल है, वैसे एक से ज्यादा शान नजूल है, एक मैं आपको बता देती हूँ। एक सहाबी थे हजरत उसामा, और वो और एक और अंसारी साहबी थे उनके साथ, तो वो एक कबीले का शख्स उन्होंने पकड़ा, और यही सारा, ये जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको कहीं भेजा हुआ था गालिबन, तो ये जो जब मुसलमान और कुफार की जब आपस में जंग या कोई गजवा या कुछ हो रहा होता था, तो अगर वो बंदा कह दे ला इलाहा इल्लल्लाह, जिस पर मुसलमान गालिब आ चुका है, मोमिन गालिब आ चुका है, तो अगर वो कलमा पढ़ ले, तो चाहे उसने तलवार के खौफ से ही पढ़ा, हुक्म ये है कि आप उसको अब नहीं मार सकते, चाहे उन्हें उसने मौत से डरने की नियत से पढ़ा। हुआ इस जो वाकया मैं आपको बता रही हूँ उसमें यही था, हजरत उसामा जब उसको नेजे की उसमें आ गया, रेंज में आ गया, ये कहें कि उसको मारने लगे, तो उसने कलमा पढ़ लिया, हजरत उसामा ने फिर भी कलमा नेजा चला दिया, और जब आके आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बताया तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बार बार यही पूछते रहे कि उसामा, उसने कलमा पढ़ लिया था फिर भी तुमने उसे कत्ल कर दिया। तो हजरत उसामा कहते हैं, बुखारी में रिवायत मौजूद है, कि मुझे ऐसा महसूस हुआ कि काश मैं इस वक्त मुसलमान होता, यानी इतना बड़ा गुनाह था, मुसलमान होने से सारे पिछले गुनाह माफ हो जाते हैं ना, तो उनको इतना बड़ा गुनाह था कि उनका दिल चाहा कि मैं, ये गुनाह मुझ पर नहीं होता, शायद मैं अब कलमा पढ़ता तो मेरे ये गुनाह मुझसे छूट जाता। तो उस हवाले से बात हो रही है कि जब तुम अल्लाह की राह में निकलो तो तहकीक कर लिया करो, ये नहीं कि हर किसी को मारे चले जा रहे हो, और जो कोई अगर तुमसे ये कह देता है कि मैं इस्लाम ले आया, तो तुम उसके लिए ये नहीं कहोगे लस्ता मोमिना, कि तुम मोमिन नहीं हो, तब तक हो ना आरदन, तुम तलाश करना चाहते हो आरदल हयाती दुनिया, दुनिया की जिंदगी का सामान, ये क्या है, माले गनीमत मिलती है ना, ये रूल था उसका, बाद में फिक्स भी हो गया अमाउंट, कि जिसको जंग की हालत में मोमिन जिस काफिर को मारेगा तो उसका जो भी माल होगा वो उसी बंदे को मिल जाएगा जिसने उसको मारा। फाइंदल्लाहि मगानिमु कसीरा, तो अल्लाह के पास गनीमतें हैं बहुत सी, इसी तरह थे तुम इससे पहले, यानी इस्लाम लाने से पहले तुम भी ऐसे ही थे, तुम किसी पर आज तलवार चला रहे हो, अल्लाह ने इज्जत दे दी तुम्हें, तो कितने सहाबी हैं बकरियां चलाते थे, बाद में बड़े बड़े शहरों के गवर्नर बन गए, अल्लाह ने इज्जत दी ना। हजरत अबू बकर को देखें, सॉरी हजरत उमर को देखें, हजरत अबू हुरैरा को देखें, वो भी गवर्नर बने बाद में जाके, क्या हाल था उनको, खाने के लिए कुछ नहीं होता था उनके पास। कजालिका कुंतुम मिन कब्लु फमन्नल्लाहु अलैकुम फतबय्यनू, तुम भी तो इस्लाम लाने से पहले इसी तरह थे, अल्लाह रब्बुल इज्जत ने तुम पर एहसान किया तो तहकीक कर लिया करो, इन्नल्लाहा काना बिमा तअमलून खबीरा, बेशक अल्लाह रब्बुल इज्जत साथ उसके जो तुम अमल करते हो खबर रखने वाला है। आयत 95, ला यस्तवी अलकाइदून मिनल मुमिनीन गैरु उलिल ज़रर, नहीं बराबर हो सकते बैठने वाले मोमिनों में से सिवाय माजूरों के, वल मुजाहिदून फी सबीलिल्लाह, और वो जो अल्लाह की राह में जिहाद करते हैं, जो अल्लाह की राह में जिहाद कर रहे हैं वो, और जो मुसलमान हैं लेकिन घर में बैठे हुए हैं इलावा माजूरों के, ये दोनों बराबर नहीं हो सकते। तो मुसलमान वो भी है, मुसलमान वो भी है, एक आराम की सतह पे जी रहा, नमाज रोजा जकात हज फराइज ये पूरे कर लेता है, ठीक है दोनों, उसके लिए भी रुतबा है, लेकिन एक है जो बढ़ के कर रहा है। यहाँ तो जिस सिनेरियो में बात हो रही है आपको समझ आई होगी, मैं आप अपने लिए देख सकते हैं, एक हम इजी पीजी जी रहे हैं, घर के काम कर लेते हैं, नमाज रोजा जकात सब कुछ कर लिया, वक्त पे हज कर लिया मिसाल के तौर पर, हम मुतमईन है, लेकिन एक खातून है जो जिद्दोजहद कर रही है, जो सुबह उठ रही है, जो कहीं क्लास लेने जा रही है, जो कुरान को समझने की कोशिश कर रही है, जो चाह रही है मैं दूसरों को भी जो भलाइयां अल्लाह ने मुझे दी है उनको भी, उसके लिए उसको एफर्ट लगानी पड़ेगी, वो ऐसे नहीं हो जाएगा। तो अल्लाह रब्बुल इज्जत फरमा रहे उनको ऐसे जो मुजाहिदीन है फी सबीलिल्लाह, जो अल्लाह के रास्ते में जिहाद करते हैं, बी अमवालिहिम व अनफुसिहिम, अपने मालों के साथ अपने नफ्सों के साथ, तो फिर ये दोनों बराबर नहीं हो सकते। फद्दलल्लाहुल मुजाहिदीन बी अमवालिहिम व अनफुसिहिम अलल काइदीन दरजा, फजीलत दी अल्लाह रब्बुल इज्जत ने जिहाद करने वालों को, जो अपने माल और जान के साथ जिहाद करते हैं, बैठे रहने वालों पर एक दर्जा, तो दर्जा ऊंचा है उनका, ठीक है। तो मैदान जंग ले लें आप, या फिर आप डे टू डे लाइफ ले लें, हमारा, हम खवातीन इसको पढ़ रहे हैं, हमारे लिए क्या है, हमारा इल्म, हमारा जिहाद इल्म है, हमारा जिहाद हज है। अब हज क्योंकि एक फर्ज इबादत है, वहां पे उस पूरा करने के हवाले से अब जितना ज्यादा जान मारेंगे, जिहाद कोशिश को कहते हैं ना,
वकुल्लन वाद अल्लाह हुस्ना, और अल्लाह रब्बुल इज्जत ने हर एक से अच्छा वादा कर रख सकता है, क्योंकि दोनों मोमिन है ना, कायद हो या मुजाहिद हो, है तो मोमिन ही ना, तो बहरहाल अजर दोनों का है। वफदल्लाहु मुजाहिदीन अलल काइदीन अजरन अजीमा, फजीलत दी अल्लाह रब्बुल इज्जत ने मुजाहिदीन को बैठे रहने वालों के ऊपर अजर अजीम की। सही, डिफरेंस बहरहाल मौजूद है। दरजात मिन, ये दरजात हैं अल्लाह की तरफ से, और बख्शिश है और रहमत है। वकान अल्लाह गफूर रहीम, और अल्लाह रब्बुल इज्जत बख्शने वाले और मेहरबान है। इन लजीना तवफाहुम, आयत नंबर 97, बेशक वो लोग फौत करते हैं इनको कौन, अल मलाइका, फरिश्ते, इस हाल में कि वो अपनी जानों पर जुल्म करने वाले होते हैं, मतलब कि कोई गुनाह कर रहा है उस हालत में है, मुसलमान कर रहा है गुनाह, अब उस हालत में उसकी मौत आ गई। काल फरिश्ते क्या कहते हैं, कालू, वो कहते हैं फीमा कुंतुम, किसमें थे तुम, ये क्या कर रहे हो, किस तरह से मैं तुम्हारी रूह कब्ज करने आया हूँ, तो तुम्हारा क्या हाल है। कालू कुन्ना मुस्तदअफीन फिल अर्ध, वो कहते हैं कि हम बेबस थे, मजबूर थे जमीन में। अब यहाँ पे खास करके उनकी बात हो रही है जो माइग्रेट नहीं कर सके। मक्का में कुछ लोग तो माइग्रेट कर गए थे, लेकिन कुछ ऐसे थे जो माइग्रेट नहीं कर सके थे। उसमें दो तरह के लोग थे, एक वो थे हकीकतन जो माइग्रेट नहीं कर सकते थे, मुस्तदअफीन थे, जो कमजोर थे, जिनको कहीं से कोई सहारा नहीं था, जो किसी हाल में वहां से नहीं निकल सकते थे, और कुछ ऐसे थे जो दुनिया बचाने के लिए वहां टिके हुए थे। ठीक है, तो फिर जब वो जंगे हुई तो उनको साथ आना पड़ा अपनी कौम को सपोर्ट करने के लिए। तो थे वो भी मुसलमान थे वो, लेकिन वो कि हमारा बिजनेस खत्म हो जाएगा, कारोबारों का कारोबार क्या होगा, जमीन या मदीना जाके हमें क्या मिलना है, तो दोनों तरह के लोग थे। तो जो गलत साइड वाले थे उनकी बात हो रही है, तो वो कहते हैं हम तो जमीन बेबस थे, मजबूर थे जमीन में। कालू अलम तकुन अर्दुल्लाह वासिया, वो कहते हैं, फरिश्ते कहते हैं कि अल्लाह की जमीन वासे नहीं थी, फराग नहीं थी, फतु हाजिरू फीहा, तो तुम हिजरत कर जाते इसमें। फौलाए का माहुम जहन्नम, तो यही लोग हैं ठिकाना इनका जहन्नुम में, और कितना ही बुरा ठिकाना है। इल्ल मुस्तदअफीन, मगर इन लोगों के जो मजबूर कर दिए गए, अब उनको निकाल लिया गया जो हकीकतन हकीकी उजर की वजह से हिजरत नहीं कर सके, मुसलमान। मिनर रिजाली, मर्दों में से और औरतों में से और बच्चों में से, नहीं वो इस्तेआत रखते थे किसी हीले बहाने की, और नहीं वो कोई रास्ता पाते थे हिजरत का। आयत 99, फौलाए का सल्लल्लाहु अलैहि वअन्हुम, तो यही लोग हैं, उम्मीद है कि अल्लाह रब्बुल इज्जत इनको माफ कर देगा, और अल्लाह रब्बुल इज्जत माफ करने वाला बख्शिश फरमाने वाला है। वह मैं युहाजिर फी सबीलिल्लाह, और जो कोई हिजरत करेगा अल्लाह के रास्ते में, यजिद फिल अर्दि मुरागमा, तो वो पाएगा जमीन को जाए पना, कैसी, कसीरा, वसा, बहुत सी और वुसत वाली, इतनी जाए पनाह मिलेंगी। जब हम हराम से हलाल की तरफ आ जाते हैं ना, कहीं किसी कुछ मुल्क ममालिक ऐसे हैं जहाँ रहते में हम नहीं दीन पर अमल कर सकते, बहुत मुश्किल हो जाता है। अब तो खैर क्योंकि इतने एक्सपर्ट हैं, इतने मुस्लिम हैं हर वेस्टर्न कंट्री में, कि वहाँ पूरी पूरी एक कम्युनिटीज बनी हुई हैं, लेकिन ये एक हकीकत है कि इबादत करना हर जगह होना चाहिए मुसलमानों को। मैं तो इस चीज को नहीं मना करती, मैं कहती हूँ हर मुल्क में मुसलमान होना चाहिए, चप्पे चप्पे पे मुसलमान होना चाहिए, मेरी अपनी सोच है, किसी हदीस से नहीं बता रही आपको। लेकिन कभी ऐसा होता है कि आपको पता है मैं किसी तरह मैं तो टिक जाऊंगी इस्लाम पे, हो सकता है जिस नस्ल की मैं परवरिश कर रही हूँ वो भी इस्लाम पे टिक जाए, लेकिन हमारा ईमान इतना मजबूत नहीं है कि हमारी अगली नस्ल तो अल्लाह जाने कहाँ पहुंचेगी, जहन्नुम के गड्ढे में जाके गिरेगी। तो डिसीजन देख के लेने चाहिए किन जगहों पे आप जाना चाहते हैं, कहाँ पे आप कमाना चाहते हैं। उलमाए कराम की दोनों राय मौजूद है कि आप, एक राय ये भी है कि आप बिजनेस की जॉब के लिए इस तरह के मुल्कों में जा सकते हैं जहाँ पे दीन पे अमल करना मुश्किल हो, जैसे अमेरिका, कैनेडा, ऑस्ट्रेलिया, वेस्टर्न जो कंट्रीज हैं। एक कहते हैं कि नहीं आपको नहीं जाना चाहिए, तो दोनों राय मौजूद हैं। जो जाना चाहता है जॉब के लिए, क्योंकि हमें बहुत ट्रेंड है, तो वो तरह देख दाख के जाए, बेहतरीन चीज है मिडिल ईस्ट आए, बहुत यहाँ पे मजा आता है, और आप अमल करना बहुत आसान होता है, माहौल होता है रमजानों में। मेरा इत्तेफाक से दूसरे मुल्कों में भी रहने का इत्तेफाक हुआ है, तो मुश्किल होती थी, खासकर रमजान में एक रमजान भी गुजारने का इत्तेफाक हुआ, मुश्किल हुई बहरहाल, लेकिन पूरी पूरी कम्युनिटीज मौजूद है ऐसे मुल्कों में। मस्साजिद बड़ी ना हो तो घरों में इंतजाम होता है, वहां पे नवाफिल भी पढ़े जा रहे होते हैं, और माशाल्लाह अब सेटअप हर मुल्क में होता है अब तो अल्हम्दुलिल्लाह। तो बहरहाल इस तरह की जगहों पे जहां आपको लगे आपका ईमान, आप इतने मजबूत नहीं और आपका ईमान बिल्कुल होने वाला डावाडोल, तो आप हिजरत कर जाए बंदा वहां से, तो अल्लाह रब्बुल इज्जत फरमा रहे माल के लिए जाता है ना, मतलब जॉब वगैरह के लिए, तो अल्लाह फरमा रहे कि जमीन को आप बहुत ही कसीर और वसत वाला पाएंगे। वो मैं यखरुज इन बैती ही मुहाजिर, और जो कोई निकलेगा अपने घर से हिजरत करते हुए अल्लाह की तरफ और उसके रसूल की तरफ, और फिर रास्ते में उसे मौत आ जाए, तो तहकीक उसका अजर वाकई हो गया, अल्लाह रब्बुल इज्जत उसे उसकी हिजरत का अजर देंगे। नहीं भी पहुंचा नहीं है मदीने, रास्ते में ही उसका इंतकाल हो गया। वकान अल्लाह गफूर रहीम, और अल्लाह रब्बुल इज्जत बख्शने वाला मेहरबान है। जो पीछे मैंने आपको डिस्क्रिप्शन बताई है दूसरे मुल्कों में जाने के हवाले से, जॉब के रेफरेंस से, ऐसे मुल्कों में जो वेस्टर्न कंट्रीज हैं जहाँ
इसके हवाले से अगर कोई बहन डिसीजन लेना चाहती है तो अच्छी तरह से सारी चीजें देख के डिसीजन ले। मैंने सिर्फ कुछ चीदा चीदा बातें बताई जिसमें मेरी अपनी सोच भी शामिल है, ठीक है? तो ये एक बड़ा फैसला होता है, मेरी नस्लों का फैसला होता है, तो देख के सोच समझ के डिसीजन लीजिएगा। आयत नंबर 101 पे आ जाइए, वजह तुम फिल अर्द, और जब कोई जब तुम सफर करो जमीन में तो नहीं है तुम पर कोई गुनाह कि तुम कमी कर लो नमाज में। नमाज कसर के हवाले से बात आ गई, कसर तकसीर से है। तकसीर में क्या होता है, हम रकात कम कर देते हैं, छोटी कर देते हैं। मेरा सलात नमाज में से वन फिफ्थ तुम यफ्तीना कुम लदीना कफर, और अगर तुम्हें खौफों के फितने में डाल देंगे तुम्हें वो लोग जिन्होंने कुफर किया। अब ये कौन सी और सलातुल खौफ आएगा, इनल काफरी न कानू लकुम अदुवम मुबीना, बेशक काफिर तुम्हारे लिए खुल्लम खुल्ला दुश्मन है। कसर कब करेंगे, नमाज छोटी कब करेंगे, सफर में भी की जा सकती है, और बारिश के वक्त जमा कर देते हैं नमाजें, ये भी आपको पता होगा। मर्ज में भी, अगर ऐसा मर्ज है और कुछ इस तरह की कंडीशन है, कोई डॉक्टर ऑपरेशन करने जा रहा है, उसको पता है मेरी असर निकल जाएगी, मैं ऑपरेशन करके तो नहीं, फिर बीच में से तो आके नहीं असर पड़ सकता, तो जमा करने के हवाले से भी मुख्तलिफ कंडीशन है, और कसर करने के हवाले से भी यहाँ कसर की बात हो रही है। और फिफ्थ तुम अयफ्तिना तुम, दो कंडीशन बताई जा रही है, यानी जंग का दौर है तुम्हें फितने में डाल देंगे या खौफ हो तुम्हें, तो उस कंडीशन में नमाज को छोटा किया जा सकता है। कितनी छोटी हो सकती है, फजर के बारे में आता है कि आप सफर में भी उसकी दो सुन्नतें पढ़ते थे, लेकिन उसकी कसर की क्या है, दो फर्ज पढ़ लेते हैं। फर्ज के बारे में ही सवाल होगा, सुन्नतें भी पढ़ते हैं, वो भी सुन्नतें और वितर दोनों के हवाले से आता है कि सफर में आप पढ़ा करते थे, तो ये राय भी मौजूद है। और बाकी लाजिम जो है वो तो दो फर्ज पढ़ने ही पढ़ने होंगे, जोहर की चार से छोटी होकर दो हो जाती है, असर के चार फर्ज से छोटी होकर दो फर्ज हो जाते हैं, मगरिब के तीन फर्ज ही रहते हैं, और ईशा के दो फर्ज हो जाते हैं, और साथ अगर आप उसके तीन वितर मिला लें, या वो जो दोनों राय मौजूद है, इसको कहते हैं कसर करना, छोटा करना। अब एक तकदीर जमा भी होती है, सलात जमा कैसे होती है, फजर तो अलग ही पढ़ी जाती है, जोहर को असर के साथ मिला के पढ़ लिया जाता है। सफर पे आप निकले हैं और आपको पता है कि अभी 4 घंटे गाड़ी चलाएंगे, फिर कोई पंप आएगा तो फिर हमने असर कैसे अदा करेंगे, या खुद से भी आपको पता होगा पंप बहुत है फिर भी आपके पास सहूलत मौजूद है, तो आप क्या कर सकते हैं, जोहर के वक्त में असर को खींच के ले आए, जोहर असर साथ पढ़ लें, या असर को जोहर को लेट कर लें असर के साथ, मतलब दोनों को, एक को तकदीम कर सकते हैं, एक को ताखिर कर सकते हैं, एक वक्त में दो नमाजें पढ़ी जा सकती है, कसर भी की जा सकती है, जमा भी की जा सकती है। जोहर असर के साथ ही जमा होगी, मगरिब ईशा के साथ ही जमा होगी, और फजर अलग पढ़ी जाएगी, ठीक है? ये हम इसको तकदीम ताखिर कह दें। तो बहरहाल, और एक चीज और, 15 दिन होता है कयाम मैक्सिमम, इसमें भी मुख्तलिफ राय है कहाँ से कसर शुरू होगी, मैंने ट्रैवल शुरू किया कितने दूर जाके मैं नमाज छोटी कर सकूंगी या जमा कर सकूंगी, तो जो राय मिलती है मुख्तलिफ राय है, उसमें 15 दिन कहते हैं। 2 हफ्ते का कयाम आपका जहाँ है, 2 हफ्ते से ज्यादा अगर हो गए तो बस अब आप पूरी नमाज पढ़ें, ना कसर करें ना जमा करें। लेकिन अगर आप पहले 15 दिन से छोटा कयाम है आपका, तो फिर हम जमा कर सकते हैं या कसर कर सकते हैं। आमतौर पर सफर में पता होता है, जब हम सीधी सी बात है, जब आप होटल में आके रुक गए, आपको पता है मैंने 1 हफ्ते इस होटल में रहना है, तो आप जमा करने का तो सेटअप वैसे ही दिल नहीं मानता, लेकिन बहरहाल एक ऑप्शन मौजूद है, कसर आप करते ही हैं क्योंकि सुन्नत है तो कसर कर ही रहा है। लेकिन इस पे भी उलमा कराम में आपस में डिस्कशन है, वो कहते हैं कि असल में खौफ की बात है ना, कि आप खौफ है या फितने में है, तो जब आप गाड़ी चला रहे हैं या कोई दुश्मन का खतरा है तो आप खौफ और फितना है, लेकिन अब आप होटल में आके ठहरे हैं, 4 दिन का आपका स्टे है, तो ये किराया ये भी मौजूद है। तो वो कहते हैं कि मैं तो नफावल भी पढ़ता हूँ क्योंकि मैं आम दिनों के मुकाबले में बहुत फ्री होता हूँ, तो मैं कहता हूँ मैं तो अब होटल में ही रहना है, मैंने मैंने करना क्या है अभी, इल्ला ये कि मैं अगले ट्रिप पे ना निकलूँ, तो मैं तो नमाज भी पूरी पढ़ता हूँ और नवाफिल भी इजाफी पढ़ लेता हूँ क्योंकि ना खौफ है। और तो ये भी राय है, ये बहुत छोटा ग्रुप है जो ये राय देता है उलमा कराम की, बहरहाल ये राय भी मौजूद है। गालिब राजे कौल ये कि कसर भी कर सकते हैं, जवाब कर सकते हैं। वही कुन तुम फी कुम, और जब कुंता वही कुंता फी फी हिम फा अकमता लहुम सला, आयत नंबर 102, और जब आप इनके दरमियान हो तो कायम करेंगे आप इनके लिए नमाज। अच्छा, अब सलातुल खौफ है, ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नमाज अदा करवानी है, जंग का वक्त है, आपको पता है जंग होती है तो पहले जैसे जंग होती थी वो वाला हिसाब है, तो इसमें तरीका इसका यह है, मैं तर्जुमा पढ़ देती हूँ पहले, फिर मैं आपको इसका तरीका बता दूंगी। तो जब आप मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इनमें हो तो आप कायम करेंगे इनके लिए नमाज, और एक ग्रोह इनमें से आपके पीछे खड़ा हो जाएगा, लेकिन वो अपना असला अपने साथ उठाए रखेगा, फिर जब वो सजदा कर लें तो बस चाहिए कि वो आपके पीछे हो जाए, और जो दूसरा ग्रोह है वो आपके पीछे आ जाए जिन्होंने अभी नमाज नहीं पढ़ी थी, और उन्हें चाहिए कि वो आपके साथ नमाज पढ़ लें, और वो भी अपना लिया खुदू व लिया खुदू हिद रहूम व असलिहतहम, वो भी अपना बचाव और अपना असला उठा के रखें, ठीक है? तरीका यह है कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है, बहैसियत इमाम खड़े हुए तकबीर की, तकबीर करने के बाद जो पीछे जितने भी मुजाहिदीन है जो लड़ रहे थे या पहरा वगैरह दे रहे हैं, जो भी कंडीशन है, आधे आकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पीछे नमाज की नियत बांध लेंगे और आधे पहरा देंगे,
अब जब एक रकात पूरी हो जाएगी तो आप सल्लम अगली रकात शुरू नहीं करेंगे, हालत नमाज में ही रहेंगे। दो तीन कंडीशंस हैं इसकी, दो तीन तरीके उलमाए कराम ने बताए, जिसमें से एक मैं आपको बता रही हूँ। तो वो जो दूसरे पीछे मुक्तदी हैं, अब जो जो आधे साहबा कराम है मुजाहिदीन है, वो सलाम फेर लेंगे दूसरी रकात पढ़ के भी, उनकी नमाज खत्म हो जाएगी, वो हट जाएंगे, और बाकी जो आधे बच गए थे वो आप सल्लम के पीछे आके खड़े हो जाएंगे। अभी इमाम की तो एक ही रकात हुई है, जब इमाम अपनी दूसरी रकात शुरू करेगा तो ये जो पीछे मुक्तदी हैं ये इमाम के साथ अपनी पहली रकात पढ़ेंगे, जो कि इमाम की दूसरी होगी, इनकी पहली होगी। इमाम दूसरी के बाद सलाम फेर देगा, यानी आप सल्लम हट जाएंगे, और जो सारे साहबा कराम जो बाकी बचे थे आधे, वो जो है अपनी दूसरी रकात पूरी करेंगे और सलाम फेर देंगे। इसका एक से ज्यादा तरीका भी है, लेकिन कंडीशन लगभग ऐसी ही है। इसे सलातुल खौफ कहा जाता है। इसमें भी दो राय मौजूद है। एक उलमा कराम कहते हैं कि सलातुल खौफ जो मेजोरिटी है वो ये कहती है कि ये अभी तक कायम है तरीका। कुछ ऐसे मुफस्सरीन है वो कहते हैं आयत के शुरू में ही लिखा हुआ है, वह इदा कुंता फीहिम, जब आप इनके दरमियान हो, तो आप मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इनके दरमियान नहीं रहे तो ये उस वक्त के लिए खास हुक्म था, तो अब इस तरह से नमाज नहीं पढ़ सकते। बहरहाल उनकी एक राय मौजूद है, राजा यही है कि इसी तरह से सलातुल खौफ होगी जब भी होगी। वद्दल्लदीन, और वो चाहते हैं वो लोग जिन्होंने कुफर किया, काश तुम गाफिल हो जाओ अपने असले से और अपने साजो सामान से, तो वो तुम पर हमला कर दें, एक ही बार का हमला करना, और नहीं कोई गुना तुम पर अगर तुम्हें कोई तकलीफ हो बारिश से या तुम मरीज हो। ठीक है, अब वही बारिश और मर्ज वाली बात आ गई कि तुम रख दो अपना असलहा, वखुदू हिजरतहुम, और लिए रहो अपना बचाओ। क्या चीज इस सब में समझ आ रही है कि अपना असला पकड़ के रखो, अपनी प्रोटेक्शन हर हाल में रखनी है। बारिश हो रही है या कोई तकलीफ है या कोई मरीज है, तो आपने, और इसमें दो चीजें चल रही है ना, हिजरकुम, जैसे एक तलवार होती है और एक ढाल होती है। हिजर क्या है? बचाओ है, जिससे तलवार की ढाल आप, अब इतना सारा लेकर आप नमाज जब पढ़ रहे हैं हालत खौफ में, तो दूसरी दोनों चीजें थी ना, वलियाखुजु असलिहतहुम, अपना असला साथ पकड़ के रखें, और चाहिए कि अपना बचाओ और अपना साथ पकड़ असला, दोनों चीजें बिल्कुल अलर्ट होकर नमाज पढ़नी है। तलवार भी पकड़ी है मिसाल के तौर पर, ढाल भी पकड़ी है। लेकिन अगर बारिश हो रही है, ये मरीज है, तो आपने ढाल मिसाल के तौर पर छोड़ भी दिए, तो आप तलवार उस कंडीशन में भी अपना असला पकड़ के रखेंगे। मुराद इससे ये है, पहली बात मोस्ट इंपॉर्टेंट, नमाज किसी हाल में माफ नहीं है। दिस इज द पॉइंट वी शुड पिक। ये तो फिक की बातें हैं जो मैं आपसे कर रही हूँ, फिक ही बातें। हमें इसमें समझने की चीज ये है कि नमाज किसी हाल में नहीं छोड़ी। वो देखिए जंग के मैदान में, जहां अल्लाह ताला कह रहे हैं मई लतम वाहिदा, वो कुफार चाह रहे हैं कि एक ही हमला करके तुम सबको बराबर कर दे, उस खौफ में भी कहा जा रहा है कि नमाज पढ़े और ये तरतीब होगी, इतनी डिटेल में बताया जा रहा है, पूरी आयत नाजिल होगी कुरान में, नमाज के लिए माफी नहीं है। ठीक है, और दूसरी चीज ये कि इतनी सख्ती नहीं करनी चाहिए। जैसे बच्चा रो रहा है मस्जिद में, माँ नमाज पढ़ी, बच्चे को गोद में उठा ले, अल्लाह की बंदी 50 लोगों की नमाज खराब हो रही है, उसे गोद में उठा ले। आप अगर निफिल नमाजें जैसे तरावी में होता, आप सलाम फिर के हट जाएं, चली जाएं, बाद में अपनी पूरी कर लें, बजाय इसके कि 50 लोगों की नमाज खराब हो आप दाएं बाएं हो जाएं। तो कभी हम इतने स्ट्रिक्ट हो जाते हैं, घर में बैठे हैं बच्चा जो है ना रो रहा है, चीख रहा है, बच्चे को आगे नहीं आने दे रहे, वो आगे से गुजरा, गुजरने दे, बच्चा उसे नमाज से डरा ही नहीं, फिर वो खुद कैसे आएगा नमाज की तरफ, जब वो नमाज से इतना डर जाएगा, पता नहीं कोई मम्मा एलियंस वाली एक्सरसाइज कर रही है जो मुझसे बिल्कुल मेरे लिए जालिम हो जाती है। तो ये इस चीज को ध्यान में रखना चाहिए। इन अल्लाह अदल लिल काफिरीन अदाम मुहीना, बेशक अल्लाह ताला इसने काफिरों के लिए रुस्वाकुन अजाब तैयार कर रखा है। आयत नंबर 103। फैजा कदे तुम सलात, सलात जब तुम पूरा कर चुको नमाज को, फज़कुरुल्लाह क़ियामन वक़ुदन वअला जुनूबिकुम, तो जिक्र करो अल्लाह का खड़े होकर, बैठ कर, और अपने पहलुओं पर भी, यानी लेट कर भी। तो खौफ में कंडीशंस हैं, सफर है, कुछ भी है, आपने नमाज छोटी कर दी, जिक्र अल्लाह का छोटा हो गया, लेकिन जैसे ही इत्मीनान मुयस्सर आ जाए तो ये याद रखो कि नमाज पूरी करनी है और साथ साथ अल्लाह को भूलना नहीं है, बैठे लेटे चलते फिरते जिक्र जारी रहना चाहिए। फिर जब इत्मीनान में आ जाओ तो तुम कायम करो नमाज, यानी अब चलते फिरते भी, हत्ता जहाज में भी नमाज पढ़े हैं, ट्रेन में भी नमाज पढ़े, नमाज नहीं छोड़ सकते, नमाज आपको लाजिम पढ़नी है। इंपॉर्टेंट पॉइंट ये, इन सलात कानत अलल मुमिनीन किताब मौकूता, मेंशन कर दिया गया, बेशक नमाज मुमिनों पर वक्त की पाबंदी के साथ है। अब जो अहले तशी 24 घंटों में 3 तरह ये जमा करके नमाजें पढ़ते हैं ना आमतौर पर, तो उनके लिए अहले सुन्ना वल जमा ये आयत पेश करते हैं, इन सलात कानत अलल मुमिनीन किताब मौकूता, वक्त की पाबंदी के साथ। अहले तशी से आप पूछेंगे, उनका भी मैं कॉन्सेप्ट बता दूं, वो ये कहते हैं कि कुरान में 5 नमाजों का वक्त तो बताया ही नहीं गया, बताया ही 3 गया। तो जिस तरह हम किसी इमरजेंसी में 3 5 नमाजें 3 औकात में पढ़ते हैं ना, जैसे भी हमने बताई, अहले तशी क्या उल्टा है, वो कोई इमरजेंसी होती है तो वो 5 नमाजें 5 वक्तों में पढ़ते हैं, वो नॉर्मल हालात में 5 नमाजें 3 वक्तों में पढ़ते हैं। वो कहते हैं कुरान में इसका हुक्म मौजूद नहीं है।
वला तहिनु और ना तुम सुस्ती करो पीछा करने में किसी ग्रोह को, अगर तुम तकलीफ उठाते हो तो बेशक वो भी तो तकलीफ उठाते हैं जैसे तुम तकलीफ उठाते हो। यानी मोमिन सिर्फ हुजरे में बैठ के नमाज रोजे नहीं करता रहेगा, पीछे नमाज की इतनी डिटेल बता दी, तो ये नहीं है कि हाँ पीछा करो, यानी आप जंग भी करेंगे, आप जिहाद भी करेंगे, आप बाहर भी निकलेंगे, पढ़ना पढ़ाना भी करेंगे, वहां भी पेन उठाएंगे, हर वक्त मुसल्ले पे ही बैठे रहे, कोई क्लास, कोई कुरान की क्लास हो रही है तो आप कहीं नहीं मेरी तस्बीहात निकल जाएंगी, मैंने इल्म का बहुत बड़ा दर्जा है, दूसरे भी रास्ते खुले में, ठीक है। और अल्लाह फरमा रहे हैं कि अगर तुम तकलीफ उठाते हो जंग वगैरह में मिसाल के तौर पर, तो वो भी तो तकलीफ उठाते हैं, फर्क क्या है? फर्क देखिए कितना प्यारा है, व तर्जुना मिनल्लाही माला यरजून, तुम अल्लाह से उस चीज की उम्मीद रखते हो जिसकी वो उम्मीद नहीं रखते। तो मेहनत सब कर रहे हैं, किसी की जिंदगी सुबह से रात तक बिस्तर पे लेट के नहीं गुजरती। मोमिन है, मोमिन औरत है वो भी लगी हुई है, काफिर औरत है वो भी लगी हुई है, मुशरिक औरत है, वो सब मेहनत कर रहे हैं, सबकी जिंदगी का चक्की, जो चक्की होती है ना, वो चल रही है, पहिया घूम रहा है। लेकिन हम जब मेहनत करते हैं, फजर में हम उठते हैं, तहज्जुद में कोई उठ रहा है, फजर में कोई उठ रहा है, नींद खराब कर रहा है, तो बहुत सारे लोग एक्सरसाइज के लिए उठ रहे होते हैं, बहुत सारे जॉब के लिए उठ रहे होते हैं, मेहनत सब कर रहे हैं, फर्क क्या है? हम अल्लाह से रहमत की उम्मीद रखते हैं, हम अल्लाह से अजर की उम्मीद रखते हैं, और यही सबसे बड़ी बुनियादी चीज है, इस पे बहुत शुक्रगुजारी हम सबको करनी चाहिए। वकान अल्लाह अलीमन हकीमा, और अल्लाह रब्बुल इज्जत इल्म वाला और हिकमत वाला है। आयत 105, इन्ना अनज़लना इलैकल किताबा बिलहक्क लितहकुमा बैनन नास बिमा अराकल्लाह, बेशक हमने नाजिल किया आपकी तरफ किताब हक के साथ, ताकि आप फैसला करें लोगों के दरमियान साथ इसके जो अल्लाह ने आपको दिखाया, यानी ख्वाब जो दिखाई जाते हैं या वही वगैरह जो पढ़ के सुनाई गई, इन सब के साथ, यानी कुरान के साथ आपने फैसला करना है। वला तकुन लिल खाइनीन खसीमा, और तुम खयानत करने वालों के लिए झगड़ालू ना हो जाना। इसमें एक शान नजूल भी है, एक अंसारी थे, उन्होंने चोरी की थी, मुसलमान थे वो, और उन्होंने क्या किया, कांटे का थैला और उसके साथ कुछ और चीज भी थी, वो चुराई और किसी यहूदी के पास जो है वो अमानत के तौर पे रखवा दी कि मैं चोरी का सामान छुपा रहेगा। हुआ ये कि उस आटे के थैले में थोड़ा सा सुराख था, तो वो आटे की लकीर बन गई, तो पता चल गया कि भाई थैला तो वहां है, अब इल्जाम उस पर आ गया, तो उसने इल्जाम उस यहूदी पे डाल दिया कि इसने चुराया, मेरा क्या लेना देना इससे। पूरा कबीला भी उसका जोर मारने लगा, क्योंकि वो मुसलमान था, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बजाहिर तो ऐसे ही लगा, क्योंकि जाहिर पे ही फैसला करना होता, तो जाहिर यही लगा कि हाँ ये चोर नहीं है, यहूदी ही चोर है। तो अल्लाह रब्बुल इज्जत ने फिर ये एक्सप्लेनेशन दिया, वस्तग़फिरुल्लाह, और बख्शिश मांगी अल्लाह रब्बुल इज्जत से, बेशक अल्लाह ताला बख्शने वाला मेहरबान है। वला तुजादिल अनिल लदीना यख्तानून अनफुसहुम, और ना तुम झगड़ा करो इन लोगों की तरफ से जो खयानत करते हैं अपने नफ्सों के बारे में। तो भाई हो, बहन हो, अल्लाहु अकबर, कितनी बड़ी आजमाइश है, कितने करीबी रिश्तेदार हो, शौहर हो, अम्मी अब्बू हो, अगर कोई खाइन है और उसकी खयानत आपको पता है, तो आप उसकी तरफ से अच्छी गवाहियां ना दें, आप उसकी तरफ से ये ना कहें नहीं इसने तो कुछ नहीं किया। ये बहुत होता है, ये बहुत होता है, जिनसे मोहब्बत करते हैं हम उनके बारे में, उनके लिए हम अपनी आखिरत दांव पे लगाते हैं। इन अल्लाह ला युहिब्बु मन काना खवानन असीमा, बेशक अल्लाह रब्बुल इज्जत मोहब्बत नहीं रखता उससे जो खाइन हो, खयानतकार हो और असीमा गुनागार हो। आयत 108, यस्तखफून मिन अन्नास वला यस्तखफून मिन अल्लाह व हुवा माअहुम इज युबय्यितून मा ला यरदा मिन अल-क़ौल, वो छुपते हैं लोगों से और नहीं वो छुप सकते अल्लाह से, वो अल्लाह रब्बुल इज्जत उनके साथ होते हैं जब वो रातों को मशवरे करते हैं उन बातों में जो अल्लाह, जिससे अल्लाह राजी नहीं होता, जिसको इसका जो वो नहीं पसंद करता। तो बनू जफर ये कबीले के हवाले से भी बात चल रही है, वही जो अंसारी का कबीला था। इसके अलावा एक खयानत की भी बात है ना, खयानत क्या होती है, किसी छुप के कुछ करना है भी तो खयानतकारी है ना, तो अल्लाह से तो बंदा नहीं छुप सकता। वकान अल्लाह बिमा यअमलून मुहीता, और अल्लाह रब्बुल इज्जत इसके साथ जो अमल करते हैं उनको घेरने वाला है, यानी अल्लाह ताला की पकड़ पूरी अल्लाह की मुट्ठी में, जिस पर चाहे फौरन पकड़ आ जाए। हाँ अंतुम हा उलाए जादल तुम अनहुम फिल हयात दुनिया, हाँ तुम वो लोग हो, तुमने झगड़ा किया इनकी तरफ से दुनिया की जिंदगी में। यानी अगर मैं अस्तग़फ़िरुल्लाह माज़ल्लाह किसी, कोई मेरा रिश्तेदार है और मुझे पता है ये ख़यानतकार है और इस वक्त ये गलत जगह पर, जो सामने अजनबी है वो हक पे, लेकिन मैं अपने रिश्तेदारी की वजह से उसके साथ क्या करती हूँ, उसके हक में बात कर रही हूँ, तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमा रहे हैं इस तरह की कंडीशन के लिए कि तुम दुनिया की जिंदगी में तो उनकी तरफ से बोलोगे, फ़मन युजादिलु, तो कौन झगड़ा करेगा अल्लाह से उनके बारे में क़यामत के दिन, ठीक है ना। तो वहां आखरत का हिसाब जहन में रखना चाहिए। अम्मा यकून यकून अलैहिम वकीला, तो कौन होगा इस पर कारसाज, वहां कौन बचा लेगा, अस्तग़फ़िरुल्लाह माज़ल्लाह। आयत 110, व मन यअमल सुअन औ यज़लिम नफ्सह, तो जो कोई अमल करेगा बुरा या जुल्म करेगा अपनी नफ्स पर, फिर बख्शिश मांगेगा अल्लाह से, यजिद अल्लाहु गफूर रहीमा, पाएगा अल्लाह रब्बुल इज्जत को बख्शने वाला और मेहरबान। तो ये रास्ता हमेशा खुला, ये तौबा जो है ना, इस तो बड़ा बड़ा कहीं लिख के ना, मैं तौबा इज इक्वल टू नेमा नेमतन कबीरा, ये लिख देना चाहिए कि ये बहुत बड़ी नेमत है तौबा। वो मैं यकसिब, और जो कोई कमाएगा गुना तो बेशक कमाता है इसको अपनी जान पर, यानी दुनिया में भी वबाल है आखरत में भी वबाल है। वकान अल्लाह अलीमन हकीमा, और अल्लाह रब्बुल इज्जत इल्म वाला और हिकमत वाला है। आयत 112, वो मैं यकसिब खतीआ, और जो कोई कमाई करेगा खता,
او اثم يا گناہ، ثم پھر یرمی بھی بری آ، پھر وہ اس کو ڈال دے گا کسی بے گناہ پر، فقد احتمل بہتانا و اثم مبینا، تو اس نے بہتان اور گناہ کیا کھلم کھلا، یعنی خود غلطی کی اور دوسرے پر ڈال دیا گیا. اور یہ ایک اور ایکسٹریم ورس کنڈیشن ہے. پیچھے جو بات چل رہی تھی جو چوری ہوئی ہے اس میں بھی دیکھیے یہودی پر ڈال دیا گیا تھا نا، تو وہاں مذہب کو نہیں دیکھا گیا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو جو کہ ایک طرف مسلمان تھا اور ایک طرف یہودی، لیکن وہاں پہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم تک کو ٹوک دیا گیا. تو یہ اسلام اتنا اسٹریٹ اور عدل والا مذہب ہے. اور اگر کوئی کسی اور پر ڈال دے، دیکھیں کتنی کتنی یہ بچوں کی ٹریننگ کی بہت ضرورت ہے اس آیت کے حوالے سے. بچپن میں ہی چھوٹی چھوٹی چیزوں میں ہم ان کو اس چیز کو بتا دیں گے یہ بہت بڑا گناہ ہے، آپ نے جو کام کیا آپ اس کو، کیونکہ بچے یہ کہتے ہیں مما اس نے کیا، مما اس نے کیا، اس نے کیا دیا تھا. تو یہ ان کو بچپن سے ان کی گھٹی میں ڈال دیں کہ یہ نہیں کرنا، کیونکہ وہ کہیں نہ کہیں ان کے دماغ میں سیو ہو جائے گی یہ چیز، ایسا کر سکتے ہیں اگر ہم انہیں اپریشیٹ کر دیں گے ان کی اس بات پر، یا انہیں سزا نہیں دیں گے، ڈانٹیں گے نہیں، کم از کم ڈانٹنا تو بنتا ہی ہے. ولولا فضل الله عليك ورحمته، اور اگر اللہ کا فضل نہ ہوتا آپ پر، اس کی رحمت نہ ہوتی، لہم طائفہ منہم ان یضلوک، تو ارادہ کر لیا تھا ایک گروہ نے کہ وہ آپ کو بہکا دیں. کون سا گروہ؟ یہ وہی قبیلہ تھا جنہوں نے چوری کی تھی، ان کا قبیلہ. وہ بالکل زور مار رہے تھے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے ان کے حق میں فیصلہ دے دیں. وما یضلون الا انفسهم، اور نہیں وہ بہکاتے مگر اپنے نفسوں کو، اور نہیں وہ نقصان دے سکتے آپ کو کچھ بھی. اور اللہ رب العزت نے نازل کی آپ پر کتاب اور حکمت، اور سکھایا آپ کو جو آپ نہیں جانتے تھے، اور اللہ رب العزت کا فضل آپ پر بہت بڑا ہے. لا خیر فی کثیر من نجواہم، نہیں کوئی بھلائی ان کی اکثر سرگوشیوں میں سے، الا من امر بصدقہ. یہ دو خسر پسر ہوتی ہے نا کان میں باتیں کہتے ہیں، اسلام میں اس کا کوئی کلچر نہیں ہے، بالکل منع کیا گیا ہے. ایک گیدرنگ میں بیٹھے ہیں حتیٰ کہ تین لوگ بھی ہیں تو تین میں سے دو آپس میں کانا پوسی نہیں کریں گے، چاہے کوئی بھی بات ہو، کانا پوسی بالکل منع ہے. مگر اللہ مگر من امر بصدقہ، جو کوئی حکم دے صدقے کا، او معروف یا نیکی کا کام، او اصلاح بین الناس، یا کوئی اصلاح کرنا چاہتا ہو، تو سچویشن ایسی بن گئی ہے، مجبوری ہے. تو یہ تین چیز ایسی ہیں جس کی وجہ سے آپ گیدرنگ میں، یا میں نے بھی تین لوگوں کی مثال دے دی، تو ان کنڈیشن میں بھی آپ کانا پوسی کر سکتے ہیں، ادروائز یہ منع ہے. وَمَن يَفْعَلْ ذَلِكَ ابْتِغَاءَ مَرْضَاتِ اللَّهِ، تو جو کوئی یہ کام کرے گا اللہ کی رضا تلاش کرنے کے لیے، تو عنقریب ہم دیں گے اس کو بہت بڑا اجر. تو اصل میں ہوتا یہ تھا، منافقین تھے نا تو مدینے میں صحابہ کرام کو کنفیوز کرنے کے لیے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی مجلس میں بیٹھے ہیں مثال کے طور پر، تو کانا پھوسی کر رہے ہیں، کسی صحابی کی طرف دیکھ رہے ہیں، جیسے وہی یقاد الذین کفروا لیزلقونک بابصارہم لما سمعوا الذکر ویقولون انہ لمجنون. یہ ہم سورہ 29 پارے میں سورہ قلم میں غالباً آیت، یہ سورہ حاقہ میں سورہ کا نام بھول گئی ہوں. تو وہ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم تبلیغ کرتے تھے تو وہ کھڑے ہو کر ایسے دیکھتے تھے، کفار گھورتے تھے کہ لے یزلقون کا بھی ابصاری، اپنی آنکھوں سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو پھسلا دیں. مراد کیا ہے؟ کنفیوز کر دیں، کانفیڈنس ختم کر دیں. تو اس طرح کی چیزیں دوسرے لوگوں کا کانفیڈنس ختم کرتی ہے، اخلاق ہمارا اچھا کیا جا رہا ہے. وہ میں یشاق رسول، آیت نمبر 115، اور جو کوئی مخالفت کرے گا رسول کی بعد اس کے جو واضح ہو گئی اس کے لیے ہدایت، اور پیروی کرے گا مومنوں کے راستے کے علاوہ کسی اور راستے کی، نولی ہی ما تولا، تو اس کی سزا کیا ہے؟ ہم پھیر دیں گے اس کو اسی کی طرف جس طرح وہ چلا گیا. یہ دنیا کی سزا ہے. تو جو کوئی قرآن چھوڑ کر، حدیث چھوڑ کر، صحابہ کرام کا راستہ چھوڑ کر کسی اور طرف جائے گا، تین چیزوں کا تذکرہ ہوا نا، تو اللہ کریں پھر میں اس کو وہیں کا کر دوں گا. ونسلی ہی جہنم، آخرت کی سزا کیا؟ اور ہم اسے جھونک دیں گے جہنم میں. وساعت مصیرا، اور کتنا برا ہے ٹھکانہ. آیت نمبر 116، ان اللہ لا یغفر ان یشرک بہ ویغفر ما دون ذلک لمن یشاء، بے شک اللہ رب العزت نہیں بخشے گا کہ شرک کیا جائے اس کے ساتھ، اور بخش دے گا اس کے علاوہ جس کو چاہے گا. ومن یشرک باللہ، اور جو کوئی شریک ٹھہرائے گا اللہ کے ساتھ، فقد ضل ضلالا بعیدا، تو تحقیق وہ بھٹک گیا، بھٹکنا دور کا. شرک ایسی چیز ہے جیسے آپ ایک رانگ ٹرن لیتے ہیں نا ہائی وے پہ، آپ کا اتفاق ہوا ہی ہوگا، اگر ایک آپ مخرج غلط لے لیں، ایک ٹرن آپ غلط لے لیں، تو ہائی وے پہ یو ٹرنز نہیں ہوتے، اللہ طول گاڑی جاتی ہے، آپ کو بہت لمبی گاڑی چلانی پڑتی ہے اگلا یو ٹرن ڈھونڈنے کے لیے، اپنے روڈ پہ آنے کے لیے عام طور پہ یہ ہوتا ہے. اللہ یہ کہ آپ کسی چرنگی وغیرہ کے پاس سے آپ نے ٹرن لیا ہو تو بات دیگر ہے. تو شرک ایسا ہے دلالم بعیدہ، بعیدہ گمراہی دور کی ہے. شرک جب کر لیتا ہے نا بندہ، اور شرک پہ مطمئن ہو جاتا ہے، اس کو صحیح سمجھنے لگتا ہے، تو پھر اس کو دلائل اصل میں نظر نہیں آتے، کیونکہ شرک کو ایکسیپٹ کرنے کا مطلب ہے اس کی مت ماری گئی. جس وقت اس نے یہ چیز قبول کر لی کہ کوئی عام انسان، عام سے کچھ بڑے کوئی سپر پاور انسان ہے وہ خدا ہو سکتا ہے، یا یہ بلی گزر گئی ہے، یہ بھی ایک طرح کا شرک ہے نا، کہ بلی گزر گئی تو میرا کام خراب ہو جائے گا، کالی بلی نے راستہ کاٹ دیا. یہ کیا ہے؟ آپ نے بلی کے گزرنے کو کوئی طاقت سمجھ لیا، ایک انسان کو طاقت سمجھ لیا، کسی جانور کو طاقت سمجھ لیا، کسی جانور کو خدا بنا لیا، تو اس کی مت ماری گئی. جب مت ماری گئی آپ اسے کیسے سمجھائیں گے؟
ضلالا بعيدا، ان يدعون من دونه الا اناسا، نہیں وہ پکارتے اللہ کے سوا مگر دیویوں کو. اناس انس سے ہے، انس کا مطلب ہوتا ہے انسا، خاتون کو کہتے ہیں نرم و نازک، ڈھیلی ڈھالی، یہ مطلب ہوتا ہے انسا کا. تو وہ جو اہل مکہ نے بنا رکھے تھے نا بت، تو اصل میں وہ ان کے خواتین والے نام تھے ان کے، ٹھیک ہے، دیویاں تھیں، جیسے ہم دیوی کہہ سکتے ہیں، اس سے زیادہ لات، عزا، نائلہ، یہ سارے نام تھے. تو فرشتوں کو بھی وہ اللہ کی بیٹیاں کہتے تھے، تو وہاں بھی انسا والا کیریکٹر ڈال رکھا تھا انہوں نے. تو وہ اللہ رب العزت فرما رہے ہیں، وہی یدعون الا شیطانا مریدا، اور نہیں وہ پکارتے مگر سرکش شیطان کو. تو جو اللہ کے سوا کسی کو پکار رہا ہے نا، تو اس وہ کس کو پکار رہا ہے؟ وہ اپنے طور پر دیوی کو پکار رہا ہے، یا حضرت عیسیٰ کو مثال کے طور پر پکار رہا ہے. سب سے بڑا مذہب وہی ہے، بار بار میں ان کی مثال دیتی ہوں، یا ہولی اسپرٹ کو پکار رہا ہے. تو وہ ان کو تو نہیں پکار رہا، وہ بیسیکلی شیطان کو خوش کر رہا ہے اس کے اس عمل سے. اللہ شیطان مریدا، تو وہ نہیں وہ پکارتے مگر شیطان کو. تو وہ جتنی قربانیاں کر رہے ہیں، جانور ذبح ہو رہے ہیں، ایونٹس ہو رہے ہیں، جو قبر پرست ہیں وہ قبر پرستوں کو پکار رہے ہیں کہ آپ ہمیں بچا لیجئے گا، ہم نے آپ کا دامن تھام لیا. وہ ان کو نہیں پکار رہے، وہ اصل میں شیطان خوش ہو رہا ہے، انرجی اس کو مل رہی ہے ساری. لعنہ اللہ، لعنت کی سے اللہ نے، وقال لأتخذن من عبادك نصيبا مفروضا، اور کہا کس نے؟ شیطان نے. کیا کہا؟ البتہ میں ضرور لے لوں گا اے اللہ تیرے بندوں میں سے ایک حصہ طے شدہ. آدم کی اولاد میں سے 100 میں سے 999 جہنم میں جائیں گے، ایک روایت سے پتہ چلتا ہے. تو یہ مفروضہ حصہ ہے، فکس ہے، جو شیطان کی اس طرح ہتھیائے گا. وَلَأُضِلَّنَّهُمْ وَلَأُمَنِّيَنَّهُمْ وَلَآمُرَنَّهُمْ فَلَيُبَتِّكُنَّ أَذَانَ الْأَنْعَامِ وَلَآمُرَنَّهُمْ فَلَيُغَيِّرُنَّ خَلْقَ اللَّهِ. کہتا ہے کیا ہے شیطان کا دعویٰ؟ کیا ہے؟ البتہ میں ضرور بہ ضرور بھٹکاؤں گا ان کو، البتہ میں ضرور بہ ضرور ان کو امیدیں دلاؤں گا، البتہ ضرور میں ضرور ان کو حکم دوں گا، پھر وہ کاٹیں گے جانوروں کے کان، البتہ میں ضرور بہ ضرور ان کو حکم دوں گا، پس البتہ وہ بدل لیں گے اللہ کی تخلیق کو. یہ ضرور بہ ضرور، یہ زور کے لیے. میں بہت اچھا ترجمہ اس کا اس لیے نہیں کر سکتی کہ نون شدہ بھی ہے، لام تاکید بھی لگا ہوا ہے، تو آپ ایک زبان کا کیسے 100% ترجمہ کر سکتے ہیں؟ یہ شدید زور دے کے اس نے اللہ رب العزت کو چیلنج کیا کہ اللہ تعالیٰ کیا کروں گا، پہلے میں ان کو گمراہ کروں گا. پہلا شیطان کا ہر بات دنیا میں مگن کرنا، آپ مگن ہو جاتے ہو، آپ فالتو چیزوں میں لگے ہوئے، آپ کے دل پہ پردہ آیا، پہلی کنڈیشن. والا امنی انم، دوسری کنڈیشن، پھر امیدیں. پر تو غلط کام رہے ہیں، نہ عبادتیں ویسی کر رہے ہیں جیسے کرنا چاہیے، نہ نمازوں میں کوئی دم ہے، سجدے ہواؤں میں کر رہے ہیں، ٹھک ٹھک سجدے مارے، نماز ختم. لیکن امانی کتنی ہے؟ جنت میں جائیں گے. شیطان امیدیں دلائے گا. والا امنی انم، کوئی مسلمان ہم میں سے، کوئی بھی مسلمان، کیا دوسرے بھی اپنے اپنے مذاہب میں، کسی کو 100% یقین نہیں کہ ہم میں سے کوئی جہنم کا ایندھن بنے گا. اتنی مضبوط امانی ہے ہمارے اندر، خواہش ہے، اتنی شدید ہوپ ہے کہ نہیں ہمارے لیے تھوڑی ہے. ہم آیات پڑھے ہیں، میں آیات تھوڑی لگ رہی ہیں ہمارے لیے، یہ تو لگ رہی ہیں کسی اور کے لیے آیات ہیں، یہ کفار مکہ کے لیے شاید یہ آیات. تو دوسرا اس کا حربہ کیا ہے؟ امیدیں دلانا. تیسرا حربہ آمرن نہ ہوں، پھر وہ حکم دیتا ہے. جب ہم اس قابو میں آ گئے، دل پہ بھی پردہ آ گیا اور دل مطمئن بھی اندر سے، پردہ آنے کے باوجود بھی گناہوں کے ساتھ ساتھ غیبتیں بھی کرنے، پھر بھی پتا ہے نمازیں چھوڑنے، پھر بھی پتا ہے کوئی قبر کا عذاب ہمیں نہیں ہونا. غیبت سے کتنا شدید عذاب ہوتا ہے قبر کا، غیبتیں بھی کر رہے ہیں، تو دل بھی مطمئن کر دیا اس نے امانی دلا کے. اب وہ آپ کو اپنا چیلا بنائے گا. والا آمرن نہ ہوں، البتہ میں ضرور بہ ضرور انہیں حکم دوں گا. اہل مکہ میں یہ رواج تھا کہ وہ بتوں کے کان چیر کر، یعنی کٹ لگا کے ان کو چھوڑ دیا کرتے تھے. فلاں بت کے نام کا ہے، فلاں بت کے نام کا، اس کا دودھ نہیں پی سکتے، اس پہ سواری نہیں کر سکتے. ڈیٹیل موجود ہے، آپ جو پڑھنا چاہے پڑھ لیں. تو وہ اب حکم دینے کی لیول پہ لے آتا ہے. تو یہاں اہل مکہ کے حوالے سے بات ہے، میں آپ اپنے لیے بھی دیکھ سکتے ہیں. والا عام مرنا، وہ چوتھا پھر اس کا حربہ کیا ہوتا ہے کہ وہ البتہ ضرور بہ ضرور حکم دے گا کہ تم اپنی تخلیق بدل لو. تخلیق بدلنے کی مثال ہم بہت اچھی سمجھ سکتے ہیں آج کے دور میں، کتنی سرجریز ہوتی ہیں، اطمینان ہی نہیں ہے، مطمئن ہی نہیں ہے، آنکھ ایسی نہیں ہونی چاہیے، ہونٹ ایسے نہیں ہونے چاہیے، چہرے میں جو لائن نہیں نظر آتی، یہاں سے میں ہڈی کٹوا دوں. آپ یہ دیکھیں اس سے ہوتا کیا ہے، اس سے ہوتا یہ کہ آپ کبھی شکر گزار نہیں ہو سکتے. جب بندہ جیسا مجھے بنایا اللہ نے، جب میں کیا ہے، اللہم کما حسن تخلقی فحسن خلقی، آپ آئینہ دیکھ کے دعا کیا بتائی گئی، آپ شکر کریں گے اللہ کا کہ اللہ جتنا پیارا مجھے آپ نے بنایا ہے، میری اخلاق بھی اتنا اچھا کر دے. کہ ہر بندہ بہت پیارا ہے؟ نہیں، شکر گزاری سکھائی جا رہی ہے. الحمدللہ رب العالمین، قرآن شکر گزاری سے شروع ہوتا ہے. صبح اٹھتے ہی آنکھ کھلی، آپ کی زندگی ملی، آپ پیدا ہوئے. مر جاتا ہے نا بندہ سوتے میں، کیا کہتے ہیں؟ الحمدللہ الذی احیانا. اللہ شکر گزاری سکھاتے ہیں. جب یہ بندہ یہ تخلیق میں تبدیلی کرتا ہے، وہ شکر گزار نہیں ہو سکتا، وہ ہر وقت اسی چکر میں لگا رہے گا. دوسری بات، اس کا کوئی اینڈ نہیں ہے، کیونکہ دنیا میں کوئی پرفیکٹ نہیں ہے. اور آپ یہ پریکٹیکلی دیکھ لیجئے جا کے کہ جنہوں نے آنکھوں کا کلر چینج کروایا، بعد میں پھر وہ ناک اپنی پتلی کروا رہے ہیں، بعد میں پھر وہ حتیٰ کہ اپنی جینڈر تک چینج کروا لیتے ہیں، ان کا آخری ہر بار ہوتا ہے جینڈر ہی چینج کروا لیں اپنی. تو پھر یہ ایک شیطان کی چالیں ہیں جو قرآن میں اللہ نے ہمیں بتا دی ہیں. وہ میں یہ تک، اور دوسرا طریقہ کیا ہوتا ہے تخلیق
को चेंज करने में, यानी एक हिस्सी तौर पे, यानी उसकी फितरत में तब्दीली, उससे वो काम ना लेना जिस काम के लिए अल्लाह ने उसे बताया। औरत के साथ फितरी तरीके पे जब आप ताल्लुक कायम करते हैं, और आप एक बीवी के साथ ही, जो भी आपकी एक या एक से ज्यादा भी बीवियां हैं, और फितरी तरीके पे, हलाल तरीके पे कर रहे हैं, तो एक नफसियाती तब्दीली होती है। जो लोग इस कल्चर में रहते हैं जहाँ एक खातून के साथ उनका ये ताल्लुक नहीं बनता, मल्टीपल खवातीन के साथ वो हराम तरीके से ताल्लुक बनाते हैं, फिर वो एंजॉयमेंट उनकी खत्म हो जाती है। फिर वो कहते हैं कि यार ये तो बहुत हो गया, अब हम ऐसा करते हैं किसी मर्द के साथ ये ताल्लुक बना के देखते। फिर इंसान जानवरों तक पे चला जाता है, जानवरों तक के ताल्लुक पे चला जाता है। तो जब हम हराम करते हैं तो थोड़े से हराम से फिर ज्यादा हराम, फिर और फिर ये सजा के तौर पे हमारे अंदर जिस चीज को हम इंजॉय कर रहे होते हैं वो इंजॉयमेंट खत्म हो जाती है, और ये हंसी तरीका होता है, हिस्सी तरीका होता है। तो ये दोनों चीजें हैं, ये शैतान की तरफ से होती हैं, लेकिन शैतान की चाल कमजोर होती है, हम बढ़कर आ चुके हैं पीछे से। करने वाला काम क्या है, खुद अपने आप को मजबूत बनाने की जरूरत है। वह मैं ये तक शैतान वली, और जो कोई बनाएगा शैतान को दोस्त अल्लाह के सिवा, तो तहकी इसने नुकसान उठाया, कौन सा नुकसान, मुबीना, खुल्ला मुखुल्ला नुकसान। यईदुहुम व यमन्नीहिम, वो वादा करता है इनसे और उन्हें उम्मीदें दिलाता है, और नहीं है शैतान का वादा मगर धोखे का वादा। उलाई का मावाहुम जहन्नम, आयत 121, यही लोग हैं ठिकाना इनका जहन्नुम में, और नहीं वो पाएंगे इससे कोई जाए पना। और वो लोग जो ईमान लाए, उन्होंने अच्छे अमल किए, हम अनकरीब दाखिल करेंगे उन्हें बागात में, बहती हैं इनके नीचे से नहरें, हमेशा रहने वाले हैं इसमें हमेशा हमेशा। वअदल्लाह, वादा है अल्लाह का, एक ऊपर वादा था शैतान का, इल्ला गुरूरा, और एक अभी अल्लाह का वादा है जो सच्चा है, हक सच्चा। वमन अज़दक़ु मिन अल्लाह क़ीला, और अल्लाह से ज्यादा सच्चा कौन है बात में। लई सभी अमानी अमानी युकुम वला अमानी या अहले किताब, ना ही तुम्हारी आरजुओं के साथ और ना ही अहले किताब की आरजुओं के साथ है। क्या मतलब, जन्नत का हुसूल आरजुओं से नहीं होगा। पीछे अमानी दिला रहा था ना, वो आपको होप्स दिलाता है, तो होप्स से जन्नत नहीं मिलती, जन्नत की कीमत होती है। वो मैं अमल सुअन युज्जा भी, और जो कोई अमल करेगा बुरी जजा दिया जाएगा, जो कोई अमल करेगा बुरा तो बुरी जजा दिया जाएगा, और ना वो पाएगा अपने लिए अल्लाह के सिवा कोई दोस्त और कोई मददगार। और जो कोई अमल करेगा नेक, चाहे वो मर्द हो या औरत हो, और वो मोमिन हो, शर्त क्या है, मोमिन हो, उलाई का यदखुलून जन्नत, तो यही लोग दाखिल होंगे जन्नत में, और ना वो जुल्म किए जाएंगे तिल बराबर। आयत 125। वमन अहसन अहसन दीना, और जो कोई ज्यादा अच्छा है दीन में, और इससे जो सौंप कर दे, सौंप दे अपना चेहरा, वजहू लिल्लाही, अल्लाह के लिए, वह हुआ मोहसिन, और वो मोहसिन भी हो। तीन चीजें, मोमिन भी हो, और अपना चेहरा यानी अपने पूरे का पूरा किसी को चेहरा दे देना, इसका क्या मतलब है, आपकी आंख नाक कान, आप देख रहे हैं उस शख्स के लिए देख रहे हैं, सुन रहे हैं उस शख्स के लिए सुन रहे हैं, खा रहे हैं उस शख्स के लिए खा रहे हैं, अपना चेहरा उसे दे दिया, अपना चेहरा अल्लाह को सौंप दिया, यानी सिर्फ अल्लाह की रजा के लिए जीता हो, और प्लस मोहसिन भी हो। मोहसिन क्या होता है, एहसान करना, इबादत में भी एहसान है, लेकिन मैं लोगों के साथ वाले एहसान के हवाले से पॉइंट बताना चाहूंगी कि सिर्फ अपना काम नहीं कर रहा, अल्लाह की रजा के लिए जी रहा, उसमें आपका एहसान आ गया इबादत के हवाले से। मोहसिन दूसरों के साथ भी, दूसरों को भी हक से बढ़कर दे रहा हो, यानी अल्लाह के हवाले से, अल्लाह के हुक्म में भी बहुत अच्छा हो, और साथ साथ लोगों के साथ भी हो, लेकिन पीछे पहली शर्त मोमिन भी हो। मदर टेरेसा की मिसाल है, वजहू लिल्लाही वाली बात थी, लेकिन वो हजरत ईसा को रखा हुआ था उन्होंने अल्लाह की जगह, मोहसिना भी थी वो, लेकिन मोमिना नहीं थी, शिर्क आ गया था, है ना, ईमान नहीं था उनके पास। तो ये तीनों शराइत होनी चाहिए। फिर व तबा मिल्लत इब्राहिम हनीफा, और पैरवी करे इब्राहिम के तरीके की। इब्राहिम अलैहिस्सलाम का तरीका क्या था, मुराद वो बड़े फोकस्ड मुस्लिम थे, शिर्क नहीं करते थे, है ना, बिल्कुल अपनी जान दे दी उन्होंने, इस बात जान देने के दर पे हो गए कि आग में कूद गए, और उन्होंने कहा नहीं, मैं अल्लाह के सिवा नहीं, कोई भी नहीं। व तखज अल्लाह इब्राहिम खलीला, और बना लिया अल्लाह रब्बुल इज्जत ने इब्राहिम अलैहिस्सलाम को अपना दोस्त। वलिल्लाहि मा फी समावाति मा फिल अर्द, अल्लाह ही के लिए जो कुछ आसमानों में और जो कुछ जमीन में, और अल्लाह रब्बुल इज्जत हर चीज का अहाता किए हुए हैं। वयस्तफ्तूनक, और वो आपसे फतवा मांगते हैं, फिर औरतों के बारे में, युफ्तीकुम फीहिन्ना, अल्लाह रब्बुल इज्जत कह दीजिए कि फतवा देता है तुमको इन औरतों के मामले में, और जो कुछ पढ़ा जाता है तुम पर इस किताब में यतीम लड़कियों के बारे में। ये कौन सी बात है जो हम पीछे पढ़कर आ गए, जायदाद का हिस्सा, जो मेहर देना है, ये अल्लाह रब्बुल इज्जत उसको एक दफा दोहरा रहे हैं यहाँ पे। अल्लाह तिला तूना हुन्ना मा कुतिबा लहुन्ना व तरगबूना अन तनकिहूहुन्ना वल मुस्तदअफीना मिनल विलदान, नहीं जो तुम देते इनको जो इनके लिए लिखा गया, मुकर्रर किया गया, नहीं मेहर की बात हो गई, और तुम रगबत रखते हो कि तुम निकाह कर लो, कि निकाह तो कर लेते, वो यतीम बच्चे, बच्चियों के हवाले से हमने पढ़ा था, बच्चियों से निकाह कर लेते तो कहते थे यतीम, इनको तो मेहर भी नहीं देना पड़ेगा, इनका हिस्सा भी हमें मिल जाएगा। और ज़ईफ कमजोर वाले बच्चे वो कौन से थे, जो यतीम बच्चे थे उनके माल पे जो कब्जा होता था उसकी बात है। वन तकुमु लिल यतामा बिल क़िस्त, और ये कि तुम कायम रहो यतीमों के लिए इंसाफ के साथ, ये हुक्म दिया गया है।
ये जो कुल इल्लाह युफ्ती कुमारा ना, कि हदीजे अल्लाह फतवा देता है तुमको, वो जो सारा पीछे पढ़ा गया जो हमने पीछे पढ़ा, और ये कि तुम कायम हो जाओ यतीमों के लिए किस्त के साथ, यानी उनके साथ इंसाफ के साथ जिंदगी गुजारो। वमा तफअलु मिन खैर, जो कुछ भी तुम करोगे नेकी में से, तो बेशक अल्लाह रब्बुल इज्जत इसको जानने वाले हैं। आयत नंबर 138 बहुत इंपॉर्टेंट आयत है, बहुत ही इंपॉर्टेंट, बिल्कुल ध्यान इधर कर लें अगर आप कुछ और कर रही हैं। व इन इमरातुन खाफत मिन बालिहा, और जो कोई औरत अब डरती हो अपने शोहर के नुशूज से, पहले हमने औरत का नुशूज पढ़ा था, औरत में बीवी में नुशूज आ जाता है तो क्या करती है, शोहर क्या करेगा, उसको समझाएगा, उससे बिस्तर में अलग कर देगा, नहीं इग्नोर करेगा, हरास करेगा, और तीसरा नहीं मानेगी तो उसे मारेगा, मार जो कि बहुत हल्की थी, ऐसी मार जिससे निशान भी ना आए, ठीक हो क्या। अब उल्टी बात है यहाँ कि औरत डर रही है मर्द के नुशूज से, शोहर के नुशूज से, यानी सरकशी से, बदसलूकी करता है, ज्यादती करता है, गालियां दे रहा है, हद से ऊपर चला गया है, और प्लस या बेरुखी, या फिर वो एराज करता है, इग्नोर ही नहीं करता, उसे कोई इंटरेस्ट ही नहीं रहा बीवी में, ऑफिस से आता है लैपटॉप पे बैठ जाता है, रात होती है सो जाता है, खाना खा लेता है, कपड़े पहन के सुबह ऑफिस चला गया, फिर वापस आया, मैले कपड़े धुले मिल रहे हैं, पका हुआ खाना मिल रहा है उसको, घर की बीवी की कोई हकूक, दोनों कंडीशन हो सकती है। तो फला जुनाहा अलैहिमा अन युस्लिहा, तो नहीं कोई गुनाह इन दोनों पर कि वो दोनों इस्लाह कर लें। इसकी मोस्ट कॉमन तफसीर आप देखेंगे तो वो आपको ये मिलेगी कि औरत सुलह कर ले, इसकी तफसीर इस तरह से आपको मिलेगी। जबकि यहाँ पे अलैहिमा अलिफ लगा हुआ है, तस्निया का अलिफ है, अन युस्लिहा अलिफ लगा हुआ है, तस्निया का है, दोनों सुलह करें, दोनों पर है, ठीक है। ये बात क्यों यहाँ दी जा रही, इसकी तफसीर ये आपको मिलेगी, जो कि बहरहाल तफसीर है, मैं उसको बिल्कुल गलत नहीं कह रही, मौजूद है किताबों में लिखी हुई हमारी, तो वो ये है कि औरत अपने हुकूक छोड़ दे ऐसे शख्स के साथ, उससे कहे कि अब तुम्हारा मुझमें कोई इंटरेस्ट नहीं रहा है तो मैं अपना ये हुक्क छोड़ देती हूँ, तो मुझे तलाक ना दो, ये भी इसकी एक तफसीर है, यकीनन मुफस्सरीन ने की है। और एक इसकी तफसीर और भी है, और वो ये है कि दोनों करेंगे, दोनों सुलह करें, मतलब औरत ये करती है कि घर वाले उसको मशवरा देते हैं, माँ मशवरा देती है, कोई नहीं छोड़ो ठीक हो जाएगा चलने दो ऐसे ही, और नहीं जनाब बात करें, मसला हल करें, काउंसलिंग होगी, बुलाएं किसी को, बिठाएं, मसला डिस्कस करें, औरत को ये ट्रेनिंग देना छोड़ दें कि बस छोड़ दो ठीक हो जाएगा खुद ही हो जाएगा, नहीं, उस मसले को हल करना है। इस्लाह का एक मतलब क्या होता है, करेक्शन भी होता है, अयुस्लिहा कि वो दोनों इस्लाह कर लें, फिर वो मर्द भी अपनी बात बताए कि भाई मुझे ये चीजें तुम्हारी ठीक नहीं लगती, तो मेरा दिल ही नहीं करता तुमसे बात करने का, या औरत भी बताएगी कि ये रवैया आपका मेरे साथ ठीक नहीं, मुझे भी नहीं लगता, फिर सुलह कर लें कि फिर कंपनसेशन हो सकती है, मैं अपनी ये चीज छोड़ देती हूँ, तुम अपनी ये चीज, तुम अपना ये हक छोड़ो, मैं अपना ये हक छोड़ती हूँ, तलाक वलाक नहीं करते, इस्लाह के साथ रहते हैं, देखो बच्चे उनकी जिंदगी बर्बाद हो जाएगी, बस सुलहु खैर आ रहा है ना, बैनहुमा सुलहा व सुलहु खैर, तो तलाक के मुकाबले में ये कंडीशन बहुत बेहतर है कि हम सुलह कर लें दोनों, और अपने अपने जो कुछ हो सकती हैं चीजें जो हम ड्रॉप कर सकते हैं एक दूसरे के साथ, वो एक दूसरे के साथ हम ड्रॉप कर दें, लेकिन हम एक घर में रहें, मामला को अच्छा बनाने की कोशिश करें। एक सिस्टर का के हवाले से एक बड़ी इंपॉर्टेंट चीज, इस तरह का सवाल मेरी नजर से भी गुजरा कि शौहर इसी तरह से बदसलूकी करते हैं उनके साथ, तो मुझे बहुत अफसोस भी हुआ, इसमें उनको जिंदगी ऐसे नहीं गुजारनी चाहिए, घुट घुट के एक ही दफा जिंदगी मिलती है, देखिए घरेलू मामला में तो फाफू वस्फहू है, बहुत हद तक एक दूसरे से माफ करना है, दरगुजर करना है, इसमें तो कोई शक नहीं है, जिंदगी तो ऐसे ही गुजरती है इंसान की, चाहे वो शौहर हो या ससुराली रिश्तेदार हो या आपके जो भी रिश्तेदार हो, ये तो की है, लेकिन जिंदगी एक ही दफा मिलती है, अगर आपके साथ जुल्म हो रहा है तो उस मसले को हल करने की कोशिश करें, आप बागी ना हो जाएं, उसको मगर हल करने की कोशिश करें। जब हल होता है मसला तो क्या होता है, वो उहदिरतिल अनफुसु शुह, और रख दिया गया है नफ्जों में शुह, शुह क्या होता है, शुह कहते हैं बखीली को, मतलब जब इस तरह के कॉम्प्रोमाइजेस होंगे कि तुम ये छोड़ो अपना हक, मतलब ना नफके में तुम कमी कर दो कोई बात नहीं, और मैं मिसाल के तौर पर औरत डिलीवर नहीं कर सकती बच्चे को, प्रेग्नेंट नहीं हो सकती, अब उसका शौहर की बड़ी शदीद ख्वाहिश है, अब वो ऐसी औरत के साथ रह रहा है मिसाल के तौर पर, जबकि बिल्कुल अजीब सी मिसाल लगती है मुझे, अल्लाह की तरफ से उसमें है, आपको खुशी से रहना चाहिए, इसमें क्या कॉम्प्रोमाइज है, लेकिन बहरहाल एक मिसाल ये भी मौजूद दी जाती है आमतौर पर, तो वो फिर कुछ अपनी कॉम्प्रोमाइजेस कर ले, वो कहे कि अच्छा ये तो मुझे तलाक ना दो, हम ऐसे ऐसे मैनेज कर लेते हैं इन चीजों को, तो वो एक दूसरे के साथ, अब जब इस तरह की बातें होंगी तो फिर शो आएगा कि मैं ज्यादा करती हूँ, तुम ज्यादा नहीं करते, ये शो हमेशा चलता है मियाँ बीवी के दरमियान, मैं तो ये करती हूँ, आप ये नहीं करते, आपको ये करना चाहिए, दिस एंड दैट, वही तो सिनु तत्तकू, तो अब अल्लाह हुक्म किसको दे रहे हैं, तो सिनु मुजक्कर गायब का सीगा है, जमा मुजक्कर गायब, मर्दों को कहा जा रहा है कि तुम एहसान करो, वही तो सिनु, और तुम एहसान करो व तत्तकू, और तकवा अख्तियार करो, यानी अगर औरत अपनी शुख दिखा भी रही है तो तुम भी अपनी शुख दिखा रहे हो, तो क्या करो, तुम एहसान का रवैया अख्तियार कर लो, जो उसका हक नहीं भी बनता उन बातों पे भी कॉम्प्रोमाइज कर लो। अब इसी की तफसीर जब मैंने भी पढ़ी तो उसको तफसीर को पढ़ के ऐसा लगता था कि औरत को कहा जा रहा है वो कॉम्प्रोमाइज करेगी,
मिसाल किसकी जीत दी जाती थी, मिसाल दी जाती थी इसमें की तफसीर में मैंने उम्महातुल मोमिनीन से एक की मिसाल पढ़ी कि उन्होंने अपनी बारी हजरत आयशा को हिबा कर दी थी। मिसाल तो बिल्कुल ठीक है, लेकिन इस आयत के हवाले से मैं जो ये समझती हूँ और जो मैंने सुना है उसमें यही है कि मर्दों को कहा जा रहा है भाई तुहसिनु व तत्तकू, अगर तुम एहसान करो तक्वा अख्तियार करो, फइन अल्लाह का नबी मत अमलुन खबीरा, तो अल्लाह रब्बुल इज्जत जो कुछ भी तुम करते हो इस पर खबर रखने वाला है। आयत नंबर 129, वलन तस्ततीउ अन तअदिलु बैना, और तुम हरगिज इस्तेआत नहीं रख सकते कि तुम औरतों के दरमियान इंसाफ कर सको, बीवी के दरमियान, बीवियों के दरमियान, एक से ज्यादा बीवियां, क्योंकि जो पिछली आयत की तफसीर का मैंने वो पहलू बताया है आपको जो आमतौर पर आपको नहीं मिलेगा, उसके बहुत सारे पहलू हैं और उसमें एक पहलू ये भी है, बहुत सारी अगर बीवियां आपका एक बीवी की तरफ ज्यादा ध्यान है, आप उसको एराज नहीं परतते लेकिन दूसरी बीवी उससे आप एराज करते हैं, वजह ये वो चिड़चिड़ी है थोड़ी सी या बदतमीजी करती है, तो उसकी बहुत डिटेल तफसीर है, आप देखना चाहें तो जरूर देखिएगा। उसी से जुड़ी हुई आयत है कि अगर तुम औरतें हैं नहीं, एक से ज्यादा बीवियां होंगी तो तुम 100% कभी भी इंसाफ नहीं कर सकते, वलो हरस तुम अगरचा तुम हरीज भी हो जाओ इसके, तो फिर करने वाला क्या है, काम क्या है, फला तमीलू कुल्लल मैली फतजरूहा कल मुअल्लका, तो तुम एक की तरफ पूरी तरह माइल ना हो जाओ कि दूसरी बीवी लटकी रह जाए। ठीक है, कभी दिल की ख्वाहिशात होती हैं, जैसे आप को हजरत आयशा दिल से बहुत पसंद थी रदी अल्लाह ताला अन्हा, लेकिन आप इंसाफ की पूरी कोशिश करते थे, तो अपनी तौर इंसाफ की पूरी कोशिश करें लेकिन दिल के मामला पे इख्तियार नहीं, तो कोई बीवी ज्यादा खिदमत कर रही है ये भी हो सकता है, बहुत सारी कंडीशन हो सकती है, लेकिन अपने तौर पूरी कोशिश करनी है और पूरा मैलान किसी एक की तरफ करके किसी एक से पूरा एराज नहीं करना। वही तुसली हुआ तत्तक, और अगर तुम इसलाह करोगे तकवा अख्तियार करोगे तो बेशक अल्लाह ताला बख्शने वाला मेहरबान है। वही तफर्रका आयत नंबर 130, और अगर वो दोनों अलग हो जाए तो अल्लाह कर देगा गनी उनमें से हर एक को अपनी वसत के मुताबिक, मकान अल्लाह वासियन अलीमा, और अल्लाह रब्बुल इज्जत वसत वाला हिकमत वाला है। तो शौहर में नशूज आया, एराज कर रहे हैं आपसे, आप कोशिश करेंगे हर हाल में बस सुलहु खैर, मर्द भी कोशिश करेगा सुलहु खैर, बीवी अच्छी नहीं लगती कोई मसला है सोचेगा सुलहु खैर, इस ताहत कोशिश करें कि तलाक ना हो, अब एक से ज्यादा बीवियां इंसाफ नहीं कर पा रहे, ताहक कोशिश करें कि मैं छोड़ू ना तलाक ना हो, ताहद आयत नंबर 130 में है। वही यतफर्रका युग्नि अल्लाहु कुल्लम मिन सआति, हाँ अब अगर जुदा हो जाए कोई रास्ता नहीं बचा तो फिर जिंदगी एक ही दफा मिलती है ना, उसको ऐसे जेल में गुजारे, यतफर्रका कुछ सारी कोशिश कर ली और आपको लगता है कि नहीं आप खुश रह सकते तो आप तफरीक डाल दें, तलाक ले लें या खुला ले लें, और अल्लाह रब्बुल इज्जत फरमाए मैं दोनों को गनी कर दूंगा उनकी वसत के मुताबिक। आयत नंबर 131, लिल्लाहि माफी समावाति माफी अर्ध, और अल्लाह ही के लिए जो कुछ आसमानों में और जो कुछ जमीन में, और अलबत्ता तहकीक वसीयत की हमने इन लोगों को जो दिए गए किताब तुमसे पहले, और तुमको भी वसीयत करते हैं कि अल्लाह से डरो, और अगर तुम कुफर करोगे तो बेशक अल्लाह ही के लिए जो कुछ आसमानों में और जो कुछ जमीन में, यानी अल्लाह को तुम्हारी जरूरत नहीं है, वसीयत कर रहा है कि तकवा इख्तियार करो इसलिए कि तुम्हारे अपनी भलाई जुड़ी हुई है इससे, अल्लाह के लिए तो सब कुछ है और अल्लाह रब्बुल इज्जत बेनियाज है और तारीफ वाला है। आयत 132, अल्लाह ही के लिए जो कुछ आसमानों में और जो कुछ जमीन में, और काफी है अल्लाह कारसाज। अब देखिए तीन आयत में तीन दफा आया है लिल्लाहि माफी समावाति माफी अर्ज़, इतने अहकाम देने के बाद अल्लाह ताला कह रहे हैं ये तुम्हारी भलाई के लिए, मुझे कुछ नहीं चाहिए, मेरा तो पहले ही सब कुछ है। यशा युज़हिबकुम अय्युहन्नास, और अगर चाहे अल्लाह वो ले जाए तुमको ए लोगों और ले आए तुम दूसरों को, वकान अल्लाह वाला दाली का कदीरा, और अल्लाह रब्बुल इज्जत इस पर कुदरत रखने वाला है, यानी अगर आपके जिम्मे कोई काम आया, अहले किताब की बात हुई मुसलमानों की बात हुई, नबूवत का काम है दीन आगे लेके जाना है, बहुत सारे लोग जो नॉन मुस्लिम है जहन्नुम में गिर रहे हैं उनको बचाना है, तबलीग से ही बचेंगे ना वो, तो अगर आप नहीं कर सकते काम तो अल्लाह तो आपकी जगह दूसरों को ले आएगा। ठीक, अल्लाह के वमा आलम जुनूद रब्बी का इल्ला हु, अल्लाह के लश्करों को कोई नहीं जानता मगर सिर्फ अल्लाह ही जानता है। मनकाना युरीदु सवाब दुनिया, तो जो कोई चाहता है सवाब दुनिया का तो अल्लाह के पास है सवाब दुनिया का और आखरत का भी, और जो और अल्लाह रब्बुल इज्जत सुनने वाला और देखने वाला है, यानी सिर्फ दुनिया ना मांगे, अल्लाह के पास दुनिया और आखरत दोनों का सवाब है, दुआओं की कसरत, हर चीज मांगे जो दिल चाहे मांगे, जो आपको लगे आपके हक में बेहतर है जरूर मांगे, दुआ में कमी नहीं करे और आखरत जरूर मांगे। वो एक मेरी दोस्त मिसाल देती है, मैं अक्सर बयान करती हूँ, मिसाल बड़ी प्यारी लगती है, वो कहती है अगर आप किसी से कहेंगी ना ग्लास ले आए तो आपको ग्लास ही ला के देगा, लेकिन आप किसी से कहेंगे पानी ले आए तो ग्लास खुद ही आ जाएगा, तो ग्लास जो है वो दुनिया है, पानी जो है वो आखिरा है, आखिरा को मुकद्दम रखना चाहिए। या युल्लज़ीना आमनू कूनू क़वामीन बिल्क़िस्त आयत 135, वह लोगों जो ईमान लाए हो जाओ कायम होने वाले इंसाफ के साथ गवाही देने के लिए, एक तो इंसाफ कायम करना है और गवाही क्या देनी है, लिल्लाही अल्लाह के लिए, दो बातें हो गई। वलाउ अला अनफुसिकुम, चाहे तुम्हारे नफ्सों के खिलाफ हो, चाहे अपने साथ गवाही अपने खिलाफ गवाही देने पड़े, अनफुसिकुम अपने चाहने वाले, अपने चाहने वालों के भी खिलाफ गवाही देने पड़े, तो क्या करना है, कवामीन बिलकिस्त शुहदा लिल्लाह, अल्लाह के लिए गवाही देनी है और बिल्कुल अदल के साथ। ये बहुत बड़ी आजमाइश है, ये घरेलू माहौल में इसको रख के देखें,
तो बहुत सारी चीजें सीधी हो जाए, अल्लाह हमें कर दे ऐसा। अबिल वालिदैन वला अक्रबीन, और अनफुस में कौन हो, चाहे तुम्हारे वालिदैन हो या रिश्तेदार हो, इन यकुन गनी नन फकीरा, अगर वो होंगे मालदार या मोहताज, तो अल्लाह ताला ज्यादा खैर ख्वाह इन दोनों का। कभी कभी हम गलत गवाहियां इसलिए देते हैं कि यार इसका क्या होगा, अभी बोल दो कुछ नहीं होता, इसका कारोबार में लॉस हो जाएगा, या ये कहाँ जाएगी, या इसके साथ बुरा हो जाएगा। तो अल्लाह ताला कह रहे हैं अल्लाह ज्यादा ध्यान रखने वाले हैं, आपका काम इंसाफ पे कायम रहना। फला तत्तबिउल हवा अंतअदिलु, और ना तुम पैरवी करना ख्वाहिशात की कि तुम अदल कर सको। अदल के मामले में ख्वाहिशात नहीं आनी चाहिए बीच में। दो हुक्म थे, तीसरा वा इन तलउ औ तुरिदु फइन अल्लाह कान बिमा तअमलून खबीरा। तीसरा चौथा हुक्म आ गया, अगर तुम मुंह मोड़ोगे या एराज बरतोगे, यानी गवाही के लिए बुलाया गया, तुमने कहा अच्छा मैं गवाही ही नहीं दे रहा, अब आप ही गवाह हैं, आपके ऊपर फैसला होना है, आपको पता है मुझे अपनी माँ के खिलाफ गवाही देनी पड़ेगी, आपने दाएं बाएं शाये हो गए, नहीं। अगर आप एराज करोगे या मुंह मोड़ोगे, ये भी मना है, आपको गवाही के लिए जाना पड़ेगा। यही लदीन आमन है, वो लोगों जो ईमान लाए हो, ईमान लाओ अल्लाह पर, ईमान लाए हो, ईमान लाओ अल्लाह पर दो दफा, क्यों? क्योंकि एक तो ईमान लाए, मुसलमान घराने में पैदा हो गए, कलमा कानों में अजान सुना दी गई। आमिनु बिल्ला, अब शऊरी तौर पे कुरान को समझें, इस्लाम को समझें, पढ़ें, देखें क्या है, अपने शकूक शुभात दूर करें, अल्लाह पे हकीकत ईमान लाएं, अमल से साबित करें, वह रसूली और उसके रसूल पर और किताब पर, वो जो इसने नाजिल की अपने रसूल पर और वो किताब जो इसने नाजिल की इससे पहले, वह मैं यकफुर बिल्लाही व मलाइका, जो कोई कुफर करेगा अल्लाह का और उसके फरिश्तों का और उसकी किताबों का और उसके रसूलों का और यौम आखरत का, फकत दुल्ला दल आलम बाईदा, तो बेशक वो भटक गया दूर का भटकना। इन लदीन आमनु सुम्मा कफरु सुम्मा आमनु सुम्मा कफरु सुम्मा ज़दादु कुफ्रा, बहुत इंपॉर्टेंट आयत है, आयत नंबर 137। बेशक वो लोग, आमतौर पे मुनाफिकीन की बात है, बेशक वो लोग जो ईमान लाए फिर उन्होंने कुफर किया, फिर ईमान लाए फिर कुफर किया, फिर बढ़ गए कुफर में, हरगिज अल्लाह नहीं बख्शेगा उनको और ना ही हिदायत देगा इन्हें किसी रास्ते की। कौन लोग हैं ये? वो लोग हैं, ऐसे नहीं इर्तदाद हो रहा है, मुर्तिद हो रहे हैं, कलमा पढ़ा फिर काने में वापस क्रिश्चियन हो गया, कलमा पढ़ा सुनने में फिर वापस क्रिश्चियन हो गया, फिर मुसलमान हो गया, फिर क्रिश्चियन हो गया, नो इट्स नॉट लाइक दिस। उसकी तो सदा पता है आपको इर्तदाद की क्या है। ये वो लोग हैं जो अल्लाह उनको दिलों के अंदर ईमान होता है ना, ये उसके तस्करे की बात है कि मजहब को सीरियस नहीं लेते। मौसमी मेंढक होते हैं ना, ऐसे ही मौसमी मुसलमान भी होते हैं हम में से बहुत सारे। ये बात नहीं कि 100% ऐसा हो, माहौल असर डालता है, रमजान में जैसे शैतान कैद हो जाता है तो हम, लेकिन हम साल में एक दफा रमजान के मुसलमान ना बने, क्योंकि जब हम ये ऊपर नीचे ऊपर नीचे ऊपर और नीचे होते हैं ना, तो देखें आयत में क्या है, सुम्मा दादू कुफरा, फिर रिजल्ट ये निकलता है कि आप कुफर गालिब आ जाता है आप पे। जब आप मजहब को बहुत संजीदगी के साथ नहीं लेते ना, कभी तो बंदा फिसलता है, कोशिश कर रहा है, ईमान भी थोड़ा ऊपर नीचे होता है, तो कुछ हद तक तो फ्लेक्सिबिलिटी है, लेकिन बिल्कुल ही नॉन सीरियस रखना मजहब को, हद पे पहुंच जाना, तो फिर आखिर में आपका कुफर जो है ना, आपके दिल की जो गफलत है वही आप पर गालिब आ जाती है। फिर अल्लाह रब्बुल इज्जत फरमाने ऐसे लोगों को मैं माफ नहीं करूंगी। बहुत इंपॉर्टेंट आयत है, क्योंकि हम मुसलमानों में, हम सबके साथ किसी ना किसी दर्जे में हम इस आयत के हवाले से इसके विक्टम हैं, ये विक्टम एश्योरेंस से विक्टम, लेकिन हम इसमें कहीं ना कहीं मौजूद है इस आयत के अंदर, तो इम्पोर्टेंट आयत है। बशरिल मुनाफिकीन, बशारा दे दो मुनाफिकों को, बवजह उसके कि इनके लिए अजाब है दर्दनाक, क्योंकि ऊपर मुनाफिकीन मुनाफिक से जुड़ी हुई है चीज। अल्लदीन यत्तखिज़ून अलकाफिरीन औलिया, ये कौन लोग हैं मुनाफिकीन, वो जो बना लेते हैं काफिरों को दोस्त मोमिनों के सिवा, क्या वो तलाश करते हैं इनके पास इज्जत, फइन्नल इज्जत लिल्लाह जमीअ, तो बेशक इज्जत तो अल्लाह की सारी, अल्लाह के पास है सारी की सारी। मुनाफिकीन का मैंने बताया ना, वो माल का बंदा होता है, पैसे का बंदा होता है, तो वो जहाँ फायदा मिलता है उस तरफ से ले जाता है। यहाँ पे तो खास बात हो रही है मोमिनीन को छोड़ के मदीने के माहौल में वो यहूदियों से और कुफार से दोस्तियां करते फिर रहे हैं मुशरिकीन से, कि हमारी दुनिया ना खराब हो जाए, तो इज्जत चाहिए हमें, इसका शान नजूल भी है जहां तक मुझे याद पड़ रहा है। तो अल्लाह रब्बुल इज्जत फरमा रहे हैं ये वक्ती तौर पे इज्जत तो अल्लाह के पास ही है। वक़द नज़ल अलैकुम फिल किताब, बेशक हालांकि तहकीक इसने नाजिल किया तुम पर किताब में, ये कि जब तुम सुनो अल्लाह की आयात, कि उन अल्लाह की आयात के साथ कुफ्र किया जा रहा है, यानी मजाक उड़ाना मुराद ले लें, और उनका मजाक उड़ाया जा रहा है, अल्लाह की आयात कुरान भी हो सकता है, मोहम्मद से जा रहा हो, उनका मजाक उड़ाया जा रहा हो, अजान का मजाक उड़ा, तालीम मजाक उड़ा जा रहा, अल्लाह रब्बुल इज्जत फरमा रहे हैं लोगों के दरमियान बैठो जिस तरह की बातें कर रहे हो तो उनके साथ तुम ना बैठो, हत्ता यखुदू फी हदीथिन गैरिह, यहाँ तक कि वो मशगूल हो जाए किसी दूसरी बात में, इन्नकुम इज़ा मिस्लुहुम, अगर तुम इनके साथ बैठोगे तो उन जैसे हो जाओगे। तो ऐसे लोगों की गैदरिंग से बचना चाहिए, लेकिन अल्लाह ने ये नहीं कहा कि उठकर चले जाओ, कहा गया हत्ता यखुदू, मतलब टेम्परेरी उनसे दूर हो जाओ,
हत्ता यहूदू जब इल्ला ये कि वो दूसरी बात में मशगूल हो जाए, जब वो कुछ और करने लगे तो वापस इनके पास आ जाओ। ऐसा क्यों? ऐसे लोगों के साथ तो बिल्कुल सॉफी से थोड़ी जाना चाहिए, वापस कभी पलट के ना आए, इसलिए कि उनकी फिर इसलाह कौन करेगा। मस्जिद में जाके दर्स देना, ऐसी खवातीन को पढ़ाना जो पहले ही कुरान से जुड़ी हुई हो, इसमें थोड़ा कमाल कम है ना? किसी ऐसे को पढ़ाना जो कुरान से भागता हो, किसी ऐसी जगह जाके दर्स देना जहाँ मस्जिद में जाने वाले लोग ही ना हो, सारी गैदरिंग tafri.com हो, तो फिर वहां पे बात बनेगी। और अगर ऐसे लोग इन जगहों पे नहीं जाएंगे, इन लोगों के पास नहीं बैठेंगे ईमान वाले, तो उनकी इसलाह कौन करेगा? लेकिन उस वक्त नहीं बैठना, इन्नकुम इदम मिसलुहुम, तुम उनके जैसे हो जाओगे अगर तुम हमेशा इन्हीं गैदरिंग में उस वक्त मौजूद रहोगे। फिर एक कभी सुनोगे दिल की कराहियत के साथ सुनोगे, अगली दफा तुम्हारे कान आदी हो जाएंगे, हो सकता है फिर तुम भी उनके साथ बातें करने लगो। इसमें ये सब भी शामिल है जो अभी लतीफे चलेंगे, रमजान के ऊपर, सहरी के ऊपर, अफ्तार के ऊपर। रमजान भी शायर अल्लाह है, अल्लाह की निशानियों में से है। क्या हमें लतीफे बनाने के लिए रमजान ही मिले? तो आप देखें कि रमजान पे, नमाज पे, मौलवी साहब पे कितने लतीफे, क्या मजाक बनाया हुआ है। आप बहुत पूरी दुनिया पढ़िए लतीफे बनाने के लिए, आपने इन्हीं चीजों पर लतीफे बनाने। और मिसलुम में एक बात और भी आती है कि अगर इस हालत में उन पर अजाब आ गया ना, जब वो अल्लाह की आयात का मजाक उड़ा रहे हैं, तो जो बंदा उनके पास बैठा होगा, चाहे वो कोई मुसलमान है मोमिन है, उसके ऊपर भी अजाब आ जाएगा। मोमिन तो होगा ही नहीं, वो जो भी तो बैठा है, लेकिन अगर वो बैठा भी है, मोमिन भी है, तब भी वो अजाब, दुनिया का अजाब तो उसके ऊपर भी आएगा। इन अल्लाह जामी, बेशक अल्लाह ताला जमा करने वाले मुनाफिकों को और काफिरीन को जहन्नुम में, सब के सबको। अल्लदीन ये तरबसून बिकुम, वो लोग कौन है ये मुनाफिकीन? मुनाफिकीन जो इंतजार कर रहे हैं तुम्हारा, फिर अगर हो तुम्हारे लिए कोई फतह अल्लाह की तरफ से, तो वो कहते हैं हम भी तो तुम्हारे साथ थे, यानी हमें माले गनीमत दो। वह इन काना लिल काफरीन नसीब, और अगर काफिरों के लिए कोई हिस्सा हो, काफिर जीत जाते हैं जंग पालू, तो वो कहते हैं, किससे कहते हैं? काफिरों से कहते हैं, क्या नहीं हम गालिब आने वाले थे तुम पर, हमने बचा लिया तुमको मोमिनों से। यानी आप पैसे लेने वहां पहुंच गए। अगर काफिर जीत गए तो कहेंगे हमारी वजह से जीते हो, हमने उनके दिलों में ऐसी बात डाली थी, या हमने ऐसी पॉलिसी चली, या हम तुम्हारे साथ खुलकर नहीं लड़े। कुछ भी, माल का बंदा है, उसे माल चाहिए। फल्लाहु यहकुमु बैनकुम यौमल क़ियामा, बस अल्लाह ताला फैसला कर देगा तुम्हारे दरमियान क़यामत के दिन, और हरगिज़ नहीं बनाएगा अल्लाह काफिरों के लिए मोमिनों पर कोई रास्ता। क़यामत के दिन मोमिनों ने ही ऊपर आना है, मोमिनों के खिलाफ कोई नहीं खड़ा हो सकेगा। इन मुनाफिकीन युखादिऊन अल्लाह वहुवा खादिऊहुम, आयत 142। बेशक मुनाफिकीन धोखा दे रहे हैं अल्लाह को, वहुवा खादिऊहुम, और वो धोखा देने वाले हैं इनको, यानी मोहलत देकर अल्लाह रब्बुल इज्जत इन मुनाफिकीन को ढील दे देकर, असल में ये खुद इनको एक धोखे में मुब्तला हो गए। गलत काम करके बंदा ये सोचे कि मैं तो बहुत बिल्कुल टॉप पे जा रहा हूँ, सारी दुनिया कमा ली मैंने, असल में एक धोखे में मुब्तला है। दुनिया क्या है? दुनिया तो बहुत छोटी है, आखिरत बिगाड़ ली उसने। वेदा कौम इला, अब ये मुनाफिकीन की सिफात है, मोटी मोटी अहादीस में भी आई है, कुरान में भी आई। पहले क्या है, युखादिऊनल्लाह, अल्लाह को धोखा देते हैं लेकिन खुद धोखे में। दूसरी, वेदा कौम इला सलाती कौम कुसाला, और जब वो नमाज की तरफ आते हैं तो सुस्ती से आते हैं। सुस्ती क्या होती है? अच्छा अभी पढ़ती हूँ, अभी पढ़ लूंगी, बाद में पढ़ लूंगी, और ये वैसे जमाइयां नहीं आ रही थी नमाज में, आती ये बड़ी बड़ी जमाइयां आना शुरू हो गई, ढीली ढाली सी नमाज है, दिमाग कहीं और है, दिल और आ सुस्ती। युराउन अन्नास, तीसरी इनकी वो क्या है कि वो लोगों को रियाकारी के लिए, दिखाने के लिए नेक काम कर रहे हैं, खासकर नमाज की यहाँ बात हो रही है। वला यस्कुरून अल्लाह इल्ला कलीला, और नहीं वो याद करते अल्लाह को मगर बहुत थोड़ा। नमाज में खड़े हुए हैं, नमाज की मिसाल ही ले लें, सबसे छोटी किरत करनी है, सबसे छोटी तिलावत करनी है। देखिए कुछ तो होता है ना, कुरान में भी ये, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए भी ये कि सबहन तवीला, कि दिन के वक्त तुम बहुत मसरूफ होते हो तो रात को खड़े हो जाया करो, रात को कुरान पढ़ा करो। ये चीज भी अपनी जगह है, ईमान के तकाजे के ऊपर है, किसका ईमान कितना मजबूत है। फजर की नमाज मगर बहुत अच्छी होनी चाहिए, फजर की नमाज इसलिए अच्छी होनी चाहिए, आपको कोई टेंशन नहीं होती, आप थोड़ा सा पहले उठें, तसल्ली के साथ आराम से खड़ो के लंबी सी किरत करें, क्योंकि कुरान जो है फजर का वो मशहूदा है, गवाही देगा। आप कभी उजर कर सकते हैं कि जोहर में मेरे बच्चों के आने का वक्त होता है, या मैंने उनको पिक करने जाना होता है, या मेरी असर के वक्त कोई क्लास हो रही होती है, थोड़ी बहुत ऊपर नीचे चीजें हो जाती है मसरूफियत के वक्त, ये एक फैक्ट है, थोड़ी बहुत। लेकिन सारी ही नमाजें ऐसी हो तो कुछ नमाजें ऐसी जिसकी जिंदगी में जैसी रूटीन है उसकी, कि जब आप हो तो फिर आपको पता चले हमें नमाज पढ़नी। और आमतौर पर मोमिन की तो वो बात है जब वो अल्लाह अकबर कह के उसे तकबीर तहरीमा कहते ही ऐसे हैं कि दुनिया हराम हो गई है वापस, तो मोमिन की नमाज तो खैर सर पे तलवार भी लटकी हो तो उसकी तो नमाज नमाज ही होती है। मुज़ब्ज़बीन बैन ज़ालिक, पांचवी इनके सिफ़्त के वो तज़ब्ज़ुब में ही रहते हैं इसके दरमियान, ला इलाहा उलाई वला इलाहा उलाई, इसके दरमियान ना उस तरफ ना उन लोगों के दरमियान उस तरफ, मतलब डबल माइंड वाला होता है ना, दोनों मुराद है, एक तो डिसीजन नहीं ले पाते स्ट्रॉन्ग। असल तरीका यह होता है आप एक फैसला लें अच्छी तरह से सोच समझ के, उस पर जम जा तवक्कल अल्लाह, अल्लाह पर तवक्कल कर लें। अब इसको इससे कंफ्यूज नहीं कीजिएगा, कुछ लोग नेचर वाइज डबल माइंडेड होते हैं, तो आप सोचें हाँ मैं तो ऐसे ही सोचती हूँ हमेशा, ये एक बहुत कॉमन चीज है, मिजाज का पहलू भी है।
तो एक तो मायने ये हैं इसके कि क्योंकि खुद ईमान पे ही पक्के नहीं है तो ढीले ढाले होते हैं। दूसरी ये है कि इसके मुंह पे उसकी देखी, उसके मुंह पे उसकी देखी। दूसरे मायने ये भी है इसके, जिसके साथ बैठते हैं कहते हैं हम तो तुम्हारे दोस्त हैं, वो तो ऐसे ही शख्स, उसके पास गए तो कह रहे हम तो तुम्हारे साथ हैं, वो बंदा ठीक नहीं। मुंह देखी नहीं करनी चाहिए। पीछे क्या बात हुई थी, शुहदा अल नासे कोमु बिल किस्त, कि आप इन अदल पे कायम रहे, जम जाए। खड़ा होना क्या होता है, जम जाता है ना बंदा। वो मैं युद्ध लाऊ फलन तजिदा लहू, और जो कोई जिसको भटका दे अल्लाह रब्बुल इज्जत तो हरगिज नहीं पाओगे तुम उसके लिए कोई रास्ता। या ये लजीन आमनु ला तत्तखिजुल काफिरीन औलिया मिन दुनिल मोमिनीन, आयत नंबर 144 है। वो लोगों जो ईमान लाए ना, तुम बनाओ काफिरों को दोस्त मोमिनों के सिवा। क्या तुम चाहते हो कि तुम बनाओ अल्लाह के लिए अपने खिलाफ कोई दलील खुल्लम खुल्ला, यानी अगर कोई मुसलमानों को छोड़ के। वली असल में होता है हमराज, इतनी पक्की दोस्तियां करना उस माहौल में, खास करके ये बात थी और आजकल के दौर में भी हो सकती है अगर आपको कंपैरिजन हो रहा है, क्योंकि मिन दूनिल मोमिनीन आ रहा है, मोमिनीन के सिवा। तो कोई ऐसी कंडीशन है तो आप दोस्तियां तो बहरहाल कर सकते हैं, वही बात कि हम उनसे उनके साथ उठेंगे बैठेंगे नहीं तो उन्हें इस्लाम के बारे में कौन बताए। लेकिन राजदार मददगार उनको वली समझ लेना अपना, ये गलत तरीका है। इन मुनाफिकीन फिर दरकिल असफली मिन नार, बेशक मुनाफिकीन सबके सब निचले दर्जे में होंगे आग के। जहनुम का जो गड़ा है, जहनुम एक देग की तरह है, जहनुम ऊपर नहीं है, अंदर को धसी हुई है। ठीक है, जैसे डंजन्स कहते हैं, क्या कहते हैं, जैसे तहखाना होता है, जैसे इस तरह की चीज है कि ढक्कन खोल के अंदर ठूस के ढक्कन ऊपर से, जैसे प्रेशर कुकर होता है, लाइक दिस। अस्तग़फिरुल्लाह माज़ल्लाह। तो जो सबसे बॉटम होगा, जहां पे जहन्नुमियों का खून और पीप रिस रिस के जमा हो जाएगा, तो मुनाफिकीन वहां होंगे, इसलिए वहां होंगे। वैसे भी पतीली का सबसे नीचे वाला हिस्सा ज्यादा गर्म होता है, क्योंकि मुनाफिकीन एक बंदा सीने में तलवार मार रहा है ना, सीने में चाकू घोंप रहा है, वो तो काफिर हो गया। लेकिन जो पीठ में चाकू घोंपता है ना, वो मुनाफिक है ना, क्योंकि वो ला इलाहा इल्लल्लाह कह रहा है, आपको पता नहीं है कि वो अब वो तो आपके साथ है, वो आयन मौके पे आपको धोखा देगा, तो इसलिए उनकी इतनी सख्त सजा है। तो अहदीस में दुआएं आती हैं मुनाफिकत से बचने के लिए, वो जरूर पढ़ें। आज की अगर हम अमल वाली आयत देखें, बहुत सारी हैं, जिसको जो लगे तो हम दुआ का एहतमाम कर सकते हैं जरूर। वलन तजिद लहुम नसीरा, और नहीं तुम पाओगे इनके लिए हरगिज कोई मददगार। इल्ल लजीना ताबू, दोबारा नेमत आ गई तौबा, मगर वो लोग जिन्होंने तौबा की और इस्लाह कर ली। वअतसमू बिल्ला, और उन्होंने मजबूती से थाम लिया अल्लाह को। क्या थाम लिया, नहीं कुरान थाम लिया। वह अखलसु दीनहुम, और खालिस कर लिया अपना दीन। तो इय्याक नअबुदु वइय्याक नस्तईन पे आ गए, लिल्लाहि अल्लाह के लिए। फौलाइका मअल मोमिनीन, तो यही लोग मोमिनों के साथ होंगे। कुरान से जुड़ने के फायदे, वसौफ युति युतिल्लाहुल मोमिनीन अजर नजीमा, और अनकरीब अल्लाह रब्बुल इज्जत देगा मोमिनों को अजर बड़ा। गुनाह कितने भी हो जाए बंदे से, जब उसको घंटी बज जाए उसकी के बस मुझे दुरुस्त हो जाना चाहिए, तौबा नंबर दो, इस्लाह नंबर तीन, कुरान से मजबूत ताल्लुक, और नंबर चार, व अखलसु दीनहुम, जो करना है। इन्न सलाती व नुसुकी व महयाया व ममाती लिल्लाहि रब्बिल आलमीन, मेरा जीना मरना मेरी कुर्बानी खाना पीना सब कुछ अल्लाह के लिए। तो फौलाए का माल मोमिनीन, तो उनको शॉर्ट टाइम पे भी, वो जो सालों मेहनत की मोमिनीन ने और उसने तौबा करके 2 साल मेहनत की, माल मोमिनीन अल्लाह उन्हें मोमिनीन के साथ कर देगा। माँ यफा भी, बहुत प्यारी आयत है, आयत 147। अल्लाह रब्बुल इज्जत क्या करेगा तुम्हें अजाब देकर, इन शकर तुम वामन तुम, अगर तुम शुक्र अदा करो और ईमान लाओ। शुक्र अदा करना सिर्फ जबान से नहीं होता, जवारे से भी होता है। जवारे से क्या होता है, नेमत जो अल्लाह ने दी उसको उसी लिए इस्तेमाल करें, उसी की रजा के लिए इस्तेमाल करें जिसने नेमत दी है, दैट इज शुक्र बिल जवारे, जवारे हाथ पैर को कहते हैं। वह आमन तुम और ईमान ले आओ तुम, तो ये दो हैं चीजें, तो ये हो बंदे के पास तो वो अजाब से बच सकता है। पकान अल्लाह शाकिर और अलीमा, और अल्लाह रब्बुल इज्जत कदरदान है, इल्म वाला है। यानी थोड़े पे भी बहुत कुछ मिल जाएगा, अजर नजीमा भी मिल रहा है, तो कदरदान है, बख्शने वाला है। करना क्या है, शुक्र और ईमान, ईमान के साथ शुक्र। आयत नंबर 148, छठा पारा शुरू हो गया हमारा। ला युहिब्बुल्लाहुल जहरा बिस्सूई मिनल कौली इल्ला मन ज़ुलिम, नहीं पसंद फरमाता अल्लाह रब्बुल इज्जत जोर से कहना, खुल्लम खुल्ला कहना, बुलंद आवाज से कहना बुराई वाली बातों का, मगर जिस पर जुल्म किया गया हो। इन जो खराब बातें हैं, जो इनकी तशहीर नहीं करनी चाहिए, जैसे अब टॉक शोज में होता है, इतने खराब खराब पहलू हैं जिनको खुल्लम खुल्ला डिस्कस किया जा रहा होता है। कुछ हद तक तो जरूरत भी है, बुराई जितनी बढ़ गई है तो अवेयरनेस की रेफरेंस से एक मार्जिन खींचना कि हाँ ये अवेयरनेस है, और इसके बाद अब ये बधाई बेहयाई की बातें शुरू हो गई, तो इस तरह की चीजों से मना किया गया। इल्ला मन जुलिम, लेकिन जिस पर जुल्म किया गया, इसमें गीबत भी शामिल है। लेकिन जिस जो जैसे शौहर के साथ बीवी बहुत गलत कर रही है, अब शौहर ये सोचे नहीं मैं कहूंगा ये तो फिर इज्जत खराब हो जाएगी इसकी, अब उल्टा कर लें,
तो मन जुलिम, जिस पे जुल्म हो रहा है, फिर वो ये बातें एक या 10 लोगों से भी, कंसर्न लोगों से जो उस मसले को हल करेगी, कंसर्न लोगों से कर सकता है। वकान अल्लाह समीन अलीमा, और अल्लाह रब्बुल इज्जत सुनने वाला और जानने वाला है। इन तुब्दू खैरा, अगर तुम जाहिर करोगे नेकी को, या तुम छुपाएगे उसको, या तुम माफ कर दो बुराई से, तो बेशक अल्लाह ताला बख्शने वाला, माफ फरमाने वाला, कुदरत वाला है। यानी असल किसी की ज्यादती को बयान करना, इसमें बद्दुआ भी शामिल हो जाती है, तो अल्लाह को पसंद तो नहीं है, लेकिन मन जुलिम जिस पे जुल्म किया जा रहा है, बद्दुआ भी कर सकता है, ठीक है। लेकिन अगर तुम माफ कर दो ज्यादा बेहतर है। इन लदीन ये फरून बिल्लाही व रसूली, बेशक वो लोग जो कुफर करते हैं अल्लाह का और उसके रसूल का, और वो चाहते हैं कि फर्क कर दें अल्लाह के दरमियान और उसके रसूलों के दरमियान, और वो कहते हैं कि हम ईमान लाते हैं बास पर और हम ईमान लाते हैं, और हम कुफर करते हैं बास का, और वो चाहते हैं कि वो बना लें इनके दरमियान कोई रास्ता। तो ऐसे लोगों के लिए क्या है, यानी किताब का कुछ हिस्सा माना, कुछ ना माना, कुछ प्रॉफिट्स को माना, किसी प्रॉफिट का इनकार कर दिया। उलाए का हुमुल काफिरून हक्का, यही लोग हैं जो पक्के काफिर हैं। तो पक्के काफिर कौन है यहाँ पे, खास करके क्या मुराद है, यहूदो नसारा मुराद, यहूदो नसारा में से वो लोग। क्यों क्यों, देखिए एक जिसको कुछ पता नहीं है ना, वो इनकार करे कि हाँ भाई ये तो रसूल नहीं हो सकते, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की निशानियां मौजूद है, आप इनकार कर रहे हैं, तो फिर आप पक्के काफिर ही होंगे ना। और आपको पता है कि ये सिलसिला चलता है, ये हकीकत है, प्रॉफिट्स आते हैं। एक एथियस्ट है जो कहता है नहीं, बंदर से इंसान बन गया, फेवरेबल कंडीशन हुए, पानी आया, जिंदगी पैदा हो गई, दुनिया चल रही है, उसको आप काफिर उन्हें हक्का कैसे कह सकते हैं। उसको तो उसको उसने एक निशानी को रिजेक्ट किया है ना, लेकिन ये निशानियां पीछे देख रहे हैं, प्रॉफिट्स देख रहे हैं, इनको पता है रसूल आता है, रसूल से मुराद जो पैगाम लेकर फरिश्ता आ रहा है, उसे भी रसूल कहते हैं, फरिश्ता आता है, वही लेकर आता है, इनको पूरा प्रोसीजर पता है, फिर भी कहते हैं किसका इनकार करेंगे, किसी का मान लेंगे। तो उलाइका हुमुल काफिरून हक्का, वअतदना लिल काफिरीन अज़ाबन मुहीना, और तैयार किया हमने काफिरों के लिए अज़ाब रुसवा करने वाला। आयत नंबर 152, वल्लज़ीना आमनू बिल्लाहि व रसूलिही व लम युफर्रिकू बैना अहदिम मिनहुम उलाइका सौफ युतीहिम उजूरहुम, और वो लोग जो ईमान लाए अल्लाह पर, उसके रसूल पर, उन्होंने फर्क नहीं किया किसी एक के दरमियान भी इनमें से, यही लोग हैं, देगा अल्लाह रब्बुल इज्जत उनको इनका अजर, व कान अल्लाह गफूर रहीम, और अल्लाह रब्बुल इज्जत बख्शने वाला और रहम फरमाने वाला है। आयत नंबर 53, ये सलूक अहले किताबे, सवाल करते हैं आपसे अहले किताब, खास करके कौन से थे, यहूद मदीना की बात हो रही है ये, कि तू उतार ला इन पर कोई किताब आसमान से दे, यानी वो कह रहे हैं कि कुछ कुछ करके दिखाओ, कोई किताब लेकर आओ। असल में यहूद मदीना जो थे, उन्होंने मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुतालबा किया था कि हमारे किसी बंदे पर एक किताब आसमान से नाजिल करवाओ, जिसमें ये लिखा हुआ हो कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के नबी हैं, तो हम आप पर ईमान ले आएंगे। यानी उनकी डिमांड ये थी कि हमारे लोगों में से किसी एक पर, ये इनका तरीका था ना। देखिए वहां पे हजरत मूसा अल्लाह के साथ कलाम करते थे, तो इन ये खुद गए थे ना जुड़ के 70, कलाम से भी ऊपर की बात कि हमने देखना है, हमें दिखाओ अल्लाह को, तो ये है ही ऐसे। तो अल्लाह रब्बुल इज्जत फरमाए, फकत सालू मूसा अकबर मिन दालिक, तहकीक असल हकीकत तो ये है मोहम्मद के मूसा से तो इससे ज्यादा ज्यादा इन्होंने डिमांड्स की हैं। फकालू अरिना अल्लाह जहरा, इन्होंने तो मूसा से कहा कि हमको अल्लाह सामने दिखाओ, जहरा वाज़े सामने नजर आए हमें। फकतुमसाइकुम, तो पकड़ लिया इनको इनके जुल्म की वजह से, एक बिजली की कड़क नहीं, क्या हुआ था, बिजली कड़की थी और ये सारे के सारे मर गए थे, जो 70 सरदार या बड़े बड़े लोग गए थे। सुम्मत तखज़ुल मिन बादी, फिर उन्होंने बना लिया बछड़े को इसके बाद अपना माबूद, जो जबकि इनके पास रोशन निशानियां आ चुकी थी, तो हमने इनको माफ कर दिया इससे, और दी हमने मूसा को दलील और हुज्जत, यानी बनी इसराइल की सरकशी के मुकाबले में अल्लाह क्या फरमा रहे हैं, हजरत मूसा को कुव्वत दी, दलाइल दी। वरफ़अना फ़ौकहुम तूर, और हमने उठाया इनके सरों पर कोहे तूर को इनके मीसाक लेने की वजह से, और हमने कहा इनको दाखिल हो जाओ बस्ती में सजदा करते हुए। क्या क्या बोला था, कोहे तूर को उठाकर इनके ऊपर मुअल्लक किया था अल्लाह ने कि ये किताब पर अमल करो, ठीक है। फिर बाद में, फिर तब भी ये फिर गए थे, तो उसकी बात हो रही है। और उदखुलुल बाबा सुज्जदा, ये बैतुल मकदस का जो दरवाजा है, उस दरवाजे की बात है, वहां पे अमालका कौम रहती थी, जो कि काफी जंगजू कौम थी, लेकिन ये लाखों की तादाद में थे। तो जब ये वादिय ती में आए हैं, तो अल्लाह ताला ने हजरत मूसा के जरिए इनको पैगाम पहुंचवाया कि तुम जाओ दाखिल हो, फलस्तीन फतह करो, बैतुल मकदस आबाद करो जाके, तो उन्होंने मना कर दिया था, तो उसकी बात हो रही है। वकुल्ला लहुम ला तअदू फिस सब्त, और हमने इनसे कहा था कि तुम सब्त के बारे में, हफ्ते के बारे में, सैटरडे जो होता है, इसके दिन के बारे में ज्यादती ना करो। ज्यादती क्या थी, इनका जो इबादत का दिन कह रहे हैं वो कौन सा था, वो था हफ्ते का दिन यहूदियों का, ठीक है। संडे क्रिश्चियंस ने बनाया, उसकी भी पीछे एक हिस्ट्री का भी मौका लगा तो बताऊंगी, बड़ी इंटरेस्टिंग हिस्ट्री है। हमारा जुमे का है, अल्लाह रब्बुल इज्जत ने सिलेक्ट किया, तो इनका ये था कि पूरे दिन कोई बिजनेस नहीं करेंगे, तो इनको मना किया गया था। तो ये एक बस्ती थी हजरत सुलेमान के दौर में, एक ग्रोह था जो समंदर के किनारे पर रहता था, तो उन्होंने क्या किया कि जुमे वाले दिन जाल लगा दिया करते थे, या गढ़े बना दिया करते थे, कि जब हफ्ते को मछली आएंगी जाल में फंस जाएंगी, गढ़ों में फंस जाएंगी, अल्लाह के साथ चालबाजी कर रहे हैं। अल्लाह की मुराद इस बात से क्या मुराद है कि हफ्ते वाले दिन आपने फायदा नहीं उठाना अपने बिजनेस से,
वो अल्लाह के साथ चालबाजी कर रहे हैं। वाखजना मिनहुम मीथाकन गलीजा, और हमने लिया इनसे पुख्ता अहद। फमीमा नकदीहिम मीथाकहुम, बवजह इनके अपने अहद को तोड़ने के नंबर एक, और अल्लाह की आयात के साथ कुफर करने के नंबर दो। वकतलिहुमुल अंबिया बिगैरी हक, और प्रॉफिट्स का नबियों का बगैर हक के कत्ल करने के। वकौलिहिम कुलूबुना गुल्फ, और बवजह ये कहने के कि हमारे दिल गिलाफों में है। ये चार इनके गुना बताए जा रहे हैं। बल तब अल्लाह अलैहा बिकुफरिहिम, बल्कि मोहर लगा दी अल्लाह ने इनके दिलों पर बवजह इनके कुफर के, तो नहीं वो ईमान लाएंगे मगर थोड़े से। पांचवी चीज, वह भी कुफरिहिम व कौलिहिम अला मरियमा बोताना नदीमा, और इनके कुफर की वजह से, यानी हजरत ईसा का जो इन्होंने इनकार किया, और इन उनका कौल के इन्होंने बीवी मरियम पर बोहतान लगाया बहुत बड़ा, कहते थे हजरत ईसा को वलदुस जना है। नंबर 6, व कौलिहिम इन्ना कतलना कतल नल मसीहा ईसा इब्न मरियम, और इनका ये कहना कि हमने ईसा इब्न मरियम को कत्ल किया है जो अल्लाह के रसूल है। तो ये इनके गुनाहों को एकदम समराइज किया जा रहा है दोबारा से। वमा कतलूहू वमा सलबूहू, और हालांकि उन्होंने ना ही उसे कत्ल किया और ना ही उसे सूली पे चढ़ाया, लेकिन शुबा डाल दिया गया इनके दिलों में। शुबा कैसे? इनकी अपनी किताब में रिवायात में मिलता है कि एक हवारी था जिसकी शक्ल हजरत ईसा जैसी हो गई थी, और वो चीखता भी रहा कि मैं ईसा नहीं हूँ। जब कोई चीखेगा तो शुबा तो आएगा ना आपको। और वैसे भी इनमें एक ग्रोह ऐसा भी मौजूद है जो ये मानता है कि नहीं, हजरत ईसा जो थे उनको स्लेव नहीं दी गई, तो इनमें शुबा अभी भी मौजूद है, उसी की बात हो रही है। वरना लजीना अख्तलफू, बेशक वो लोग जिन्होंने इख्तलाफ किया इसमें, लफी शक के मिन हूँ, अलबत्ता इसी में शक में है। ठीक है, तो क्रिश्चियनिटी में शक है, इस्लाम में शक नहीं है। मालूम भी मिन इल्म, नहीं है इनके लिए इसमें कोई इल्म, नहीं ईसा के साथ क्या हुआ इसका इन्हें कोई इल्म मौजूद नहीं है क्रिश्चियंस को। इल्ला तिबाजन, मगर वो पैरवी करते हैं अपने गुमान की, और हकीकतन यकीनी तौर पे उन्होंने हजरत ईसा को कत्ल नहीं किया। बर रफा, बल्कि अल्लाह रब्बुल इज्जत ने उनको उठा लिया अपनी तरफ। वकान अल्लाह अजीजन हकीमा, बेशक अल्लाह ताला जबरदस्त हिकमत वाला है। आयत नंबर 159, व इन मिन अहलिल किताबी ला यूमिनन नबी कबला मौसी, और अहले किताब में से अलबत्ता जरूर ईमान लाएंगे सब हजरत ईसा पर इसकी मौत से पहले, यानी जब हजरत ईसा की सेकंड कमिंग होगी, जिसको वो मानते हैं क्रिश्चियंस भी, तो फिर उसके बाद हजरत ईसा को देख के सब ईमान ले आएंगे। ठीक है, वह यौमल कियामती, और अहले किताब खास करके कौन मुराद है? यहूद। यहूद क्रिश्चियंस हजरत ईसा पे ईमान नहीं लाए ना, तो जब हजरत ईसा की सेकंड कमिंग होगी तो फिर जो यहूद ईमान ला सकेंगे वो ले आएंगे ईमान। व यौमुल कयामत, और कयामत के दिन वो होगा इन पर गवाह, यानी अपनी उम्मत के खिलाफ हजरत ईसा गवाही देंगे। फबिज़ुल्मिन मिनल्लज़ीन हादू, पस बवजह जुल्म के लोगों की तरफ से जो यहूदी हो गए, जो पीछे लिस्ट हमने पढ़ी थी ना वो सारी, अब उसकी सजा बताई जा रही है। हर्रमना अलैहिम तय्यिबात, हराम कर दी हमने इन पर पाकीजा चीजें जो हलाल कर दी गई थी इनके लिए, और बवजह इनके रोकने से अल्लाह के रास्ते से बहुत ज्यादा, और बवजह इनके सूद लेने से, अलबत्ता तहकीक वो रोके गए थे, यानी तौरात में मना था सूद खाना, इसके बावजूद वो सूद खाते थे। व अकलिहुम अमवालन नास बिलबातिल, और बवजह इनके जो लोगों का माल बातिल तरीके से खाते थे। व आतदना लिल काफिरीन मिनहुम अज़ाबन अलीमा, और तैयार कर रखा है काफिरों के लिए अजाब दर्दनाक। तो ये सारी वो थी गुनाह, गुनाहों को आपने देखा तोड़ के बताया, पर आधे पहले बताया, बीच में फिर अल्लाह रब्बुल इज्जत का थोड़ा सा खुतबा आया, और फिर आखिर में कुछ गुनाह बनाए गए। इस चीज में, हर एक चीज में मसले तो थी, मुझे जो नजर आई अभी तो मुझे ये महसूस होता है कि ये वाले जो बाद में बताए गए ना, ये हम में है बहुत मौजूद, उम्मत मोहम्मदी में शिद्दत से, पीछे वाले भी हैं लेकिन कम है। जैसे वबिसद्दिहिम अन सबीलिल्लाहि कसीरा, अल्लाह के रास्ते से रोकना बहुत ज्यादा। अब आप देखिए ना, कोई कहता मुसलमान है, अच्छा खबरदार हो जाओ इसके साथ बिजनेस करते हुए। मतलब कुछ कौमें ऐसी हैं, जब पाकिस्तानी कौम कहते हैं ना, पाकिस्तानी अच्छा है, पाकिस्तानी है जब ये काम किया है, ये होता है ना। तो हमारी एक पहचान मुसलमानों की क्या है, बहुत अच्छी नहीं है। 9/11 के बाद बहुत खराब करने की कोशिश की गई तो अल्लाह ने बेहतर कर दी है, और अब फलस्तीन वाली बात थोड़ी और बेहतर हो गई, लेकिन वो भी मुसलमानों की पहचान बेहतर नहीं हुई, इस्लाम की पहचान बेहतर। और दूसरा, अक्लिहिम रिबा, सूद लेना, ये भी हमें मौजूद है। व अक्लिहिम अमवाल नासी बिल बातिल, ये भी मुसलमान उम्मत मुस्लिमा बहुत तबीयत से मौजूद है। रिश्वत, चोरी और डकैतियां, जैसे सड़कों पर मोबाइल छीन रहे हैं, क्या कुछ नहीं है। तो ये अलग से तोड़ के कुछ बयान की गई है। लाकिन राशि, लाकिन राशि पूना फिल इल्मी मिनहुम वल मुमिनून यूमिनून बिमा अंजिला इलैक, लेकिन जो पुख्ता है इल्म में, इनमें से किन में से? अहले किताब में से, यहूदियों में से, और जो ईमान लाने वाले हैं वो ईमान लाते हैं इस पर भी जो हमने नाजिल किया आपकी तरफ, और उस पर भी जो आपसे पहले नाजिल किया। और वो क्या करते हैं? वल मुकीमीन सला, और वो नमाज कायम करते हैं, और जकात देते हैं, और वो मुतून, और देते हैं जकात, और वो ईमान लाते हैं अल्लाह पर और यौम आखरत पर। उलाय का सनु थी ही अजर नजीमा, बेशक यही लोग हैं, करीब हम देंगे इन्हें बड़ा अजर। आयत नंबर 16।
3 इन्ना ओहैना इलैका कमा ओहैना इला नूह व नबियीन मिन बादी, बेशक हमने वही किया आपकी तरफ जैसा कि हमने वही की नूह अलैहि सलाम की तरफ और इन नबियों की तरफ जिसके बाद थे। हजरत नूह के बाद कौन थे? हजरत हूद, हजरत सालेह, हजरत शुएब वगैरह। ओहैना इला इब्राहिम व इस्माईल व इसहाक व याकूब व अलअस्बाति व ईसा व अय्यूब व यूनुस व हारून, और वही की हमने इब्राहिम, इस्माईल, इसहाक, याकूब, असबात, ईसा, अय्यूब, यूनुस, हारून और सुलेमान इन अलैहिस्सलाम इन सब की तरफ। वातैना दाऊद जबूरा, और हमने दी दाऊद को जबूर। तो दाऊद भी बनी इसराइल के नबी थे। व रसूलन कद कससनाहुम अलैका मिन कबल, और कई रसूल हैं कि हमने इनका जिक्र आपसे कर दिया है, और कई रसूल ऐसे हैं जिनका हमने आपसे जिक्र नहीं किया। व कल्लम अल्लाह मूसा तकलीमा, और कलाम किया अल्लाह ने मूसा अलैहिस्सलाम से कलाम करना। ये फजीलतें थी। हजरत इब्राहिम के पीछे फजीलत गुजरी खलीला, अल्लाह ने इब्राहिम को खलील बना लिया। खलील कहते हैं पक्के दोस्त को, गहरे दोस्त को। खलील ऐसा दोस्त होता है जिसकी मोहब्बत दिल में उतर जाए। वहां हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की ताजीम आई थी या फजीलत आई थी, यहाँ हजरत ईसा की आ रही है, हजरत मूसा की। तकलीमा, जैसे बात किया जाता है। कल्लमा का लफ्ज आ गया लेकिन तकलीमा भी आ रहा है। कल्लमा का मतलब होता है डे टू डे टॉक करना, है ना, बात करना। लेकिन कल्लमा में ये भी हो सकता है कि आपने इशारों में बात कह दी या वैसे ही दे दिया, तो अल्लाह ने यहाँ तकलीमा भी लगाया, नहीं जैसे जबान से बोल के बात की जाती है, मैंने ऐसे बात की है मूसा से। ये फजीलत है। रुसुलन मुबशरीन व मुनजरीन, ये रसूल थे खुशखबरी देने वाले, डराने वाले, ताकि ना हो लोगों के लिए अल्लाह के खिलाफ कोई हुज्जत रसूलों के बाद। यानी इतने सारे रसूल भेजे, बहुत सौ का तस्करा भी नहीं किया, इसलिए कि कोई अल्लाह के पास जाके ये ना कहे ये अल्लाह ताला मैं कैसे अमल करता है, ये तो बहुत मुश्किल थे, इंसान कैसे इस पे अमल कर सकता है। तो अल्लाह ने नमूने भेजे दुनिया में और ट्रेनर भेजे जिन्होंने ट्रेनिंग दी। वकान अल्लाह अजीजन हकीम, और अल्लाह रब्बुल इज्जत जबरदस्त है और हिकमत वाला है। लेकिन अल्लाह यशहदु बिमा अनज़ला इलैका अनज़लहु बिइल्मी, आयत 166। लेकिन अल्लाह ताला गवाही देता है इसके साथ जिसने नाजिल किया आपकी तरफ, इसने नाजिल किया इसको अपने इल्म के साथ। वल मलाइकातु यशहदून, और फरिश्ते भी गवाही देते हैं। यानी अल्लाह ही काफी है कि वो वही भेजता है आप पर, कोई यकीन करे ना करे। पीछे इतने प्रॉफिट्स हैं, ये अहले किताब जानते हैं, ये तरीका चला आ रहा है, फिर भी नहीं मानते तो कोई बात नहीं। फरिश्ते और अल्लाह रब्बुल इज्जत खुद, वकफा बिल्लाही शहीदा, काफी अल्लाह गवाह। यानी अल्लाह की गवाही ही काफी है कि आप ट्रू प्रॉफिट हैं, कुरान सच्ची किताब है। इन लदीन कफरू वसद्दू अन सबीलिल्लाह, बेशक वो लोग जिन्होंने कुफर किया और उन्होंने रोका अल्लाह के रास्ते से, ये कौन है? यहूदुल्मा, खुद भी नहीं चल रहे, दूसरों को भी नहीं चल रहे दे रहे ना। कदलु तो आलम बाईदा, तहकीक वो गुमराह हो गए, गुमराह होना दूर का। 168 इन लदीन कफरू व गलमु लम यकुन अल्लाहु लियगफिर लहुम वला लियहदीहुम तरीका, बेशक वो लोग जिन्होंने कुफर किया और उन्होंने जुल्म किया। जुल्म किया था या मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबूवत का इंकार, नहीं है अल्लाह के बख्श दे इनको और ना ही हिदायत देगा इनको सीधे रास्ते की तरफ। इल्ला तरीका जहन्नम, मगर रास्ता जो दिखाएगा वो होगा जहन्नुम का। खालिदीन फीहा अबदा, हमेशा रहने वाले इसमें, हमेशा हमेशा। तो जिन रास्तों पर जन्नत का रास्ता, अगर मैं आप जन्नत का रास्ता पकड़ते ही नहीं है तो फिर हमें जन्नत का रास्ता मिलेगा कैसे, है ना? आप ट्रैवल कर रहे हैं, आप मैप्स खोलते हैं, मैप्स आपको पता होता है कि ये वाली लेन हमने पकड़नी है, ये वाला हाईवे है, ये फला हाईवे, हाईवे के नाम होते हैं, इस हाईवे पे हमने गाड़ी चढ़ा देनी। तो आप जब उस रास्ते को पकड़ेंगे नहीं तो उस शहर तक या उस डेस्टिनी तक कैसे जाएंगे आप? तो इल्ला तरीका जहन्नम, उन्होंने जन्नत का रास्ता पकड़ा नहीं, तो अल्लाह ने कहा चलिए लो जहन्नम के रास्ते की तरफ चाहते हो तो वही मैं तुम्हें उसी की हिदायत दे देता हूँ। वकान दालिका वल्लाह यसीरा, और ये बात है अल्लाह पर बहुत आसान। जहन्नम का भड़काना अल्लाह के लिए मुश्किल नहीं। दुनिया में आप एक भड़काते हैं आग और वो किसी एक सर्टेन पॉइंट पे जाके बुझ जाएगी, उसको कायम रखने के लिए आपको कितने ही पापड़ बेलने पड़ेंगे। और जहन्नुम की आग दुनिया के मुकाबले में कितने ही दर्जे, 69 दर्जे आता है, सख्त है। इतनी बड़ी आग को हमेशा भड़काए रखना, करोड़ों अरबों खरबों सालों से शायद जल रही है जन्नत जहन्नुम, और न जाने कब तक जलना है उसका। तो उसका फ्यूल, उसकी मैनेजमेंट, वकाना दालिका वल्लाह यसीरा, अल्लाह रब्बुल इज्जत ने आग से बचाए। या यूं नासु कद जाअकुम रसूल, ए लोगो तहकीक आ गए तुम्हारे पास रसूल हक के साथ तुम्हारे रब की तरफ से, पस ईमान लाओ बेहतर है तुम्हारे लिए। और अगर तुम कुफर करोगे, यानी किसका, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात नहीं मानोगे, फायदा नहीं उठाओगे कुरान से, फायदा नहीं उठाओगे, फाइनलिल्लाहि मा फिस समावाति मा फिल अर्द, तो अल्लाह ही के लिए जो कुछ आसमानों में और जमीनों पर, और अल्लाह ताला इल्म वाला और हिकमत वाला है। आयत 171। या अहले किताब ला तगलू फी दीनिकुम, ए अहले किताब, यहूद और नसारा दोनों मुखातिब हैं, ना तुम गुलू करो अपने दीन में, और ना तुम कहो अल्लाह इलल हक, और ना तुम कहो अल्लाह पर मगर वो जो हक है। अब यहाँ पे खास करके नसारा, इन्नमल मसीहु ईसा बिन मरियम रसूलिल्लाह, बेशक हजरत ईसा अलैहि सलाम मरियम के बेटे हैं जो अल्लाह के रसूल हैं। व कलिमतु, और इसका कलिमा है, कलिमतु यानी अल्लाह के कलमा कुन से पैदा हुए हैं। तो हजरत ईसा खुदा नहीं है, अल्लाह के बंदे हैं और अल्लाह का कलमा है और हजरत ईसा के बेटे हैं। अल्काहा इला मरियम व रूहुम मिन, जो अल्लाह ने डाला मरियम की तरफ
और रूह इसकी तरफ से, अल्लाह का कलमा है, अल्लाह की रूह है। अब आप कहेंगे रूह में अल्लाह की रूह है तो हमारे लिए भी आता है कि आदम के, हजरत आदम के हवाले से भी आता है ना कि अपनी रूह में से फूका, ये ताजीम के लिए कहा जाता है। ठीक है, आमिनु बिल्लाहि व रसूली, तो ईमान ले अल्लाह पर उसके रसूल पर, वला तकुलू सला था। और देखो तुम ये ना कहो कि तीन है, ये तीन का मतलब तीन खुदा है। ट्रिनिटी का जो अकीदा है, बाइबल की जो ऑथेंटिक बुक है जिसको माना जाता है, वो है किंग जेम्स वर्जन है शायद, बहुत सारी बाइबल्स हैं, तो उस किसी मौके पे किसी एक बाइबल में शामिल कर दिया गया था ये अकीदा, तो बाइबल में कहीं भी नहीं है, ये निकाल के फेंक दिया उन्होंने कि ये तीन खुदा है, लेकिन वो ढके छुपे लफ्जों में से कहीं से निकाल लेते हैं कि देखें यहाँ ये चीज छुपी हुई है, इसका मतलब है कि तीन खुदा है, तो इस तरह से निकालते हैं। वाजे उनकी किताब में भी कोई आयत नहीं है। ये असल में हुआ ये था कि जिस तरह मुसलमान है ना किसी न किसी दौर में परसिक्यूशन का शिकार है, जैसे भी बर्मा में थी हालत थी कि जला दिया पकड़ के मुसलमानों को, तो जब ये रोमन्स आए थे ना तो इन्होंने क्रिश्चियंस के साथ यही किया था, इतने जुल्म किए थे इन पे। लेकिन एक रोमी बादशाह था जो क्रिश्चियन हो गया समहाउ, अब उसने अपनी पब्लिक को भी सेटिस्फाई करना था, तो उसने, और फिर साथ साथ जो उस वक्त तबलीग का काम कर रहे थे, तो जो ताकतवर कौमें होती हैं आप उनसे मुतासर होते हैं ना, आज की जो ताकतवर कौमें हैं हम उन्हीं की तरह कपड़े पहनते हैं, उन्हीं की लिबास, उन्हीं की तरह खाने पकने लगे हैं हर घर में, हम उन्हीं की जबान सीखते हैं, अपने बच्चों को सिखाते हैं, ताकतवर कौमों का गलबा होता है, अकीदे भी असर डालते हैं। फिर अब क्रिसमस कितनी मनाई जाती है, मुसलमान मुल्कों में भी मना रहे होते हैं, तो वो उस वक्त की ताकतवर कौम थी, उनमें ये था कि सूरज भी खुदा है, चांद भी खुदा है, फला ये इसकी देवी है, फला उसकी देवी है, एक से ज्यादा मल्टीपल गॉड थे, तो जो प्रीच कर रहे थे उनमें से भी फिर ऐसा हुआ, उन्होंने एक ऐसा कॉन्सेप्ट क्रिस्टियनिटी का बनाया कि उसको मेजोरिटी तस्लीम कर ले, असर आ गया उस पर। इसीलिए कुरान की हिफाजत का जिम्मा अल्लाह ने उठाया है, कुरान को इसलिए हम अरबी में हमारे लिए पढ़ना लाजिम है, हम इसीलिए उसको हिफ्ज अरबी में करते हैं, हम तर्जुमा नहीं, कोई कहता है मैं सिर्फ तर्जुमा पढ़ लूं मैंने कुरान समझ लिया, आपको तिलावत करनी पड़ेगी कुरान की, उसको कायम रखने का जिंदा रखने का अल्लाह ने जिम्मा लिया रखा है, हमने उसमें अपने हिस्से डालने, जो हाफिज उसमें अपना हिस्सा डाल रहा है, उसमें सीना दर सीना कुरान आ रहा है, तो वो ट्रिनिटी का एक अकीदा आ गया। इंतहो खैर अल्लाह को मिल्ला रबुल इज्जत, हमारे बाज आ जाओ तुम्हारे लिए बेहतर है, इन्नमल्लाहु इलाहु वाहिद, बेशक अल्लाह रबुल इज्जत एक इलाह है, सुबहाना वो पाक है, यकून लहू वलद, वो इस चीज से पाक है कि उसके लिए कोई लड़का हो कोई बेटा हो। देखिए इब्न भी बेटे को कहते हैं, इब्न का लफ्ज नहीं आता है, जहां जहां भी अल्लाह ताला मना फरमाते हैं अपने लिए, और जगह भी आएगा सूरह मरियम में भी आएगा, वलद आता है सूरह काफ में भी आता है, इत्तखज़ अल्लाहु वलदा, वलद का मतलब होता है तौलीद के बाद पैदा होना, मतलब वो जो मियाँ बीवी के दरमियान एक प्रोसेस होता है उसके बाद जो चीज पैदा होती है उस बेटे को फिर वलद कहते हैं, वरना हम किसी को चलते फिरते कह देते हैं ना बेटा, उर्दू में तो दोनों को ही बेटा कहते हैं, बेटा इधर आओ मेरी बात सुनो, उससे मुराद वो थोड़ी होता है अपना बेटा, तो वो जो अपना हकीकी बेटा होता है, तो वलद का लफ्ज आता है। लहू माफी समावात माफी, अल्लाह ही के लिए जो कुछ आसमानों में जो कुछ जमीन में, वकफ बिल्लाही वकीला, और काफी अल्लाह कारसाज। ये बात क्यों आ रही है, क्योंकि औलाद कमजोरी होती है, औलाद आप इसलिए पैदा करते हैं बुढ़ापे का सहारा बनेगी, तो जब सब कुछ ही अल्लाह का, अल्लाह के लिए आसमानों में जमीन में, फिर अल्लाह को बेटे की क्या जरूरत है। लयस्तनकीफ अलमसीह अन यकून अब्दल्लिल्लाह, और हजरत ईसा तो आर नहीं समझते कि वो अल्लाह के बंदे ही हैं, इन चीज को बना रहे हैं अल्लाह का बेटा, वो तो कभी यार नहीं समझते इस बात में कि मैं अल्लाह का बंदा हूँ, और ना ही जो फरिश्ते हैं और जो मुकर्रब है, यानी फरिश्ते भी अल्लाह की मखलूक बनने में, जबकि वो मुकर्रब है, अल्लाह के सबसे पास वही है ना, मुकर्रबीन वो फरिश्ते हैं जो अल्लाह रब्बुल इज्जत का अर्श उठाए हुए हैं, और आठ फरिश्ते हैं गालिबन ये, तो ये सबसे करीब अल्लाह के फरिश्ते हैं, अब आप देखिए क्या इनकी रुतबा है और किधर है ये, अल्लाह रब्बुल इज्जत अर्श पे इस्तवा है, तो वो इतने टॉप क्लास फरिश्ते हो गए, वो भी अपने आप को अल्लाह का गुलाम अल्लाह का बंदा ही समझते हैं, आप इंसान को उठा के अल्लाह के बराबर में बिठा रहे हैं, वो मैं ये तनकी फान इबादती, और जो कोई आर समझेगा बेजार होगा इसकी इबादत से और तकबुर करेगा, बस अनकरीब हम अपनी अनकरीब वो इकट्ठा करेगा इनको अपनी तरफ, सबके सबको, यानी अल्लाह की इबादत में, अल्लाह से दुआएं मांगने में तकबुर नहीं होना चाहिए, असल में हमारी जरूरियात पूरी हो रही होती है ना, तो हमारी दुआओं में दम नहीं होता, हम बोलते हैं मिल तो रहा है सर, ये भी एक तरह का तकब्बुर है, क्या बात हुई, शुक्रगुजारी के लिए दुआ करें आप, अल्हम्दुलिल्लाह कहें, आप आंसू इसलिए बहाएं, आप सलसल अपने पैर सुजा लिया करते थे, तो आयशा ने पूछा ना कि आप क्यों इतना वो करते हैं, मतलब सबसे बड़ी नेमत क्या होती है, इस्लाम सबसे बड़ा दर्जा उनको मिला हुआ था, खैरुल बशर थे वो, इतना कुछ तो दे दिया आपको, मतलब अब आप क्या रोते हैं क्या मांगते हैं, मुराद उनकी ये थी, इतनी तकलीफ देते हैं अपने आप को, तो उन्होंने कहा शुक्रगुजारी में करता हूँ मैं,
ये तकब्बुर होता है अल्लाह से दुआ न मांगना कि आप शुक्रगुजारी करें, आपको लगता है सब कुछ मिल गया, हाथ फैलाएं उसके आगे। फमल्लदीना आमनू वामिलु सालिहात, तो रहे वो लोग जो ईमान लाए उन्होंने अच्छे अमल किए, बस वो पूरा पूरा देगा उनको उनके अजर और ज्यादा देगा उनको अपने फजल से। फमल्लदीना इस्तनकफू, और जो रहे वो लोग जो आर समझते हैं और उन्होंने तकब्बुर किया, तो वो अजाब देगा इनको अजाब दर्दनाक, और नहीं वो पाएंगे अपने लिए अल्लाह के सिवा कोई दोस्त और ना ही कोई मददगार। यही उन्नासु कद जाअकुम बुरहान, आयत नंबर 174 है। वो लोगों जो ए लोगो तहकीक आ चुकी तुम्हारे पास बुरहान दलील हुज्जत, कुरान की बात है ये तुम्हारे रब की तरफ से। अनजला अलैकुम नूरम मुबीना, और उतारा हमने तुम्हारी तरफ नूर रोशन, ये कौन है? कुरान, ये भी मुराद है। फअमल्लज़ीना आमनू, तो रहे वो लोग जो ईमान लाए अल्लाह पर, उन्होंने मजबूती से पकड़ लिया इसको यानी कुरान को थाम लिया। फसा यू दुखिलुहुम फी रहमती, जो कुरान से जुड़ जाएगा उसके लिए क्या है, अल्लाह दाखिल करेगा इनको अपनी रहमत, दाखिल करेगा इनको अपनी तरफ से रहमत में और अपने फजल में से। रहमत क्या है? रहमत जन्नत, ठीक है, अल्लाह की सबसे बड़ी रहमत तो जन्नत है ना, और फिर रहमत से ज्यादा जो कुछ मिल जाए फजल है, अल्लाह अपना दीदार करवाएंगे जन्नत में, ये भी एक तरह का फजल होगा। वह यहदीहिम, और रहनुमाई करेगा इन्हें अपने अपनी तरफ सीधे रास्ते की तरफ, ठीक है। तो ये कुरान के साथ कुछ ना कुछ ताल्लुक जरूर बनाए, ये रमजान है ताल्लुक बनाए, इसको कायम रखें। जो किरत का ताल्लुक बनाते हैं बहुत अच्छी बात है, उसका भी बहुत असर होता है। कुछ सोच इसको समझने का सिलसिला जारी रखें। जिंदगी में कोई दिन हमारा ऐसा ना गुजरे जहां हमने कुरान के साथ वक्त ना गुजारा हो। अगर समझने का काम नहीं किया तो तिलावत का काम हो, कोई जिंदगी में दिन जाने ही ना दे। इस बात को अपनी घुट्टी में उतार लें, अपने दांतों से पकड़ लें, कोई जैसे तावीज पहनते हैं ना लोग, इस बात को तावीज की तरह अपने गले में लटका लें। या अल्लाह मेरी जिंदगी का एक दिन भी ना हो जिस दिन मैं कुरान से कोई ताल्लुक ना बनाऊं, चाहे तिलावा हो चाहे समझना हो। समझना हो तो बहुत ही अच्छी बात है, उसका रुतबा तो बहुत ही ऊंचा है। लय के तिलावा हो, हत्ता के एक अय्याम मखसूसा में जो है हिफ्ज हिस्सा है आपका, उसमें बहरहाल इख्तलाफ है। कुछ कहते कि नहीं पढ़ सकते, कुछ कहते पढ़ सकते हैं, खुद उस पर रिसर्च करें, जो आपको जिसका फतवा ठीक लगे अख्तियार करें। हिफ्ज हिस्सा ही पढ़ें, लाजिम पड़े अय्याम मखसूसा का, ये मतलब नहीं छुट्टी हो गई, अल्लाह कहीं और सातवें आसमान पे चले गए हमारे लिए और हम जो है जमीन की तहों में उतर गए, कोई ताल्लुक नहीं। हिफ्ज हिस्सा पढ़े, सूरह मुल्क हिफ्ज होती है लोगों को, फलक नास, कुछ ना कुछ, कुछ ना कुछ, कोई दिन ना गुजरे हमारा जो हम अल्लाह की किताब से ताल्लुक के बगैर रहे। ये सब तू ना को फतवा मांगते हैं आपसे कौन सहाबा कराम, कुलिल्लाहु युफ्तीकुम फिल कलाला, कह दीजिए कि अल्लाह रब्बुल इज्जत फतवा देता है तुमको कलाला के बारे में। कलाला कौन होते हैं? जिनकी ऊपर नीचे की दो नस्ल ना हो, मर्द हो या औरत हो, मतलब माँ बाप ना हो या नीचे औलाद ना हो। इनिम्रुम हलका लैसा लहू वलद, अगर कोई शख्स फौत हो जाए और इसके लिए कोई औलाद ना हो और इसके लिए बहन हो एक, तो इसके बहन के लिए आधा हिस्सा है इसमें से जो वो छोड़ेगा, ठीक है। मर्द मर गया है, माँ बाप नहीं है, औलाद नहीं है, जब तो वो कलाला है, तो उसकी बहन को हाफ मिलेगा। अब इसका उल्टा होता है, अगर औरत कलाला मर गई है तो उसके भी माँ बाप और बच्चे तो है नहीं, तो उसकी बहन को अब क्या मिल जाए, भाई को पूरा मिलेगा, ठीक है, वही आधा और डबल वाला हिसाब है। वह वो यरीसुहा इल्लम यकुल लहा वलद, और अगर वो खुद वारिस हो जाएगा यानी वही बहन मर गई है उसकी, तो उस और उसकी कोई औलाद ना हो, तो उसके बहन उसके लिए, मर्द के लिए, उसके भाई के लिए पूरा है। फइन कानत इस्नतैन, फिर अगर हो दो बहनें, फलहुमा, तो उन दोनों बहनों के लिए है सुलुसानी मिम्मा तरक, दो तिहाई इसमें से जो इसने छोड़ा, ठीक है, जो कलाला मर्द छोड़ गया उसकी बहनों को, अगर ज्यादा है दो है तो दो तिहाई से मिलेगा। वैन कानू इखवतन रिजालम व निसा, और अगर हो कई बहन भाई, मर्द भी हो औरतें भी हो, फलिदकिरा मिथलु हद्दिल उन्सैयैन, तो वास्ते मर्द के मानिंद हिस्सा दो औरतों के, ठीक है, 1:2 वाला रेशो आ गया दोबारा। युबय्यिनुल्लाहु लकुम, अल्लाह रब्बुल इज्जत बयान करता है तुम्हारे लिए कि तुम गुमराह ना हो जाओ, और अल्लाह रब्बुल इज्जत हर चीज को जानने वाला है, यानी अल्लाह के फैसले कबूल करो, राजी हो जाओ, पैसे देने पड़ेंगे तो दो, क्योंकि अल्लाह की तकसीम है। यहाँ हमारी सूरह निसा खत्म होती है, हम सूरह माईदा शुरू करेंगे। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। या अय्युहल्लदीना आमनू औफू बिल उकूद, उहिल्लत लकुम बहीमतुल अनआम इल्ला मा युतला अलैकुम गैर मुहिल्लिस सैद वा अंतुम हुरुम इन्नल्लाह यहकुमु मा युरीद। ऐ वो लोगो जो ईमान लाए हो, अच्छा माईदा भी मदनी सूरह है, लेकिन ये मदनी आखिरी दौर में लगभग नाजिल हुई है, पीछे निसा भी थी, निसा में कुछ आयात ऐसी थी जो हमें लगता था कि हिजरत के 2-3 साल बाद नाजिल हुई, मुख्तलिफ आयात मुख्तलिफ अदवार में शामिल हुई, जनरल डिस्क्रिप्शन होती है। ये मैं बात आपको इसलिए बता रही हूँ कि आपको आयात की तफसीर समझने में जहन में इमेज बना रहे कि उस वक्त क्या हालात चल रहे होंगे और किस हवाले से बात हो रही है। अब क्योंकि इस्लामी माशरा एक तकरीबन कायम लगभग हो चुका है, तो फिर एक कुछ चीजें बिल्कुल वाजे करके बता दी जाएंगी, ठीक है। कहा जा रहा है ऐ वो लोगों जो ईमान लाए हो, पूरा करो अहदो पैमा को। उकूद क्या होता है? देखिए पीछे जो निसा गुजरी है ना, वो औरतों की सूरह थी, नाम ही उसका निसा था। ये मायदा जो है ना, अगर आप इसे कहें मर्दों की सूरह है, तो इसमें कोई इस सेंस में नहीं होगा कि इतने मर्दों को अहकाम दिए जाएंगे, ये करो ये करो ये करो। वहां पे भी कहा गया औरतों की प्रोटेक्शन के लिए कि मेहर देना है, यतीम बच्चों का ख्याल रखना है, शादियां करनी है, निकाह कर, यहाँ पे भी आपको नजर आएगा।
अच्छा अहद, अब इसमें अहद तोड़ना जो है ना, आपको पता है मुनाफिकत की निशानी होती है, तो दूसरों से भी जो कमिटमेंट करें, अल्लाह ताला फरमाते हैं लिमा तकुलून मादा तफालून, ऐ लोगों जो ईमान लाओ तुम वो क्यों कहते हो जो तुम करते नहीं। तो किसी से कमिटमेंट करते वक्त, ये तो वकूद जनरल बात है, बड़े प्रॉमिस भी हैं छोटे प्रॉमिस भी हैं, किसी के घर नहीं जाना, नहीं कहे मैं आऊंगा, बच्चों में ये आदत बनाए, बच्चों से कहते हैं कल पार्क ले जाएंगे, परसों पार्क ले जाएंगे, आपने नहीं लेके जाना, आप नहीं कहे, आप उनको अहद करने की अहमियत का एहसास दिलाए कि जब आप किसी से कमिट कर लेते हैं नाउ यू हैव टू फुलफिल इट। तो बचपन से ही ये चीज, इसकी ट्रेनिंग होनी चाहिए। और हिल्लत हलाल कर दिया गया तुम्हारे लिए, चौपाए, चौपाए जो जानवर होते हैं पता है आपको, बहीमा जो मुभम बोलते हैं, भा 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 करते हैं, उनको बहीमा कहते हैं, मवेशियों की किस्म से। मगर इसके अलावा जो तुम पर अभी पढ़कर सुना दिए जाएंगे, आगे लिस्ट आ जाएगी, चौपाए हमारे लिए हलाल है, लेकिन जो चौपाए कौन से होते हैं, चार पैरों वाले जानवर जिनके आगे से खुर कटे हुए होते हैं, ठीक है, घोड़ा भी चार पैर का, उसका खुर नहीं कटा होता, उसकी टाप सी बनी हुई होती है ना, तो ये थोड़ा सा इसमें फर्क करना है। और जो इनमें से नहीं है, जैसे अब सुअर है, पिग है, वो बीच की चीज है, वो मवेशी जैसा भी लगता है, चार पैर है उसके, है ना, और गालिबन उसकी वो भी होती है, खुर सा भी होता है, तो इसलिए उसको बकायदा नाम लेके अलग से मेंशन किया जाएगा बार बार, उससे कोई दुश्मनी नहीं है किसी की खे, लेकिन उसको मेंशन करके बताया था, बार बार बताया जाता है, क्योंकि उसमें कंफ्यूजन है कि वो मवेशी भी लगता है, खुर भी है उसके, ठीक है। इन अल्लाह यहकुमा युरीद, अच्छा जी, इल्ला मा युतला अलैकुम गैर मुहिल्ली सईद, ना तुम हलाल करने वाले हो शिकार को हालत एहराम में, तो हालत एहराम में शिकार करना मना होता है, एहराम की कुछ पाबंदियां होती हैं, खुशबू लगाना मना होती है, आपके बाल नाखून नहीं तराश सकते, बीवी के साथ ताल्लुक कायम नहीं कर सकते और शिकार नहीं कर सकते, ठीक है। इन अल्लाह यहकुमा मा युरीद, बेशक अल्लाह ताला फैसला करता है जो वो चाहता है। या लजीना आमनु ला तुहिल्लु शाइर अल्लाह, ऐ वो लोगों जो ईमान लाए हो तुम अल्लाह की निशानियों को हलाल ना करो, यानी अल्लाह की निशानियों की बेहरमती ना करो, और ना माहे हराम को, चार थे ना हमारे हुरमत वाले महीने, थे क्या है बीबी, तो उनमें जंग नहीं कर सकते, उनको उनमें जंग करने का मतलब है आपने उन महीनों को हलाल कर लिया। वलल हदिया वलल कलाइद, ना कुर्बानी के जानवरों को और ना पट्टे वालों को, पट्टे कुर्बानी के जानवर कुछ निशानी लगा दिया करती थी कि ये हरम जाने वाले जानवर हैं, पूरा काफला सफर कर रहा है, चोर उचक्के रास्ते में आते, तो उन्होंने ये सब नहीं करना, इन जानवर को जो पट्टे मतलब गले में कोई निशानी के तौर पे कोई रस्सी बट के पहना दी या कोई चीज टांग दी कि भाई ये हरम जाने वाला जानवर है, कुर्बानी का जानवर है या हज पे कुर्बान होना है, तो ऐसे जानवरों को भी फिर लूटना मना है, ये सब कुछ मना है। वला आमीन अल बैत, वला आमीन अल बैत अल हराम यब्तगून फजलन मिन रब्बिहिम व रिदवाना, और ना कसद करने वालों को बैत अल हराम का, यानी जो हाजी है जो काबा की तरफ जा रहा है, तो उसको बिल्कुल प्रोटेक्शन के साथ जाने देना है, ये तो आम लोगों के लिए भी है लेकिन खास करके मेंशन किया गया है, ठीक है। वो जो चाहते हैं अल्लाह का फजल अपने रब की तरफ से और उसकी रजामंदी, वैसा हलल तुम फसादू, और जब तुम हलाल हो जाओ तो शिकार कर लो, यानी जब हालत हराम से बाहर आ जाओगे तो शिकार कर लेना। वाला ये जरी मन्ना कुम शरान कौमिन अनसदू कुम मस्जिद हराम, और ना आमादा करे तुमको दुश्मनी किसी कौम की कि उन्होंने तुम्हें रोका था मस्जिद हराम से कि तुम उनके साथ ज्यादती करो। देखिए अब वही बात है ना कि एक वक्त था तकरीबन, ये सुलह हुदैबिया के वक्त की बात है, 1400 मुसलमान आए थे, सिर्फ अपनी अपनी एक जो नॉर्मल तलवार होती है वो लेके जंग के इरादे से नहीं आते, और फिर उन्हें उम्रा नहीं करने दिया था अहले मक्का ने। अब जब मक्का फतह हो रहा है तो अब तुम गालिब आ रहे हो, तो अब ऐसा ना हो कि तुम वो बदले निकालते फिर, क्या करना है बताओ, आवन वाल बिर बतवा, नेकी और तकवे के कामों में एक दूसरे से तावन करो, और ये जो दुश्मनी है कौमों की ये तुम्हारे अदल पे गालिब ना आ जाए, अदल पे कायम रहना है, ये बताया जा रहा है। इसमें हमारे लिए क्या रूल है, कभी गोट हमारे कोर्ट में होती है, कभी किसी और के कोर्ट में होती है, जब आप कोई चाल, ये हमेशा होता रहेगा, ताल्लुकात एक दूसरे से ऐसे बनते हैं कि कभी आपके हाथ में फैसला आ जाता है और आपके पास पूरा इख्तियार होता है सामने से बदला लेने का, तो उस वक्त जो अदल और इंसाफ आप दिखा जाएंगी, हक की बात पर फैसला कर जाएंगी, बस यही इस्लाम है, यही इस्लाम की तालीमात है, दीन व नसीहा, दीन खैर पाई है, बार बार अदल का तस्करा आ रहा है, तो हमारे आपके लिए इसमें ये है। और आपस में तावन वाले बिरि व तकवा, तावन करो नेकी पर और तकवा कर, अच्छे कामों पर एक दूसरे के साथ पार्टिसिपेट करना चाहिए, हेल्प करनी चाहिए, गुनाह के कामों में नहीं कि अच्छा चलो ये करते हैं मैं भी आ जाऊंगी, इसमें कितने पैसे चाहिए मेरा हिस्सा भी डालो, जैसे लोग पैसे मिला के दर्ज करते हैं, वंडिश करके दर्ज करते हैं कि हम ये नेकी के काम पे तकवा डालना है ना, ये किसी का कोई वीजा फंस गया है, किसी को कोई पैसे, कोई हॉस्पिटल में उसका बिल देना है, तो लोग एक दूसरे को बताते हैं, फिर सारे मिलकर उसका बिल दे रहे हैं, तो ये तावन वाले तकवा है, तावन वला तावन और ना तुम तावन करो गुनाह पर और ज्यादती के कामों पर, और डर अल्लाह से, बेशक अल्लाह रब्बुल इज्जत सख्त सजा देने वाला है। हुर्रिमत अलैकुमुल मैतत, हराम किया गया तुम पर मुर्दार, यानी चौपाए भी हैं हलाल है लेकिन अगर मुर्दार है, डेड एनिमल्स हम नहीं खा सकते, चौपाए मर जाएंगे तो हम नहीं खा सकते। वह दमू और खून, बहता हुआ खून हराम है, कलेजी वगैरह जमा हुआ, एक तरह से खून होता है तिल्ली, वो
हम खा सकते हैं। वलहमुल खंजीर और गोश्त खंजीर का भी मैंने आपको बता दिया था क्यों अलग से मेंशन होता है बार बार। वमा उहिल्ला लिगैरिल्लाहि भी, और जो पुकारा गया है वो अल्लाह के सिवा, अल्लाह के नाम पर हलाल करना जरूरी है। अल्लाह के नाम के अलावा किसी की कुर्बानी की जाएगी उसका जानवर हराम हो जाएगा। इसमें दो राय मौजूद है, जैसे कहते हैं बड़े पीर साहब के नाम का बकरा और गौसे आजम के नाम की गाय, तो कुछ कहते हैं कि हम तो अल्लाह अकबर कह के हलाल कर रहे हैं, लेकिन वो कहते हैं कि तो ये हलाल है, जबकि दूसरे लोग कहते हैं वमा उहिल्ला लिगैरिल्लाह में क्योंकि आपने किसी और के नाम से मंसूब कर दिया तो ये गोश्त अब हम पर हराम हो जाएगा। ये एक राय मौजूद है। और एक राय ये है कि नियाज वगैरह जो देते हैं ये एक किनारा है, वो कहते हैं क्योंकि ये किसी और के नाम का खाना है तो ये भी हराम हो गया, तो ये भी राय बहरहाल मौजूद है। जबकि दूसरी भी मौजूद है कि नहीं, वो तो अल्लाह के नाम का ही पकाया था, बिस्मिल्लाह कहकर ही उसने जिबा किया ना, जानवर जिबा करते वक्त अल्लाह का नाम कहना जरूरी है। अगर जानवर जिबा करते वक्त वो कह देगा बड़े पीर से के नाम के साथ बड़े पीर साहब के नाम पे जिबा कर रहा हूँ और उसने वो छुरी चला दी, फिर तो मुतलकन हराम हो गया। लेकिन अब बात यह है कि वो छुरी चलाते वक्त तो अल्लाह का नाम ले रहा है, बिस्मिल्लाह ही अल्लाह अकबर कह रहा है, लेकिन दिल में उसकी ये नियत है कि ये तो फला बुजुर्ग या फला साहिब कब्र के नाम का है, तो इसमें फिर दो राय हो जाती है। कुछ कहते हैं नहीं भाई ये हराम है, कुछ कहते हैं नहीं जिबा करते हुए अल्लाह का नाम लिया हलाल है। तो ये बहरहाल राय मौजूद है। उहिल्ला लिगैरिल्लाह, अगर अल्लाह के नाम देने बिस्मिल्लाह कह के जिबा नहीं किया, अल्लाह अकबर कह के जिबा नहीं किया, तो वो जानवर हराम हो गया, ये तो मुतलकन है। इसके अलावा क्या, वल मुनखनिका, जो गला घुटकर मर जाए, कोई बकरी एक गाय रस्सी लिपट गई, वल मौकूजा, चोट खाकर मर जाए, वल मुतरद्दिया, बुलंदी से गिरकर मर जाए, वल नतीहा, टक्कर खाकर मर जाने वाली, वमा अकल सबू सबू, या जो खा जाए दरिंदे, इल्ला मा जक्कई तुम, मगर जो तुमने जिबा कर लिया। ये सारी जो ऊपर बयान हुई इनमें से कोई जिंदा थी, दरख्त ऊपर से गिरी है और अभी मरी नहीं है, सांसें चल रही है, तो अगर छुरी चला दी आपने गले पे अल्लाह अकबर कहकर बिस्मिल्लाह कह के तो वो जिबा फिर वो हलाल हो जाएगी। वह मजूबी हाल नुसुब, और जो आस्थानों पे जिबा किया जाएगा ये भी हराम है, ये भी नहीं खा सकते। ये बुतों वगैरह के नाम पर जो जिबा करते हैं ना चढ़ावे के लिए दिए जाते हैं। वह अंत तस्सीमु बिल अज़नाम, और ये कि तुम किस्मत मालूम करो तीरों के जरिए। तो ये देखिए इसका तस्करा कहाँ आ रहा है, ये फाल निकालना, और ये जंतरियां मंतरियां मिलती हैं हमारे पाकिस्तान में भी बहुत मिलती हैं, तो ये देखिए मना है सख्ती से। किस लिस्ट में आ रहा है, जिनको पता नहीं है, मुझे ऐसा लगता है सबको पता होगा, लेकिन हो सकता है किसी बहन को पता ना हो। कुरान की, कुरान से लोग फाल निकालते हैं, कुरान खोलेंगे बीच में से फला आयत आ गई या फला नंबर आ गया तो मैं ये काम कर लूंगी, मैं ये काम नहीं करूंगी, ये मना है, मना कर दिया गया। हलाल जबीहे के लिए क्या शराइत होती है, उसमें एक शर्त ये भी होती है, एक तो अल्लाह के नाम का जिबा, और एक उसका खून बह जाए, उसकी इस तरह से नसें काटी जाए कि उसका मैक्सिमम खून बह जाए, ठीक है। उसके लिए छुरी भी इस्तेमाल कर सकते हैं, उसके लिए तेज धार पत्थर भी इस्तेमाल किया जा सकता है, जो जिस मौके पे अवेलेबल, नाखून से नहीं कर सकते, हड्डी से नहीं कर सकते, तो बाकी ये कि दांतों से नहीं कर सकते, तो जबीहा से ये मत समझिए वही जो हम रस्सियों से पैर बांधते हैं फिर उसको गिराते हैं और फिर बिल्कुल वही तरीका, नहीं वो शराइत है, उसूल है, फिर आप उसूलों पे कुछ भी अप्लाई करें। दालिकुम फिस्क, ये सब काम फिस्क है, नाफरमानी है। अल्योम यही सल लजीना कफरू मिन दीनिकुम, आज के दिन मायूस हो गए वो लोग जिन्होंने तुम्हारे जिन्होंने कुफर किया तुम्हारे दीन से। मायूस हो गए क्या मतलब है, मतलब अब उन्होंने देख लिया कुफारे मक्का जिन्होंने हुदैबिया के मौके पे आप लोगों को हरम में दाखिल नहीं होने दिया था, अब वो इतने मायूस हो गए, उनको पता चल गया अब हमारा दीन कुछ नहीं कर सकता, अब मुसलमानों को गलबा आ गया, अब हमारा दीन ऊपर नहीं आएगा। इसीलिए ये पीछे अहकामात बताए गए, पहले जब तुम मक्का में थे हिजरत से पहले तो तुम मुनखलिका और मुतरद्दिया ये सब खा लिया करते थे जानवर, लेकिन अब जब तुम आए हो और इस्लाम आ चुका कायम हो चुका, तो अब वो जान मारेंगे काफिर के अब हमारा दीन तो आ नहीं सकता, चलो हमारे जहालत की रसूमात ही चले, कुछ तो चले, कुछ तो लोग इख्तियार करें। हम भी अपना कल्चर जब दूसरे मुल्कों में देखते हैं तो हम खुश होते हैं ना, हम किसी को शलवार कमीज पहने देखते हैं कि वेस्टर्न कंट्रीज में, वो खुशी होती है ना ये, तो उन्होंने भी ये सोचा कि वो तो मायूस हो चुके हैं मिन दीनिकुम, तो उन्होंने कहा हमारी जहालियत की रसूमात चलती रहे, तो अल्लाह ताला ने बिल्कुल कुरान में ही नाजिल करके हमेशा के लिए दरवाजा बंद कर दिया कि ये चीजें अब नहीं होनी। फला तख्शहुम वख्शौन, ना तुम डरो इनसे और डरो मुझसे, अल्यौमा अकमलतु लकुम दीनकुम, आज मैंने मुकम्मल कर दिया तुम्हारे लिए तुम्हारा दीन, और मैंने तमाम कर दी तुम पर अपनी नेमत, व रदीतु लकुम इस्लाम दीना, और मैंने पसंद कर लिया तुम्हारे लिए इस्लाम को बतौर दीन, बतौर दीन वे ऑफ लाइफ, योर वे ऑफ लाइफ शुड बी इस्लाम, योर ड्रेस, योर फूड, योर एवरीथिंग शुड बी अकॉर्डिंग टू इस्लाम। यहाँ पे दीना आ गया।
फमन इत्तर में फी मखमसतिन गैर मुतजाने, तो जो कोई मजबूर कर दिया जाए भूख में से और वो गुनाह के साथ खाए खाने वाला ना हो, तो अल्लाह रब्बुल इज्जत बख्शने वाला मेहरबानी, यानी ऐसी कंडीशन बन गई कि आप मरने वाले तो हराम भी खा सकते हैं। या सालूना का माजा वहिल्ला लहुम, वो सवाल करते हैं आपसे क्या कुछ हलाल है इनके लिए, कौन सवाल करते हैं सहाबा कराम, कह दीजिए हलाल की गई तुम्हारे लिए जो पाकीजा चीजें हैं, वमा मिनल जवारे, अब एक और मसला यहाँ आ रहा है, और जो कहा है तुमने शिकारी जानवरों को, शिकारी तालीम देने वाले तुम सिखाते हो उनको इसमें से जो अल्लाह ने सिखाया तुमको, यानी वो पूछ रहे हैं कि पीछे की चीजें खराब मना की जा रही है ना जो जो गलत थी, अब वो बताया जा रहा है कि कुत्तों को सुधाकर छोड़ते हैं फिर वो खरगोश कोई परिंदा पकड़ के लाते हैं मुंह में दबा के, तो अब हम क्या करें, अब वो हमारे लिए हलाल है या हराम है? तो अल्लाह रब्बुल इज्जत फरमाने का है जो पाकीजा चीजें जितनी भी हैं वो तो हैं ही हलाल, क्योंकि हलाल के लिए दो शर्त होती है ना, मतलब खाने के रेफरेंस से हलाल के लिए, कि एक तो वो हलाल हो दूसरा पाकीजा भी हो, पाकी जैसे चौपाया हलाल है तो क्या उसका स्टूल या यूरिन क्या वो हलाल है, सवाल ही आ गया भाई, वो हलाल कैसे होगा, वो पाकीजा ही नहीं है, गलाजत है वो, पाकीजा तैयब होना भी जरूरी है, तो तैयब हलाल है। और जब तुम अपने जवारे को शिकारी जानवरों को ट्रेन करते हो, ट्रेन होना जरूरी है, कोई जंगली कुत्ता पकड़ के ले आएगा खरगोश, आप उस खरगोश को नहीं खा सकते, लेकिन आपने ट्रेन करके नंबर एक नंबर दो बिस्मिल्लाह कह के छोड़ा तो वो शर्त पूरी हो जाएगी, बिस्मिल्लाह अल्लाह के नाम वाली भी, जबीहा वाली भी, तो अल्लिमूनहुन्ना मिम्मा अल्लमकुमुल्लाह फकुलू मिम्मा अमसकना अलैकुम, तो खाओ इसमें से जो वो रोक लें तुम्हारे लिए, यानी तुम्हारे लिए जो पकड़ के लाए, जब शिकार के लिए छोड़ो बिस्मिल्लाह कह के छोड़ो ऐसे कुत्तों को वो पकड़ के लाते हैं तो खाओ उन्हें, वस्कुरु स्मल्लाहि अलैहि और जिक्र करो अल्लाह का इस पर, ठीक है, वत्तकुल्लाह इन्नल्लाह सरीउल हिसाब, डरो अल्लाह से, जिक्र करिए बिस्मिल्लाह तुम भी पढ़ो, अल्लाह अकबर कहकर छोड़ो, बिस्मिल्लाह अल्लाह अकबर कहकर छोड़ो, जब वो लाए तो खा लो, और डरो अल्लाह से, बेशक अल्लाह ताला जल्द लेने वाला है हिसाब, अलियौमा आज हलाल कर दी गई तुम्हारे लिए पाकीजा चीजों में से, वह तामीन उतुल और क्या क्या चीजें हलाल कर दी गई, और खाना इन लोगों का जो दिए गए किताब तुम्हारे लिए हलाल है, अब वो जो आज के दौर में वो जो अहले किताब है क्रिश्चियंस यहूदी वो हलाल नहीं खाते, तो वो जो हराम खा रहे हैं हम वो नहीं खा सकते, लेकिन वो जो हलाल चीजें खाते हैं वो हम भी उनके साथ उनके बर्तनों में भी खा सकते हैं, वतआमुकुम हिल्लुल्लहुम और खाना तुम्हारा हलाल है इनके लिए, और पाक दामन औरतें मोमिन औरतों में से और पाक दामन औरतें इन लोगों में से जो दिए गए किताब तुमसे पहले, तो मुसलमान पाक दामनी औरत की देखें कितनी बड़ी सिफत है, दोनों जगह बयान हो गई, पाक दामन औरत मोमिन आप उससे निकाह कर लें, और अहले किताब भी यहूदी और क्रिश्चियंस की भी खवातीन से, मर्दों से नहीं खवातीन से निकाह किया जा सकता है, सवाल आ गया भाई हम उन आदमियों से क्यों नहीं कर सकते उनकी शादी, तो वो ये है कि एक जोर होता है मर्द का फैमिली के ऊपर, तो हमें आगे अपनी नस्ल के बारे में सोचना है, लेकिन इसमें भी बहुत एहतियात करनी चाहिए कि इमरजेंसी कंडीशन है कि ठीक है आप अलाउ है, कोई फर्ज नहीं किएगा कि करो शादी, तो बचना ही चाहिए ताहद, क्योंकि अगर आप या तो इतने मजबूत हों कि आपके बच्चे फिर इस तरफ आएंगे, अदरवाइज बहरहाल इजाजत मौजूद है, इधर आता ही तुम हुन्ना उजूरा हूं, लेकिन शादी का मकसद क्या होगा कि आपने मेहर जरूर देने, शादी की शर्तें, दूसरा मोहसिनीन गैर मुसाफिहीन, दूसरी शर्त क्या है कैदे निकाह में लाने की नियत हो, जना करने की नियत ना हो, नंबर तीन वाला मुत्तखिज़ी अखदान और वो छुपे दोस्त बनाने वाली ना हो, खुफिया निकाह नहीं होना चाहिए, एक तो आप भी खुफिया निकाह ना करें, और दूसरा ऐसी खवातीन जब अहले किताब से आप कर रहे हैं, अब आजकल के दौर में तो बहुत ही वहां कल्चर है ये कि बॉयफ्रेंड गर्लफ्रेंड वाला, तो ऐसा ना हो कि वो मतलब मोहसिनात हो, क्योंकि आपकी नस्ल आगे चलनी है उनसे मोहसिना, तो ऐसा ना हो कि पीछे मर्दों से पुराने भी ताल, क्योंकि उनके लिए वो चीज इजी है, बात सारी ये बताने की कुछ लोगों के लिए चाहे मुसलमान भी हो कुछ चीजें इजी हो जाती हैं, किसी दूसरे मर्द से ताल्लुक रखना इजी है उनके लिए क्योंकि उनके कल्चर का हिस्सा है, तो वो उसको पाकिस्तान में अगर ऐसा किसी को पता चल जाए तो वो शायद अपनी बीवी को मार देगा, और बीवी का बस ले तो शौहर को भी मार दे लेकिन मार नहीं पाएगी वो, लेकिन उसके दिल में फीलिंग वही होगी, लेकिन वेस्ट में अगर इस तरह के इश्यूज पता चलते हैं, अफेयर पता चलते हैं, वो एक दूसरे को कत्ल नहीं करते, कभी तो कॉम्प्रोमाइज कर लेते हैं, कभी कहते हैं फितरत का तकाजा है, तो ये सारी चीज है, वमन यकफुर बिल ईमान, तो जो कोई कुफर करेगा ईमान के साथ तो तहकीक जाया होगा इसका अमल और वो आखरत में खसारा पाने वालों में से होगा। जज़ाकुमुल्लाहु खैरन कसीरा, रब्बना तकब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम, व तुब अलैना इन्नका अंतत तवाबुर रहीम, बारकल्लाहु ली व लकुम फिल कुरआनिल अज़ीम व नफ़अनी व इय्याकुम बिल आयाति व ज़िक्रिल हकीम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।